الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا فصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى ما ورد في أول سورة الأنبياء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون وقال عز وجل كما ورد في آخر نفس السورة حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم ربنا نور قلوبنا بالايمان واشرح صدورنا للاسلام واجعلنا على بينه منك امين يا رب العالمين معزز حاضرین اور محترم خواتین میری کراچی آمد کا سلسلہ جو ہے اب بہت وقفوں کے بعد ہونے لگا ہے اس میں کچھ دخل میری بیرون ملک مصروفیات کو بھی ہے پھر میری صحت اور اب عمر کا بھی تقاضا ہے اور کچھ آپ کی صوبائی حکومت کی بھی مہربانی ہے کہ وہ مجھے رخصت دیے رکھتی ہے اور میرے اوپر پابندی عائد کیے رکھتی ہے کہ میں صوبہ سندھ میں داخل نہیں ہو سکتا درمیان میں کہیں وقفہ ہو جاتا ہے جبکہ وہ مجھے نوٹس سرو نہیں ہوتا تو اس وقفے سے فائدہ اٹھا کر میں یہاں حاضر ہوتا ہوں میری آج کی گفتگو کا عنوان آپ کے علم میں ہوگا ایک غیر معمولی سا عنوان ہے غیر معمولی سا موضوع ہے یہ چیزیں وہ ہیں کہ جو ہمارے ہاں گفتگووں میں تقریروں میں دینی خطابات یہاں تک کہ خالص مذہبی مجالس میں بھی اب زیادہ زیر بحث نہیں آتی اور اس کا ایک خاص سبب ہے جو میں بعد میں بیان کروں گا موضوع ہے دجالی فتنہ اور خصوصاً المسیح الدجال اور دجال اکبر لیکن اس عنوان کے ساتھ ہی آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ خاص طور پر الفاظ کا اضافہ ہے احادیث نبویہ کی روشنی میں اس کا اضافہ اس لیے خاص طور پر کیا گیا ہے کہ آپ کو معلوم ہے کہ بنیادی طور پر میں قرآن حکیم کا طالب علم ہوں میں نے اپنی پوری زندگی قرآن مجید کے علم و حکمت کی تحصیل میں لگائی ہے اور جتنا بھی پھر مجھ سے بن پڑا اسے پھیلانا اور عام کرنا اس لیے کہ حضور کا فرمان مبارک ہے بلغوا عنی ولو آیتن تو جو کچھ سمجھا ہے جو کچھ بات میرے خود اپنے علم میں آئی ہے میں نے کوشش کی ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچاؤں پھر یہ بھی کوشش کی ہے کہ اسے صرف علمی طور پر اپنے دماغ میں ٹکا نہ لوں بلکہ اس پر عمل کی کوشش بھی کروں اور اس پر عمل کی دوسروں کو بھی دعوت دوں عام طور پر قرآن مجید ہی کی یوں سمجھیے کہ قرآن کے موضوعات قرآن کی دعوت قرآن کا فکر قرآن کا فلسفہ
क्या मतलब है, एक दफा ठीक करो इसको। इसकी असल मालूमात हमें जो हासिल होती है वो अहादीस नबविया से है। कुरान हकीम में सिर्फ इशारात हैं और उन इशारात की तफसील जो है वो हमें सिर्फ अहादीस नबविया से मिलती है, इसीलिए मैंने खास तौर पर इसके उन्वान में इन अल्फाज का इजाफा किया कि दज्जाली फितना, अलमसीहुद दज्जाल और दज्जाल अकबर अहादीस नबविया की रोशनी में। तमहीदन में अर्ज करना चाहता हूं कि 20वीं सदी ईस्वी जो करीब उल इख्तिताम है, 1995 अब ये जा रहा है, 5 साल के बाद ये सदी इख्तिताम को पहुंच रही है। इस सदी के बिल्कुल आगाज में, बल्कि कहना चाहिए कि पिछले सदी के आखिरी दहाई में, हमारे बर्रे अजीम पाक व हिंद जो एक मुल्क होता था उस जमाने में, उसमें दो बहुत बड़े बड़े फितने उठे और अगरचे उनकी जाहिरी शक्ल एक दूसरे से बहुत मुख्तलिफ है, लेकिन उन दोनों का एक नतीजा जो है वो जमा होकर पूरी उम्मत पर और मुसलमानों पर इज्तिमाई तौर पर असरअंदाज हुआ है। एक फितना फितने कादियानियत, गुलाम अहमद कादियानी अगरचे शख्सी एतबार से तो पिछली सदी के इख्तिताम के जमाने में नुमाया हो चुका था, लेकिन नबूवत का दावा उस शख्स ने और जो उसके साथ और मजीद दावे किए हैं वो इस सदी के आगाज में किए हैं। 1905 से लेकर 1908 तक ये 3 साल ऐसे हैं कि जिनमें पे दर पे मसीह मौहूद होने का दावा और महदी मौहूद होने का दावा, फिर नबी होने का दावा, ये खुले खुले दावे उसने जो किए हैं। तरीके से दूसरा फितना वो था इनकार सुन्नत या इस्तिख़फ़ाफ़ हदीस का फितना, कि दीन में सिर्फ कुरान मजीद ही को सनद माना जाए, अहादीस नबविया को दलील या सनद के तौर पर तस्लीम न किया जाए, अहादीस नबविया को इस्लामी कानून का मुस्तकिल मंबा और सरचश्मा न माना जाए, बल्कि मुस्तकिल कानून जो है इस्लामी उसकी सोर्स सिर्फ कुरान को माना जाए। जाहिर बात है कि इसी किताबें फिर इस फितने में इजाफा हुआ कि कुरान हकीम की तावीलात भी जब हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आजाद होकर की गई तो उसमें बहुत सी गुमराहियां खुद ब खुद दर आई। इस फितने में अगरचे इनकार खत्म नबूवत नहीं था, लेकिन यह कि इसका नतीजा क्या निकला, नबूवत की अहमियत खत्म हो गई, सुन्नत की अहमियत खत्म हो गई, हदीस की अहमियत खत्म हो गई, तो नतीजा तो वही निकला कि जो इनकार खत्म नबूवत का हो सकता था अमली एतबार से वही नतीजा इस फितने का भी बरामद हुआ। ये जो फितना है इसका कुछ आगाज सर सैयद अहमद खान ने कर दिया था, अल्लाह ताला उन्हें मुआफ़ फरमाए। वाकया ये है कि मैं इसकी वजाहत इसलिए कर देना चाहता हूँ कि मुझे कई मरतबा ये सुनने में आया है कि बाज़ हज़रात मुझसे, खासतौर पर कराची के लोग, इसलिए नाराज हैं कि मैं सर सैयद अहमद खान मरहूम पर तनकीद करता हूँ। तो ये जान लीजिए कि मेरे नज़दीक सर सैयद अहमद खान की शख्सियत के दो पहलू हैं। एक पहलू उनका मुसलमानों का कायद और रहनुमा होने का पहलू है। मुसलमाना ने हिंद को जो मसाइल दरपेश थे, हिंदुओं के साथ जो मुसाबकत हो रही थी, जिस तरीके से अंग्रेज़ मुसलमानों को दबा रहा था और फिर मुसलमान खुद भी जदीद तालीम से अपने आप को अलहदा रख रहे थे, जिससे अंदेशा ये था कि मुसलमान तो यहाँ सिर्फ या तो ये कि कस्साब रह जाएंगे और या सत्ते रह जाएंगे या पल्लेदार रह जाएंगे, बाकी ये कि इस मुल्क के अंदर कोई मुसलमानों की हैसियत नहीं रहेगी। इस अंदेशे को, इस खतरे को उन्होंने महसूस किया और मुसलमाना ने हिंद की मसलहत में, उनकी खैरखाही में, उनकी भलाई में उन्होंने जो कुछ सोचा और जो नताइज अखज किए, ये मेरे नज़दीक उनकी शख्सियत का एक रुख है। इसमें मैं उन्हें बेइंतहा मुखलिस आदमी समझता हूँ। उनके जो भी नतीज निकले उससे चाहे किसी को इख्तलाफ हो, लेकिन बुनियादी तौर पर जो बात उन्होंने कही वो सही थी कि हमें अंग्रेजी जबान का इस तरह बाइकॉट करना दुरुस्त नहीं है, हमें जदीद उलूम को भी पढ़ना चाहिए, हमें देखना चाहिए इनमें क्या गलत है क्या सही है, जो इनमें सही है उसे इख्तियार करना चाहिए, जो गलत है उसे रद्द करना चाहिए। होल सेल रिजेक्शन तो हमारे लिए मुफीद नहीं होगी, जबकि हमारा जो है मुसाबकत हमारी एक ऐसी कौम से है, हमसे 3 गुना 4 गुना तादाद में है, वो अंग्रेजी पढ़ रही है, साइंस पढ़ रही है, वो आगे बढ़ रही है। अंग्रेज ने चूंकि हमसे हुकूमत छीनी थी, हमसे खाइफ है, हमें दबा रहा है कि हमारे अंदर जो है बगावत के उसको जरासीम नजर आते हैं।
हिंदू पहले भी गुलाम था, पहले मुसलमानों का गुलाम था, अब अंग्रेजों का गुलाम हो गया, तो उसको कोई वक्त दिक्कत महसूस नहीं हुई, उसने अंग्रेज के साथ फौरन मुसालहत कर ली। इन सारे हालात में जो राय उनकी थी निहायत मुखलिसाना, नताइज कुछ भी निकले हों, लेकिन यह कि जहां तक उनकी नेकनीयती का ताल्लुक है, उनके खुलूस का ताल्लुक है, इसमें मुझे कोई शक नहीं। ये उनकी शख्सियत का एक रुख है, बल्कि यह भी कि वो खुद एक निहायत पाबंद सौम सलात इंसान थे। न सिर्फ पाबंद सौम सलात थे, सबको मालूम है उनकी दाढ़ी, वो तो यूं समझिए कि आजकल तो शायद ही कहीं उस किस्म की दाढ़ी नजर आती हो कहीं। फिर यह कि उनका पर्दा उनके घर में इतना सख्त था कि उस वक्त के गवर्नर ने, यूपी के गवर्नर ने यह कहा कि मेरी बेगम आपके यहां आपकी खवातीन से मिलना चाहती हैं, तो जवाब यह दिया था सैयद अहमद खान ने कि हमारी खवातीन का गैर औरतों से भी पर्दा है। और वाकया यह है कि सूरह नूर में जो अल्फाज आए हैं, वह निसाए हिन्न, महरम जो है वो दर हकीकत जब उनकी फेरिस्त आई है सबकी, जिनके सामने कोई मुसलमान औरत अपनी जेबाइश और आराइश के साथ जीरत के साथ आ सकती है, तो वहां पर तमाम औरतें नहीं कहा गया, वह निसाए हिन्न, उनकी अपनी जो औरतें, इस पर इंतहा दर्जे में अमल किया। और जुरत का आलम देखिए कि लेफ्टिनेंट गवर्नर ऑफ यूपी और उसको जवाब दे रहे हैं सर सैयद अहमद खान कि हमारी खवातीन का गैर खवातीन से भी पर्दा है। तो मालूम हुआ कि जहां तक खुद दीन पर अमल पैरा होने का ताल्लुक है, उसमें कोई कमी नहीं थी। इसी तरीके से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उनकी मोहब्बत जो है वाकया ये उसका आप अंदाजा नहीं कर सकते। जब वो किताब लिखी गई है, हुजूर की सीरत के ऊपर हमले किए गए हैं, और करने वाला वही शख्स था गवर्नर यूपी का, तो आपको मालूम होना चाहिए कि उसका जवाब जो लिखा है सर सैयद अहमद खान ने बराहीन खुतबात अहमदिया के नाम से, वो बहुत जबरदस्त एक किताब है। और उस किताब के लिए वो इंग्लैंड गए हुए थे और उसको छपवाने के लिए उनके पास पैसा नहीं था। उन्होंने यहां पैगाम भेजा कि मेरी कोठी बेच दो और मुझे वो रकम फराहम करो ताकि मैं वो किताब शाये कर सकूं। तो मैंने ये सारी बातें इसलिए कही है कि मुझे सर सैयद अहमद खान से कुछ कद नहीं है, कोई बोझ नहीं है, कोई दुश्मनी नहीं है, लेकिन उनकी शख्सियत का एक दूसरा पहलू है जिसको मानना पड़ता है। उन्होंने अपने आप को एक मुफस्सिर कुरान की हैसियत से भी पेश किया, उन्होंने अपने आप को दीन के एक तर्जुमान की हैसियत से भी पेश किया। अब ये फर्क देखिए, कायद आजम मोहम्मद अली जिना का मामला यह है कि वो सिर्फ एक सियासी रहनुमा बने, उन्होंने कहीं मुफस्सिर बनने की कोशिश नहीं की, कहीं मुहद्दिस बनने की कोशिश नहीं की, कहीं किसी दीनी मसले के अंदर राय देने की कोशिश नहीं की। लिहाजा इस एतबार से उनके लिए बहुत ही वो मामला महफूज रहा है। सर सैयद अहमद खान का मामला यह है कि उन्होंने 15 पारे की तफसीर लिखी है, वो मुफस्सिर की हैसियत से सामने आते हैं, मुकम्मल नहीं कर सके लेकिन पूरे 15 पारे की तफसीर लिखी है। फिर यह कि उन्होंने बहुत सी दीनी जो तावीलात की हैं उसमें यकीनन बहुत बड़ी बड़ी गुमराहियां हैं, बहुत बड़ी बड़ी ठोकरें हैं जो उन्होंने खाई हैं। उन्होंने जिन्नात के वजूद का इनकार किया है, जिनको ही नहीं है, सिर्फ उजड़ गंवार किस्म के लोग जो होते हैं मुश्तइल मिजाज वो जिन कह दिए गए। उन्होंने फरिश्ते का इनकार किया है, फरिश्ता कोई शय नहीं है। जिब्रील अमी कुरान ब पैगामे नमी खाम हमा गुफ्तार माशूक कुराने के मंदारम, मुझे कुछ किसी जिब्रील का लाया हुआ कुरान नहीं चाहिए, मेरे पास जो कुरान है वो तो मेरे माशूक का कलाम है। अब माशूक अल्लाह के लिए भी हो सकता है, अल्लाह महबूब है अहले ईमान का, और महबूब और माशूक मोहम्मद रसूलुल्लाह भी हो सकते हैं, दोनों का इम्कान तो मौजूद है। लेकिन यह कि बीच में से पत्ता चाक कर दिया गया हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम का, हालांकि आपको मालूम है कि ईमान बिल मलाइका जो है वो हमारे बुनियादी ईमानियात में शामिल है। आमन तो बिल्ला है व मलाइकत ही व कुतुब ही व रुसुल ही व यौम आखिर व कद्र खैर ही व शर ही मिन अल्लाह तआला व बाअथ बादल मौत, अल्लाह के फौरन बाद उसके मलाइका पर ईमान। इस एतबार से सर सैयद अहमद खान ही से इस्तिख़फ़ाफ़े हदीस का फितना शुरू हुआ है। इस फितने को फिर इस मुल्क के अंदर काफी बड़े पैमाने पर अंग्रेजी स्कूलों और कॉलेजों यूनिवर्सिटी से तालीम शुदा लोगों में से फैलाया है अल्लामा मशरक़ी ने। लेकिन दूसरी तरफ दो और अशख़ास जो उलमा के तबके में से निकल आए इस दौर में, एक अब्दुल्ला चकड़ालवी होता था पंजाब का और एक असलम जयराजपुरी होते थे यूपी के, इन दो हजरात ने भी इनकार हदीस के फितने को बड़ी हवा दी और हमारे दौर में आकर फिर ये सारे फितने जमा हो गए एक शख्स के अंदर, और उसका नाम गुलाम अहमद परवेज था। तो अजीब बात यह है कि गुलाम अहमद कादियानी पंजाब से और गुलाम अहमद परवेज पंजाब, इन दोनों के फितनों से जो नतीजा निकला है, एक तो खैर दो मामला है, तो ये उम्मत फैसला कर चुकी है, इजमा हो चुका कतान पूरी दुनिया में कि कादियानी दायरे इस्लाम से खारिज है। लेकिन ये दूसरा फितना जो है, इसके असरात हमारे यहां बड़े वसी हल्के में फैले हुए।
जदीद तालीम याफ्ता लोगों का कोई ही हिस्सा होगा जो इससे बचा हुआ हो। हदीस का इस्तिग़फ़ार कुरान मजीद पर तो ठीक है, ये तो अल्लाह का कलाम है, इस पर हमारा ईमान है, हमें यकीन है और ये महफूज है, लेकिन हदीस के बारे में कुछ नहीं कह सकते। हदीस जो है उसमें तो बहुत सी चूंकि घर भी ली गई थी वाकया है। इस हवाले से ये है कि होते होते इसकी तरफ जो है अदम इल्तिफात और उससे इस्तिग़ना जो है वो समझिए कि जदीद तालीम याफ्ता मुसलमानों के अंदर बहुत दूर दूर तक और बहुत गहराई में सरायत किए हुए हैं। इसका जो फितने की एक नई शक्ल आपके शहर कराची में कोई जो खड़ी हुई है वो बहुत ज्यादा खौफनाक सूरत इख्तियार कर रही है, इसलिए कि इसका तस्करा मैंने बाहर भी सुना है। कुछ शेख साहब हैं यहाँ पर और जो चूंकि कुछ अंग्रेजी की उनको मुहावरा उनका अच्छा है और अंग्रेजी में अच्छा बोलते हैं, ये सारी बातें कि जो चकड़ालवी ने कहीं या जयराजपुरी ने कहीं और सबसे ज्यादा जो कि गुलाम अहमद परवेज ने कहीं, उन सबको वो अंग्रेजी का जामा पहनाकर और जुगाली कर रहे हैं। दर हकीकत कोई बात उनकी नई नहीं है, बल्कि ये कि उसमें तो मुझे शदीद अंदेशा महसूस होता है कि शायद वो यहूद का पैदा करदा कोई फितना है, इसलिए कि उन्होंने मस्जिद अक्सा के बारे में बिल्कुल नई तावील कर दी है कि मस्जिद अक्सा जो है वो बैतुल मक़दिस वाली है ही नहीं। मस्जिद अक्सा से मुराद सिर्फ मदीना मुनव्वरा है। सुभान अल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा, बस ये कि जो हिजरत हुई है तो अल्लाह जो है अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मस्जिद हराम मक्के वाली मस्जिद से मदीने वाली मस्जिद में ले गया। ये मस्जिद अक्सा से कोई ताल्लुक मुसलमानों का नहीं है। ये बात जुरत के साथ आज कराची में रहने वाला एक शख्स कह रहा है और उसके टेप्स के जरिए से और उसकी तकरीरों के जरिए से ये बहुत दूर दूर तक फैल रही है। और इसके साथ ही जैसा कि मैं अर्ज करूंगा, यूं समझिए कि ये ऐसा ही नहीं है कि कोई यानी इत्तेफाकी मामला हो गया है कि ये दोनों चीजें मिल गई हैं। यही ऐन वक्त है जबकि मस्जिद अक्सा को मुनहदिम करने का मामला जो है, यूं समझिए कि अब सालों की बात नहीं, शायद महीनों और हफ्तों की बात, क्योंकि ये बात तो अब तयशुदा है कि उसको अब उन्होंने गिराना है और थर्ड टेम्पल अपना बनाना है। तो मुसलमानों के अंदर अगर कोई जज्बात पैदा हो सकते हैं कि ये हमारा जो क़िबला है उसको जो गिराया गया है मस्जिद अक्सा है, तो उस उन जज्बात को ठंडा करने में ये चीज भी मुफीद हो सकती है कि मुसलमानों के ज़हन से ये बात ही निकाल दी जाए कि ये कोई हमारे यहाँ अहमियत रखने वाली शय है। कुरान मजीद में जिस मस्जिद अक्सा का जिक्र है वो नहीं है यरूशलम वाली, वो तो यही है मदीने वाली मस्जिद, वो तुम्हारे पास है ही है, लिहाजा किसी तरह के एहतजाज की कोई जरूरत नहीं। बारह ये बात तो मेरी इस वक्त की गुफ्तगू में आप समझिए कि मकते में आप पढ़िए सकून का सराना बात वाली बात थी। मैं अब आगे चलना चाहता हूं कि असल में इसका एक नतीजा ये निकला है इन तमाम फितनों का मजमूई। अहादीस की तरफ से बिलउमूम इस वक्त अदम इल्तिफात है, खास तौर पर जदीद तालीम याफ्ता तबका तो उसकी तरफ कोई तवज्जो नहीं रखता। और मुझे तो यहां तक अंदेशा हो रहा है बाद उलमा से गुफ्तगू करके, बाद नौजवान उलमा, एक दफा मुल्तान से दो बड़े जहीन नौजवान उलमा मेरे पास आए, मैं हैरान रह गया कि वो मदारिस के फारिग तहसील तलबा थे और वो खतीब और दीनी एक फराइज जो होते हैं जिम्मेदारी वो अदा कर रहे हैं, लेकिन यह कि उनको भी मैंने देखा कि बहुत मुतजलजल से हदीसों के बारे में। तो ये फितना जो है बहुत दूर दूर तक घर कर चुका है। उसका नतीजा यह है कि अब इन अहादीस की तरफ से अदम इल्तिफात तो है ही है, खास तौर पर वो हदीसें जो पेशेनगोइयों पर मुश्तमिल हो, जिसमें के कुर्बे कयामत के हालात का तस्करा है, अलामात कयामत है, किताबुल फितन फितनों की किताब, अहादीस की किताबों में आप देखेंगे किताबुल फितन, किताबुल मलाहिम वो जंगें जो होने वाली है जिनकी खबरें दी है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसी तरह मेहदी उनकी शख्सियत, इसी तरह नुज़ूल मसीह अलैहिस्सलाम, इसी तरह दज्जाल का ज़हूर, दज्जाल अकबर मसीहुद दज्जाल, ये तमाम चीजें और क़यामत की अलामात में दाब्बा खुरूज दाब्बा खस्फ मुख्तलिफ जो अलामात क़यामत आई हैं उनके तस्करे से कोई दिलचस्पी है ही नहीं, उनकी तरफ कोई इल्तिफात सिरे से है ही नहीं। उसका एक सबब यह भी हुआ है कि बाद पेशेंट गोइयां को क्या लोगों ने अपने ऊपर जो है ओढ़ कर और झूठे दावे करने शुरू कर दिए थे, क्योंकि मेहदी की पेशेनगोइयां मौजूद हैं तो ना मालूम कितने लोग हमारी उम्मत में पैदा हुए उन्होंने मेहदी का दावा कर दिया। मेहदी जौनपुरी एक बहुत बड़ी शख्सियत जो है खुद हिंदुस्तान में गुजरे, फिर उसी मेहदी के शख्सियत के हवाले से गुलाम अहमद कादियानी साहब मेहदी बनकर बैठ गए, फिर नुज़ूल मसीह की खबर दी हुई है तो उसके हवाले से उनका मैं ही मसीह हूं, मसीले मसीह आना था, मसीह इब्ने मरियम तो नहीं आना, वो तो फौत हो गए मर चुके और उनके उनके दोबारा आने का कोई सवाल नहीं, मैं मसीले मसीह हूं। और मसीह की जो खबर दी गई थी वो असल ईसा इब्ने मरियम की नहीं बल्कि मसीले मसीह,
एक ऐसी शख्सियत जो मसीह के मुमासिल होगा, उसके मिसल होगा, उस जैसा होगा। इस तरीके से जो है चूंकि दावे होते रहे, इससे भी मुसलमानों ने कहा कि ये जो हदीसें कि जिनके अंदर इस किस्म की खबरें दी हुई हैं, शायद ये हदीसें सबब बन गई हैं इन लोगों की गुमराही का। हालांकि दर हकीकत उन लोगों ने अपनी गुमराही के लिए और उसे फैलाने के लिए जरिया बना लिया उन अहादीस को। बात दर हकीकत यूं है, लेकिन इससे भी मुसलमानों के अंदर एक बोध सा पैदा हो गया नफ्सियाती एतबार से उन चीजों ही के बारे में कि जिनमें पेशन गोइयां जिन अहादीस में की गई हैं उनसे एक तरह का इबा और एक तरह का इंतबास जो है वो आम तौर पर मुसलमानों में पाया जाता है। पेशेन गोइयों के बारे में एक मरतबा जबकि मेरे कुछ मजामीन छप रहे थे नवाए वक्त में और अब वो एक किताबी शक्ल में मौजूद हैं, साबिका और मौजूदा मुसलमान उम्मतों का माजी हाल और मुस्तकबिल, तो उस जमाने में जब ये मजामीन मैं इन्हीं मौजूदात के ऊपर मैंने वो कुछ कॉलम्स लिखे थे तो बहुत मेरे पास खतूत आए कि क्या पेशेन गोइयों की बातें करते हैं। पेशेन गोइयों का मतलब तो ये है कि अगर ये सब कुछ होना है तो मुसलमान हाथ पर हाथ धरे बैठे रहे, और पेशेन गोइयां जो है उनसे ज्यादा तो यानी यूं समझिए कि वाहियात या बिला खैर कोई शय है नहीं, खैर से खाली कोई शय है अगर तो पेशेन गोई है। मैंने उस वक्त भी जवाब दिया था कि पेशेन गोई अगर ऐसी ही गलत शय थी तो खुद कुरान मजीद में पेशेन गोइयां आई है, अलिफ लाम मीम गलबत रूम फी अदन अल-अर्ध वहुम मिन बाद गलबहिम सयगलबून फी बिज़ सनीन। अलिफ लाम सूरह रूम की इब्तदाई आयात है। रूमी मगलूब हो गए हैं करीब की सरजमीन में और अनकरीब वो दोबारा गालिब आ जाएंगे अपनी मगलूबियत के बाद 10 साल से कम मुद्दत के अंदर अंदर। ये पेशेन गोई थी जो कुरान ने की है और की कब है, जबकि अभी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का आगाज था, यानी आप पर वही का आगाज हुआ है, 4 नबवी के आसपास ये वाकया हुआ है। वजह क्या बनी इसकी कि जब ये रूमियों की और ईरानियों की जंग हो रही थी, और आपको मालूम है ये जजीरा नुमाए अरब का नक्शा अगर जहन में आप रखें तो ऊपर जाकर ये एक तरफ इराक है एक तरफ शाम है, शाम जो है शाम अरब वो मगरिब की तरफ है मेडिटेरेनियन के साथ, इराक अरब ये ईरान के साथ है। इराक अरब उस वक्त कब्जे में था ईरान के, तो ईरान और इराक ये सल्तनत किसरा थी। शाम कब्जे में था रूमियों के, शाम से तुर्की और उसके बाद पूरा यूं समझिए कि यूरोप का कुछ इलाका ये रोमन एम्पायर थी। ये 2 सुपर पावर्स थी उस दौर की और कई 100 साल से इनके दरमियान जंगें हो रही थी। एक बड़ी अजीम जंग हुई इनके दरमियान, हरकल जो उस वक्त का रूम का जो फरमा रवा था कैसर रूम उससे जबरदस्त शिकस्त हुई। नतीजा ये निकला कि बैतुल मक़द्दस उनके हाथ से निकल गया और जो उनकी मुकद्दस सलीब थी उसको भी रूमी ले गए। गोया के मजहबी एतबार से, दीनी एतबार से, सियासी एतबार से, अस्करी एतबार से बदतरीन हालात हो गए रूमियों के। मक्के में मुशरिकीन ने बगले बजानी शुरू कर दी। उन्होंने बगले इसलिए बजाई कि देखो वो आतिश परस्त हैं, वो तो हमारे भाई हुए, हम बुत परस्त हैं वो आतिश परस्त हैं, और वो है नसरानी ईसाई वो तुम्हारे भाई हैं, तुम मुसलमान हो तुम ईसा को मानते हो ये तुम्हारे भाई हैं, तो तुम्हारे भाइयों को हमारे भाइयों ने तलपट कर दिया और मार दिया और पीट दिया, तो वो बड़ी खुशियां मना रहे थे। उस वक्त ये आयात उतरी है अल इस्लामीन गलबत रूम फी अदन अल-अर्ध वहुम मिन बाद गलबहिम सयगलबून फी बिज़ सनीन। अगरचे करीब करीब की सरजमीन, अब जजीरा नुमा अरब से करीब तर सरजमीन तो यही है ना, शाम अरब इराक यहां रूमी मगलूब हो गए हैं, लेकिन अनकरीब वो अपनी इस मगलूबियत के बाद गालिब आ जाएंगे और ये होगा बिज़ सनीन में। अच्छा, इस पेशेन गोई की बुनियाद पर हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने एक मुशरिक से एक शर्त भी बना ली कि शर्त लगाता हूं मैं कि ये रूमी मगलूब हो जाएंगे, हमारे कुरान में आयत नाजिल हो चुकी है रूमी गालिब आ जाएंगे, उस पर शर्त लगाई कुछ ऊंटों की, लेकिन ये कि उसमें मुद्दत कम रखी थी गालिबन 2 साल। हुजूर के पास जब आए खबर दी कि मैंने ये शर्त लगा ली है, हुजूर ने फरमाया कि नहीं 9 साल की मुद्दत करो और ऊंट बढ़ा दो, शर्त की मकदार बढ़ा दो लेकिन मुद्दत 9 साल, इसलिए कि बिज़ा का लफ्ज आया है और बिज़ा अरबी जबान में 10 से कमतर पर इतलाक होता है, 8 भी होगा 9 भी होगा तो बिज़ा, 7 हो 6 हो 5 हो 4 हो 3 हो 2 हो वो सारा का सारा बिज़ा में आएगा। फी बिज़ सनीन आया है तो गोया के 10 साल से कम तर मुद्दत के अंदर तो ये हो जाएगा, लेकिन ये कि उससे कम की तुम शर्त ना लगाओ। बिल्कुल ठीक 9 बरस के बाद वो वाकया पेश आया, बड़े ही मौजज़ाना तरीके पर हिरकल ने जो हमला किया है
अब अगर नक्शा आपके सामने हो तो उसने बहरे कैस्पियन की तरफ से हमला किया, यानी ईरान पर हमला किया है उसके अकब से जाकर, और फिर शिकस्त फाश दी है, और फिर यरूशलम भी उसको दोबारा मिल गया है, वो सलीब जो उनकी मुकद्दस सलीब थी वो भी उसने दोबारा हासिल कर ली है, और फिर वो इस फतह का शुक्राना अदा करने के लिए एक बड़ा तवील सफर करके इंताकिया से और यरूशलम तक पैदल चलकर आया, सवारी पर नहीं पैदल चलकर आया है, सिर्फ शुक्राना अदा करने के लिए कि हमें फिर अल्लाह ताला ने फतह अता कर दी है इन आतिश परस्तों के मुकाबले में। और कुरान मजीद में यह खबर भी थी कि उस दिन यौम अज़ीन यफ़रहुल मोमिनून, अहले ईमान को भी एक खुशी हासिल होगी, और यह बिल्कुल वही दिन था जिस दिन के मुसलमानों को बदर में फतह हासिल हुई है, वही 9 बरस के बाद इधर मुसलमानों को बदर में कुफारे अरब कुफारे मक्का पर फतह हासिल हुई, उधर हिरकल को दोबारा फतह हासिल हो गई। तो यह पूरा सिलसिला कुरान में एक पेशन गोई के एतबार से है कि नहीं, तो पेशन गोइयों से कतन किसी दर्जे का इंतबास, कतन किसी दर्जे में उनसे आपकी तबीयत में एबा हो, देखना यह जरूर चाहिए कि कोई शय कुरान में आई है, ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह ये तो महफूज कलाम है और इसके अंदर तो किसी एक हर्फ के अंदर भी हमें शक व शुबा नहीं। हाँ हदीस में बात आई है तो हदीस में हमें सनद देखनी होगी, ये अगर मुत्तफकुन अलैह रिवायत है बुखारी और मुस्लिम दोनों इमामों ने इसको तस्लीम कर लिया है, तो ये सनद के एतबार से वसूख के एतबार से तकरीबन कुरान के पास पहुंच जाने वाली शय है, अगर उससे कमतर है तो उससे कमतर है, उससे कमतर है तो फिर उस दर्जे में है, अल अकरब व फल अकरब, और इस तरीके से होता चला आया है। हदीसें तमाम बराबर नहीं है, कुरान सारा बराबर है, कुरान का एक एक हर्फ जो है वो यकीनी है कतई है महफूज है। हदीसों के बारे में हमारे मुहद्दिसीन ने पूरी पूरी जिंदगियां इसीलिए खपाई, उन्होंने अपनी पूरी जिंदगियां खपाई हैं, यानी मुहय्यरुल उकूल किस्म के कारनामे सर अंजाम दिए हैं, लाखों हदीसों की छान फटक की है और फिर उनके अंदर से दर्जा बंदी की है, ये हदीस इस दर्जे की है, ये हदीस इस दर्जे की है, ये हदीस इस दर्जे की है, फिर ये हदीस ज़ईफ है यानी इसकी सनद साबित नहीं हो रही, लेकिन वो उससे अगला दर्जा ये हदीस मौजू है यानी जिसके बारे में साबित हो गया है कि ये झूठी हदीस है घड़ी गई हदीस है। आमतौर पर लोग मौजू और ज़ईफ जो है उसके अंदर भी फर्क नहीं करते, जमीन और आसमान का फर्क है। मौजू हदीस वो है जिसको मुहद्दिसीन ने करार दिया हो कि ये झूठी है घड़ी हुई है बनाई हुई, और ज़ईफ हदीस वो है कि जिसकी सनद के अंदर ज़ौफ है। और आपको मालूम होना चाहिए कि बहुत सी सच्चाइयां ऐसी होती हैं जिनकी सनद सही नहीं होती। आपको आजकल मालूम है कि उसूल दुनिया में यह कहा जाता है कि सही सही आप बोलेंगे तो कोई मुकदमा साबित नहीं होगा अदालत के अंदर जाकर, जब तक कुछ ना कुछ झूठ उसमें शामिल ना करें। तो किसी सच को सच्चा साबित करना सनद के एतबार से कोई आसान काम नहीं है। तो जो चीज सनद के एतबार से तमाम छलनियों में से निकल कर आ गई है मुत्तफकुन अलैह रिवायत, उसके बारे में तो जो मैंने अर्ज किया है कि उसके बारे में तो समझना चाहिए कि वो बिल्कुल कुरान मजीद के करीब पहुंच गई है सनद के एतबार से। बाकी ये कि जहां तक दूसरी हदीसें हैं उनके अंदर दर्जा बंदी है, हम उसे हिफ्ज मरातिब के साथ जो जिस हदीस का दर्जा है उसी के एतबार से अपने सामने रखेंगे। और ये मामला बहरहाल मुहद्दिसीन का और फिर फुकहा के माबैन है कि कौन सी हदीस से कोई अकीदा साबित हो सकता है, कौन सी हदीस से कोई अहकाम साबित हो सकते हैं। और ये चीज तकरीबन मुत्तफक अलैह है कि ज़ईफ अहादीस जो है वो कबूल की जा सकती है अहकाम में नहीं, किसी शय की हिल्लत और हुरमत में हदीस जो है ज़ईफ कबूल नहीं की जाएगी, लेकिन किसी नेकी की तलकीन में ज़ईफ हदीस है तो ज़ईफ हदीस कबूल कर ली जाएगी। ज़ईफ मौजू नहीं, ज़ईफ हदीस, ज़ईफ और मौजू के फर्क को ज़हन में रखिए, मौजू हदीस किसी दर्जे में कभी कबूल नहीं की जाएगी, लेकिन ज़ईफ हदीस को फजाइल आमाल के ज़िमन में या इसी तरह की और चीजों के ज़िमन में इख्तियार कर लिया जाएगा, कबूल कर लिया जाएगा। अगर से अहकाम उससे साबित नहीं होंगे, किसी शय की हिल्लत हुरमत फर्जियत वाजिबियत ये चीज जो है वो ज़ईफ हदीस से साबित नहीं होगी। बहरहाल मैं यहां पर खासतौर पर आपको आज तवज्जो दिलाना चाहता हूं कि लफ्ज नबी के बारे में गौर कीजिए। नबी के मानी क्या है? नबी के बारे में दो आरा हैं, या ये नबउन से बना है और या नबउन से बना है, नून बा वाओ या नून बा हमजा, नबउन। नबउन किसे कहते हैं? अहम खबर, अम्मा यतसालून عن النبا العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون، نبا اهم خبر،
तो नबी के मानी ही हैं अहम खबरें देने वाला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो गैब की खबरें देता है, वो जन्नत का हाल बताता है, दोज़ख की हाल बताता है, मलाइका से उसकी मुलाकात होती है, शबे मेराज में उसे सैर कराई जा रही है। कज़ाले का नूरी इब्राहिम मलकूत समावात वल अर्ज़, आसमान और जमीन के मलकूत हमने इब्राहिम के सामने खोल दिए, वाजे कर दिए, दिखा दिए। तो नबी तो हकीकत में नबी का लफ्जी मानी है खबर देने वाला। तो जो नबी कयामत के बाद के हालात बता रहा है वो कयामत से पहले के हालात नहीं बता सकता। जिसको कयामत के बाद के अहवाल पर मुत्तले कर दिया गया है वो कयामत के करीब होने वाले वाकयात के बारे में बिल्कुल लाइल्म है, उसे कुछ नहीं बताया गया। जाहिर बात है कि वो अगर कुछ बताता है तो अल्लाह का बताया हुआ बताता है। वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन यूहा, नबी जो है वो अपने पास से कुछ नहीं बताता। ये तो हमारे यहां मुत्तफक अलैह है। हकीकत व अक्साम शिर्क पर जो मेरी तकारीर के कैसेट से उसमें यह बहस तफसील के साथ मैं कर चुका हूं कि चाहे देवबंदी हो, चाहे बरेलवी हो, चाहे अहले हदीस हो, तीनों इस पर मुत्तफिक हैं कि नबी का इल्म हो या किसी और का इल्म हो, या किसी वली का इल्म हो या किसी फरिश्ते का इल्म हो, किसी का इल्म हो अल्लाह के सिवा, वो इल्म हादिस है, कदीम नहीं है। वो इल्म महदूद है, लामहदूद नहीं है। वो इल्म अताई है, जाती नहीं है। चाहे औलिया अल्लाह का हो, चाहे अंबिया का हो, इल्म जाती नहीं, अल्लाह का अता करदा है। जैसे वो खुद हमेशा से नहीं थे, ऐसे ही उनका इल्म भी हमेशा से नहीं था। जैसे खुद वो उनकी जात महदूद है, ऐसे ही उनका इल्म भी महदूद है। लेकिन कितना है ये हम नहीं जान सकते। हम वो महदूद जो है, महदूद तो है, एक और दो और तीन और चार भी महदूद है, और 50 करोड़ ये भी महदूद है। तो महदूद होना जो है उसके अंदर क्वांटिटी नहीं आएगी, महदूद है, ला महदूद नहीं है। इल्म हुदूद के अंदर अंदर है, लेकिन हम उन हुदूद को नाप नहीं सकते। हम हैं कौन उन हुदूद को नापने वाले, जबकि वहां एक जरिया इल्म वो है कि जो हमारे पास सिरे से है ही नहीं। इल्म वही वो तो वो है कि जो जरिया इल्म आम इंसान के पास नहीं है, कि जो अंबिया के लिए खास है। लिहाजा हम उनके इल्म का हुदूद दरबा नाप नहीं सकते। है अल्लाह का दिया हुआ इल्म, और जितना अल्लाह ने दिया है दिया। ला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शा, वो अल्लाह के इल्म में से किसी शय का भी इहाता नहीं कर सकते सिवाय उसके जो अल्लाह खुद चाहे, जो अल्लाह ने दिया। फरिश्तों ने भी यही कहा था जब उनसे कहा गया कि जरा नाम बताओ ना, अब उनके जो हजरत आदम अलैहिस्सलाम को नाम बता दिए गए थे, क्या कहा उन्होंने? सुभानक ला इल्म लना इल्ला मा 'अल्लमतना, ऐ अल्लाह तू पाक है, हमें तो कोई इल्म हासिल नहीं सिवाय उसके जो तूने हमें दिया है, और इस तूने इल्म हमें नहीं दिया है तो हम कैसे उसका इजहार कर सकते। तो हर चाहे फरिश्ते हों, चाहे अंबिया हों, औलिया हों, सबका इल्म महदूद है। बहरहाल लेकिन महदूदियत के साथ नोट कर लीजिए, नौइयत का फर्क है। हमारा इल्म इल्म बिल हवास, आंखों से देखा, कानों से सुना, इल्म बिल अक्ल, अक्ल के जरिए से हमने उसका सुगरा कुबरा जोड़ा, वो सारे प्रोसेस को, सारे डेटा को प्रोसेस करके नतीजा निकाला, और उससे हम कदम ब कदम आगे बढ़ रहे हैं। नबी के पास एक इल्म और भी है, और वो इल्म वही है जिसके बारे में फरमाया है सूरह मरियम में। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब अपने वालिद को दावत दे रहे थे, बड़े प्यारे अल्फाज फरमाए, या अबत इन्नी कद जानी मिनल इल्म मा लम यातिक फत्तबिनी अहदिका सिरातन सवैया, अब्बा जान मेरे पास वो इल्म आया है जो आपके पास नहीं आया था। आप वालिद हैं, मैं मौलूद हूं, मैं वलद हूं, आप बाप हैं, मैं बेटा हूं, आपका तजर्बा ज्यादा है, मेरा तजर्बा कम है, लेकिन यह कि मेरे पास एक इल्म वो आया जो आपके पास नहीं आया। या अबत इन्नी कद जानी मिनल इल्म मा लम यातिक फत्तबिनी, देखिए उल्टी गंगा बह रही है, बेटा बाप से कह रहा बस मेरा इत्तबा कीजिए, अब आपको मेरे पीछे चलना होगा। फत्तबिनी अहदिका सिरातन सवैया, मैं आपको हिदायत दूंगा, रहनुमाई करूंगा आपकी सीधे रास्ते की तरफ। ये जो इल्म है नबूवत का, उससे खबरें देते रहे नबी, और नबी के मानी जैसा कि मैंने अर्ज किया है ही खबर देने वाला नबी, नबा उन से। इसी मानी में अंग्रेजी में लफ्ज प्रॉफिट, प्रॉफिट कहां से बना? प्रोफेसी। प्रोफेसी किसे कहते हैं? पेशेंगोई। प्रोफेसाइज पेशेंगोई करना, पेशेंगोई कहना। प्रोफेसी पेशेंगोई, प्रॉफिट पेशेंगोई करने वाला। तो नबी के फराइज में से तो यूं समझिए, उसके खसाइस में से, उसके औसाफ में से, उसके जो उसका जो लिए लफ्ज जो है इस्तिलाह है, उसके लवाजिम में से है पेशेंगोई और खबरें देना गैब की।
یہ گویا کہ ان کے بنیادی جو ان کا مقصد ہے اس میں شامل ہے. دوسرا ایک امکان یہ ہے کہ نبون سے مشتق ہو یہ نبی. نبون کے معنی کہتے ہیں بلندی کو. اس سے بھی اصل میں بات کیا ہے کہ ایک بلند مقام پر جب کوئی شخص ہوتا ہے تو اس کا جو دائرہ ہے سرکل آف ویژن اس کا پھیل جاتا ہے. آپ جتنے اونچے جائیں گے دائرہ وسیع ہو جائے گا. اور اگر کسی اونچی جگہ پر کھڑے ہیں, جیسے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بہترین تمثیل اختیار کی تھی جب پہلا خطاب عام فرمایا, آپ کوہ صفا پر کھڑے ہو گئے. اور کوہ صفا کا تصور وہ نہ کہ جو اب رہ گیا بیچارہ, وہ کوہ صفا کہاں رہ گیا, وہ تو سارا کا سارا تعبیر کے اندر آ گیا, تو چھوٹی سی علامت اوپر, باقی کچھ بھی نہیں. حضور کے زمانے میں تو ایک چھوٹی سی پہاڑی کے مانند تھا نا. پہاڑی کے اوپر آپ چڑھ گئے, ٹاپ پر کھڑے ہو کر آپ نے وہ نعرہ لگایا, وا سبا ہائے وہ صبح جو آنے والی ہے. اور یہ عربوں کا رواج تھا کہ جب کہیں سے کوئی اہم خبر آتی تھی, اور خبر کیا ہوتی تھی کہ فلاں قبیلہ تم پر شبخون مارنے والا ہے, تیاری کر لو, یہی خبر ہوتی تھی. یہ لوٹ مار غارت گری عربوں کا یہی جو تھے یوں سمجھیے کہ معمول تھا. تو کوئی شخص اسے معلوم اگر ہو جاتا تھا کہ آج رات کو شبخون پڑنے والا ہے, کوئی قبیلہ آئے گا اور ہم پر جو ہے حملہ کرے گا, تو وہ کسی اونچے مقام پر, اور ان کے رواج میں یہ بھی تھا کپڑے اتار کر الف ننگا ہو کر کھڑا ہو جاتا تھا تاکہ جہاں تک آواز جا سکے وا صباحا ہائے وہ صبح جو آنے والی ہے, یہ نعرہ لگاتا تھا, وہاں تو آواز پہنچ جائے. اور جہاں تک آواز نہ جائے, کوئی دیکھ لے ننگا آدمی کھڑا ہے کہیں اونچائی کے اوپر, تو وہ سمجھ لے کہ کوئی بات خطرے کی ہے. نذیر عریان اس کو کہتے تھے, ننگا خبردار کرنے والا. حضور نے, یہ بھی بہت اہم سبق ہے سنت سے جو ہمیں لینا چاہیے, کہ جو زمانے میں جس چیز کا رواج چل رہا ہو, جو ذرائع ابلاغ ہو, یہی ذرائع ابلاغ تھا اس وقت, نہ تو یہ ٹیلی ویژن تھا, نہ کوئی ریڈیو تھا, نہ کوئی اور چیز موجود تھی, کچھ بھی نہیں تھا. صرف یہی ہو سکتا تھا نا, یا تو آپ جا کر انفرادی گفتگو کریں, یا کھڑے ہو کر کہیں کسی مجمع سے خطاب کریں. اس کے سوا تو ذرائع ابلاغ نام کی کوئی اور شے نہیں تھی. تو اس وقت بڑے پیمانے پر ذرائع ابلاغ کی ایک ہی شکل تھی, آپ نے اسی کو اڈاپٹ کیا. ترمیم اس میں یہ کی کہ ننگے نہیں ہوئے, معاذ اللہ, یہ آپ کے لیے ناممکن تھا. اس سے ہمیں سبق مل گیا کہ جو بھی زمانے کے ذرائع ابلاغ ہوں انہیں بھرپور استعمال کرو, ہاں ان میں جو شے حرام ہو اسے کاٹ لو, باقی یہ کہ اگر اسے استعمال نہیں کرو گے تو اپنے پاؤں پر کلہاڑی مارو گے. باطل ان ذرائع ابلاغ کو استعمال کرے گا اور تم استعمال نہیں کرو گے, مار کھاؤ گے. اپنے ساتھ جو ہے ہم کو ڈوبیں گے سنم, تم کو بھی لے ڈوبیں گے, اپنے ساتھ اس حق کو بھی لے ڈوبو گے کہ جس کو تم استعمال نہیں کر رہے, جس کے لیے زمانے کے اندر جو بھی چیزیں ایجاد ہو چکی ہیں ان کو استعمال کرو, ان میں کوئی خراب شے ہے حرام ہے نکال دو. حضور نے کھڑے ہو کے نعرہ لگایا وا صباحا, اب لوگ دوڑے آئے, کیا معاملہ ہے, یہ محمد نے آواز لگائی ہے وا صباحا. پھر آپ نے کہا لوگوں, اگر میں تم سے یہ کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے دشمن کا ایک لشکر ہے, یہ تم پر ٹوٹ پڑنا چاہتا ہے, تو تم میری بات مانو گے؟ بالکل مانیں گے, آپ صادق ہیں, الامین ہیں, آپ نے کبھی جھوٹ نہیں بولا. اور پھر آپ اونچی جگہ کھڑے ہیں, یہ دیکھیے نوٹ کیجئے اس لفظ نبون کو, آپ اونچی جگہ کھڑے ہیں, پہاڑ کی چوٹی پر جو شخص ہے وہ دونوں طرف دیکھ رہا ہے, ادھر کیا ہے ادھر کیا ہے, جو ادھر ہیں انہیں پہاڑ کے پیچھے کیا ہے نظر نہیں آ رہا. یہ ہے مقام نبوت. نبی اس مقام پر ہے عالم دنیا اور عالم اخرا, عالم آخرہ بیک وقت دونوں کو دیکھ رہا ہے, اسی لیے وہ عالم آخرہ کی خبر دے رہا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. تو نبیون, چاہے یہ نبا ان سے مشتق ہو اور چاہے نب ان سے مشتق ہو, دونوں کا حاصل کیا ہے؟ خبریں دینا. وہ خبریں دینا جن تک عام لوگوں کی رسائی نہ ہو سکے, یا تو ان کا تعلق عالم غیب سے ہے, جنت ہے دوزخ ہے, عالم آخرہ ہے عالم برزخ ہے, جو ہمارے لیے عالم غیب ہے, فرشتے ہیں عالم غیب, اور یا وہ کہ جو ابھی حالات کے پردے کے اندر چھپے ہوئے ہیں, مستقبل کے پردے میں چھپے ہوئے ہیں, ہماری نگاہ وہیں نہیں جا رہی ہے. ان دونوں کی خبر دینا اصل میں گویا کہ نبی کے جو بنیادی لفظ ہے, جو اس کی جو اصطلاح ہے, اس کے اندر یہ چیز از خود مزمر ہے. اسی اعتبار سے جیسے میں نے آپ کو سورہ روم کی آیات سنائی کہ یہ معاملہ جو ہے یہ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے ابتدائی دور کا ہے, اور ایک ایسی پیشن گوئی جو 9 سال کے اندر ٹھیک ٹھیک یوم اذین یفرح المؤمنون, اہل ایمان کو بھی اس روز یہ معاملہ دونوں طرف ہو جائے گا کہ ادھر رومیوں کو فتح حاصل ہو جائے گی ایرانیوں پر, ادھر اہل ایمان کو فتح حاصل ہو جائے گی مشرکین مکہ پر. اسی طرح سے یہ آیات جو ہے ذرا نوٹ کیجئے, یہ سورہ انبیاء جو ہے اس کے اختتام سے 2 آیات اور اس کے شروع کے 3 آیات میں نے آج آغاز میں تلاوت کی ہیں.
اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون, لوگوں کے لیے ان کے حساب کا وقت قریب آ چکا ہے لیکن وہ غفلت میں اعراض کیے جا رہے ہیں, انہیں احساس ہی نہیں ہو رہا. اقترب للناس حسابهم, لوگوں کا حساب محاسبے کا وقت قریب آ چکا ہے. وهم في غفلة معرضون, وہ غفلت میں اعراض کیے جا رہے ہیں, سننے کو تیار نہیں, قبول کرنے کو تیار نہیں, توجہ کرنے کو تیار نہیں. ما یاتیہم من ذکر من ربہم محدث الا استمعوه وهم یلعبون, نہیں آتی ان کے پاس کوئی یاد دہانی, کوئی نصیحت ان کے رب کی طرف سے. محدث نئی, یعنی قرآن جب نازل ہو رہا تھا تو رفتہ رفتہ تھوڑا تھوڑا نازل ہو رہا تھا, جو بھی نئی آیات اتر رہی ہیں ان کو یا محدث کہا گیا ہے کہ ایک ذکر کے بعد ایک یاد دہانی کے بعد ایک نصیحت کے بعد دوسری یاد دہانی دوسری نصیحت ایک سورت کے بعد دوسری سورت آ رہی ہے, پے بہ پے آ رہی ہے. لیکن ان کا یہ حال ہے, الا استمعوا وهم يلعبون, سنتے تو ہیں لیکن کھیلتے ہوئے, ہنسی ٹھٹے ہوئے, سنجیدگی سے غور نہیں کرتے, سوچ بچار نہیں کرتے, استہزاء کرتے ہیں, تمسخر کرتے ہیں. لاہیتا قلوبهم, ان کے دل جو ہیں لہو میں, غفلت میں, عیش پرستی کے اندر بالکل گم ہو چکے ہیں. وہ اثر و نجوا, اور وہ علیحدگی میں جا کر خفیہ ایک دوسرے سے باتیں بھی کرتے ہیں. الذین ظلموا, یہ ظالم لوگ, هل هذا الا بشر مثلكم, یہ شخص آخر کیا ہے سوائے تمہارے جیسے انسان کے, تم ہی جیسا انسان ہے نا. افتاتون السحر وانتم تبصرون, تو کیا تم ایک جادو کو قبول کرنے والے ہو جبکہ تم دیکھ رہے ہو, تمہاری آنکھیں کھلی ہوئی ہیں. یہ ان کی آپس میں گفتگو ہوتی تھی, جیسے آج بھی آپ ویژولائز کر سکتے ہیں, اگر چار چھ دوست کہیں بیٹھے ہوں اور ان میں سے کوئی آپ ایک دو جو ہیں ان کا کسی دینی دعوت کی طرف میلان ہو جائے, ان کو رغبت ہو جائے, وہ اس دینی دعوت کی طرف متوجہ ہو گئے ہوں, دوسرے کیا, ابے میاں کہاں تم اپنا وقت ضائع کر رہے ہو, کس کے پیچھے لگ گئے ہو, تم نے کس کو اپنا لیڈر مان لیا ہے, کس کو تم نے اپنا قائد تسلیم کر لیا ہے, کیا ہو گیا ہے تمہیں. بالکل اس طریقے سے وہ آپس میں گفتگو کرتے تھے. ظاہر بات ہے کہ مکے میں جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بات لوگوں کے کانوں تک پہنچتی تھی تو سب تو ایک طرح کے کٹھور لوگ تو نہیں تھے, ایسے بھی تھے جن کے دل پتھر ہو چکے تھے, ایسے بھی تھے کہ جن میں کچھ نہ کچھ ابھی زندگی کے آثار تھے, جن پر وہ بات اثر کرنے لگتی تھی تو دوسرے انہیں جو ہے وہ پھر روکتے تھے. هل هذا الا بشر مثلكم, ارے بھائی تم جیسا انسان ہے, کیوں مان رہے ہو اس کی بات, آخر وہی دو ہاتھ اس کے بھی ہیں, وہی دو آنکھیں ہیں, وہی دو کان ہیں, وہی دو پاؤں ہیں, اسی طرح کھاتا پیتا ہے, اسی طرح چلتا ہے بازاروں میں, کل تک تو کاروبار کر رہا تھا, قافلے لے کر جاتا تھا, شام کی طرح واپس آتا تھا, اب اچانک جو ہے وہ نبی بن بیٹھا ہے اور وہ کہتا ہے کہ میرے پاس وہی آ رہی ہے. هل هذا الا بشر مثلكم افتاتون السحر وهم انتم تبصرون, دیکھتے بھالتے جانتے ہوئے تم جادو کے اندر نہ پھنسو, جادو کے جال میں نہ آؤ. یعنی جادو ضرور ہے اس کے پاس, اس کے کلام میں کچھ شیرینی ہے, وہ جو کلام پیش کر رہا ہے اس میں تاثیر ہے, وہ دلوں کو برماتا ہوا جو ہے اندر داخل ہو جاتا ہے, لیکن یہ کہ ہے یہ جادو. افتاتون السحر وانتم تبصرون, تو انہوں نے ایک دوسرے کو ملامت اس انداز سے کی, حالانکہ خبر دینے والا خبر دے رہا ہے کہ تمہارے حساب کی گھڑی قریب آن لگی. اسی سورہ مبارکہ کے آخری حصے میں پھر یہ دو آیات آئی ہیں, حتی اذا فتحت یاجوج و ماجوج وهم من کل حدب ینسلون, یہ یاجوج و ماجوج کا معاملہ بھی قرب قیامت کی علامات میں سے ایک ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں تفصیل سے آیا. اب دیکھیے یہاں نوٹ کیجئے, پورے قرآن میں یاجوج و ماجوج کا صرف دو جگہ ذکر ہے, سورہ کہف میں ذکر ہے, سورہ انبیاء میں ذکر ہے. بہرحال یہ قرآن کی آیات ہے, قرآن کے الفاظ ہیں, کوئی شخص اس کا انکار نہیں کر سکتا, چاہے وہ کوئی شیخ ہو اور چاہے وہ کوئی سید ہو اور چاہے وہ کوئی مولانا جیراج پوری ہو اور چاہے وہ کوئی سر سید احمد خان ہو, آخر قرآن کو تو وہ بھی مانتے ہیں نا. یاجوج و ماجوج سے پھر مراد کیا ہے, کہیں قرآن میں تفصیل ہے؟ ایسے مقامات تو بالکل ایسے ہیں کہ جہاں پر آ کر ہمیں یہ تسلیم کرنا چاہیے کہ کوئی ہمارے پاس اس کے سوا چارہ نہیں ہے کہ حدیث کی طرف رجوع کرے, جہاں کوئی بات جو ہے قرآن مجید نے صرف اجمالاً بیان کی ہے, وہ جو قرآن میں خود پورے طریقے سے واضح نہیں ہو رہی ہے, اور قرآن مجید کے اندر یہ آیت موجود ہے, ہم نے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی طرف یہ ذکر نازل کیا, نحنو نزلنا الیک الذکر لتبین للناس ما نزل الیہم, تاکہ آپ واضح کریں لوگوں کے لیے جو کچھ کہ ان کے لیے نازل کیا گیا ہے. یعنی گویا کہ کتاب کے ساتھ معلم کی حیثیت ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کتاب کے مشکل مقامات کو
आपको एक उस्ताद पढ़ा रहा है, किताब तो उसी, जो भी आप मतन पढ़ रहे हैं उसी अलिफ बाता से लिखी हुई इबारत है, लेकिन यह कि उसके अंदर मुश्किलात हैं, मुश्किलात आती हैं तो उस्ताद उनको खोलता है, वाजे करता है, बयान करता है, भाई ये इस्तियारा है, ये मुहावरा है, इसको लफ्जी मानी में न लो, ये तो एक तरह का एक ज़र्बुल मसल है या इस्तियारा है या मुहावरा है, ये सारी बातें उस्ताद बताएगा तो आप समझेंगे। इसी तरीके से ले तुबैना लिन्नास मा नुज़िला इलैहिम, जो कुछ लोगों के लिए नाज़िल किया गया है, ए नबी आपका फर्ज मनसबी है कि उसे बयान करें। इस याजूज माजूज की तफासीर आपको मिलेंगी तो हदीस के अंदर मिलेंगी, अगरचे वो आज का मेरा मौजू नहीं है लेकिन है उसी कबील की ये शेर, उसका तस्करा मैं बाद में भी करूंगा। तो इस हवाले से अच्छी तरह समझ लीजिए कि हत्ता इज़ा फुतिहत याजूज व माजूज व हुम मिन कुल्ले हदबिन यंसिलून, जब याजूज और माजूज खोल दिए जाएंगे और हर ऊंचाई से फिसलते हुए चले आएंगे उनके लश्कर के लश्कर, वक्तरब अल वादुल हक, उस वक्त वो सच्चा वादा बिल्कुल करीब आन लगेगा। फैजा ही अशाखिसतुन अबसारुल लजीन कफरू, और उस वक्त काफिरों की निगाहें टिकी रह जाएंगी किसी एक जगह के ऊपर, जैसे कि कभी खौफ होता है इंसान पर तारी तो आंखें फटी की फटी रह जाए और किसी एक जगह टिकटिकी बन जाती है इंसान, शाखिसतुन टंगी हुई हो जाएंगी आंखें उनकी, यानी गोया कि किसी एक तरफ निगाह जो है जम गई है, आंखें पथरा गई है खौफ की वजह से। फैजा ही अशाखिसतुन अबसारुल लजीन कफरू या वैलना कद कुन्ना फी गफलतिन मिन हाजा बल कुन्ना ज़ालिमीन, हाय हमारी शामत, वो कहेंगे हम तो इन चीजों से गाफिल ही रहे, गफलत में पड़े रहे, बल्कि हम जालिम थे, हमने अपने ऊपर जुल्म किया, हमें तो ये चीजें बताई गई थी, हमने उनकी तरफ तवज्जो नहीं की, मोहम्मद रसूलुल्लाह ने सारे हकाइक खोल दिए थे, हमने उधर इल्तिफात ही नहीं किया। हदीसों की किताबों में किताबुल फितन, किताबुल मलाहिन, किताबो अशराति साह, ये सारे के सारे पूरे पूरे अबवाब मौजूद रहे और हमने कभी उनको पढ़ने की कोशिश ही नहीं की, हमने उसकी तरफ इल्तिफात ही नहीं किया। या वैलना कद कुन्ना फी गफलतिन मिन हाजा बल कुन्ना ज़ालिमीन, हमने अपने ऊपर खुद ज़ुल्म ढाया है और ये आज हमारी शामत हुई है कि वो सारे के सारे हालात बिल्कुल हमारी निगाहों के सामने आ गए। अब आइए, कुरान सबसे ज्यादा जिस चीज की खबर देता है, गौर कीजिए, सबसे ज्यादा तकरार के साथ आने वाला मजमून कुरान में कौन सा है? कयामत। मक्की सूरतों, तो यूं समझिए कि मक्की सूरतें दो तिहाई कुरान बनती हैं और उसका अगर आप एनालिसिस करेंगे तो कम से कम उन दो तिहाई का एक तिहाई तो सिर्फ कयामत के हालात के ऊपर मुश्तमिल है। कयामत एक बहुत बड़ा वाकया है, एक बहुत बड़ा सानहा है कि जो इस कायनात के अंदर आने वाला है, अहम तरीन खबर कुरान ने दी है कयामत की। और यह भी जहन में रखिए कि मौजूदा जो जहन साइंटिफिक बन गया था को जरा यहां पे अंडरलाइन कर लीजिए, अब नहीं है ये, लेकिन बदकिस्मती से अवाम जो है अभी तक उस था के अंदर पड़े हुए हैं। उस था से मुराद यह है कि एक दौर वो था जबकि न्यूटोनियन ईरा जो कहलाता है फिजिक्स का, साइंस कतई है, इसके कवानीन कतई हैं, मादा और इनर्जी दो अलहदा अलहदा चीजें हैं, मादा इनडिस्ट्रक्टिबल है, उसे फना नहीं किया जा सकता, ये तमाम चीजें थी न्यूटन की फिजिक्स जब शुरू हुई है, ये लॉज ऑफ मोशन है, इनके अंदर कहीं कोई फर्क और तफावत नहीं आ सकता, ये तमाम जो कवानीन तबीयत है जो हमने पढ़े हैं FSC के जमाने में, हमने भी पढ़े और आप सबने भी पढ़े होंगे, ये न्यूटन का दौर है और वो दर हकीकत कहा जाता है कि जदीद तबीयत का बाबा आदम है। जब तक उसकी तबीयत का दौर रहा, कैसे मान ले कि ये दुनिया खत्म हो जाएगी, तो बड़ा मोहकम निजाम है, कैसे मान ले खत्म हो जाएगी, मैटर इनडिस्ट्रक्टिबल है और इतना बड़ा मैटर, ये कायनात, ये सारा का सारा मादा कहां बना हो जाएगा, कैसे खत्म हो जाएगा? है हाथ लिमा तुअदून, जैसे कुफार कहा करते थे, कुरैश कहते थे मक्के के, नहीं होने वाली बातें नहीं, अनहोनी बात है, नहीं हो सकता। ये सारी बातें जो है जदीद जहन के अंदर, साइंटिफिक जहन में उलझ गई थी, यही ठोकर खाई थी सर सैयद अहमद खान ने, भाई जिन हमें नजर नहीं आते कैसे मान ले कि जिन्नात का भी कोई वजूद है, नजर ना आने वाली तो एक शय तो हम मान सकते हैं कि अल्लाह है, कोई एक शय है जो नहीं हमें नजर आती, और कोई शय हम नहीं मान सकते जो नजर ना आती, जिन नजर नहीं आता हम नहीं मानते, रूह नजर नहीं आती हम नहीं मानते, फरिश्ता नजर नहीं आता हम नहीं मानते,
ये सारा उस न्यूटोनियन दौर की फिजिक्स का फसाद है और अवामुन नास आज भी उसी जहन के, वो तो जो असल में फिजिक्स के जो असल तालिब इल्म है जिनका ये शोबा है, वो जानते हैं कि वो जमाना खत्म हुआ, न्यूटोनियन फिजिक्स जो है उसका जनाजा निकल चुका, ये आइंस्टाइन का ईरा है, अब कोई शय कतई रही नहीं, हर शय रिलेटिव है, हर शय इजाफी है, किसी शय के अंदर एब्सोल्यूट होने का कोई तसव्वुर ही नहीं, मादा और एनर्जी की डुअलिज्म जो है सनवियत खत्म हो चुकी, मादा एनर्जी में कन्वर्ट हो जाता है, एनर्जी मादे में कन्वर्ट हो जाती है और मादा जो है इनडिस्ट्रक्टिबल नहीं रहा, जमाना खत्म हुआ, वो सारा दौर खत्म हो चुका। लेकिन जब तक कि ये अभी तक लोगों के जहनों में वो न्यूटोनियन ईरा के असरात बाकी हैं, कयामत के बारे में भी कोई यकीन नहीं है लोगों को। लेकिन सबसे ज्यादा जोर और शोर के साथ, शद्दोमद के साथ जो बात कुरान में बयान होती है वो कयामत और बाद बादल मौत। उसके जिम्मन में तीन मरतबा सूर का फूंका जाना। पहला नफका नफ्सा फजा कहलाता है, जब पहली मरतबा सूर में फूंका जाएगा तो कोई खलबली मच जाएगी, फसाद दुनिया के अंदर, हंगामे होंगे, कुर्रे एक दूसरे से टकराएंगे, जुमे शम्स वल कमर, चांद जो है सूरज में धस जाएगा, ये सारे हादसे होंगे, पहाड़ रूई के गालों की तरह चल रहे होंगे, एक हलचल जिसे कहना चाहिए, जिसको कहा गया अलकारिया मल कारिया वमा अदरा का मल कारिया यौम यकूनु नासु कल फराशिल मबसूस व तकूनुल जिबालु कल इहनिल मनफूश। ये सारा नक्शा जो खींचा गया है, ये है पहला नफ्का सूर। दूसरा नफ्का होगा वनुफिका फिस सूर फसअका मन फिस समावाति व मन फिल अर्द इल्ला मन शा अल्लाह। इसको मुफस्सरीन ने कहा नफ्का सअक, सब बेहोश होकर मुर्दा होकर गिर जाएंगे, और सिर्फ अहले जमीन नहीं, अहले समावात भी, फरिश्ते भी, सिवाय उनके जिनको अल्लाह चाहेगा। कोई खास इस्तेस्ना होगा, फरिश्तों में से भी कोई खास होंगे कि जिनको अल्लाह ताला इस ये जो नफ़खे साक होने वाला है उसमें महफूज रखेगा। वनुफिका फिस्सूर फसअका मन फिस समावाति व मन फिल अर्द इल्ला मन शा अल्लाह। तीसरा नफका है नफका सालिस, इसको नफका बास कहते हैं, वनुफिका फीह उखरा फैज़ाहुम क़ियामुन यंज़ुरून। ये नफका बास होगा, फिर जब तीसरी मरतबा सूर में फूंका जाएगा तो सब खड़े होंगे देखते हुए, ये सब दोबारा जिंदा हो जाएंगे, पूरी नौ इंसानी जो है वो कब्रों से निकल आएगी। ये तीन नफ़ों का जिक्र कुरान मजीद में है और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस में इनकी तफासील है। अब देखिए इस और इस कयामत या इस साह, इसको भी जरा नोट कर लीजिए, हम एक लफ्ज़ जो है गलतुल आम के तौर पर इस्तेमाल करते हैं कयामत। ये बयान जो मैंने अभी किया है इसमें पहले मरहले को कयामत नहीं कहते, हाँ हम उर्दू में इसे कयामत कहते हैं, अरबी में और कुरान में इसे असाह कहा गया है। कयामत कहते हैं तीसरे मरहले को जब लोग खड़े हो जाएंगे, फैज़ाहुम क़ियामुन यंज़ुरून। यौम कयामत वो है कि जब बासे बादल मौत के बाद पूरी नौ इंसानी खड़ी होगी और वो एक मैदान में हश्र करके जमा कर लिए जाएंगे परवरदिगार के सामने मुहासबे के लिए, वो यौमुल कयामा है। कयामा उसे कहते हैं, कामा यकूमो खड़ा होगा, यौमुल कयामा वो है नफ्का सालिस के बाद जब के बासे बादल मौत होगा और तमाम नौ इंसानी जिंदा होकर अपने रब के हुजूर मैदान हश्र की तरफ दौड़ते हुए जाएंगे और अपने रब के सामने खड़े होंगे। पहला नफका जो है वो नफकत साह कहलाता है, चुनाचे सूरह अंबिया के फौरन बाद जो है कुरान मजीद में सूरतुल हज है, या अय्युहन नास तक्कू रब्बकुम इन ज़लज़लत अस-साअत शय्युन अज़ीम यौम तरौनहा तज़हरु कुल्लु मुर्ज़िअतिन मा अर्ज़अत व तज़अउ कुल्लु ज़ाति हम्लिन हम्लहा व तरन नास सुकारा व मा हुम बिसुकारा वलकिन अज़ाबल्लाहि शदीद। अब ये नक्शा जो खींचा गया है, मैं इन तमाम आयात का सिर्फ हवाला दे रहा हूं, तर्जुमा नहीं करूंगा, ज़लज़लतुस्साअह इसको नोट कीजिए, अस्साअह है वो पहला नफ़ा, जबकि एक हंगामा होगा, ज़लज़ला होगा, पूरी कायनात के अंदर जो है ऐसे अजीम टकराव होंगे और पहाड़ रूई के गालों की तरीके से उड़े फिरेंगे, जमीन में ना कोई ऊंचाई रहेगी ना नीचाई रहेगी, ये कूट कूट का दुक्कतिल अर्ज़ दक्कन दक्कम वजा रब्बुका वल मलकु सफ्फन सफ्फा, इसको खुला एक चटियल मैदान बना दिया जाएगा, ला तराफिया एवजम वला अमता, ना इसमें तुम कहीं टेढ़ देखोगे ना कहीं ऊंचाई देखोगे, एक चटियल मैदान है और इसमें पूरी नौ इंसानी जो है जमा होगी अल्लाह के सामने मुहासबे के। इक्तराब लिन्नास हिसाबहुम वहुम फी गफलतिन मुरिदून।
अब इसकी जो अलामात बयान हुई है अहादीस में, ये क्यामत कब आएगी? पहली बात तो नोट कर लीजिए कि जहां तक उसके एग्जैक्ट टाइम का ताल्लुक है, सराहत के साथ सही अहादीस में, मुत्तफ़क़ुन अलैह अहादीस में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़ह तौर पर बताया है क़यामत कब आएगी, इसका एग्जैक्ट नॉलेज, इसका सही सही मुअय्यन इल्म सिवाय अल्लाह के किसी को नहीं, न जिब्राइल को है, न मोहम्मद रसूलुल्लाह को था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हदीस है जिब्राइल, अब देखिए मैंने फरिश्तों में से भी सबसे ऊंचा फरिश्ता जिब्राइल का नाम ले दिया है, और इंसानों में सैयदुल बशर मोहम्मद रसूलुल्लाह का नाम दे दिया है। जब इन दोनों के इल्म में नहीं तो और ताकत ताबे दीगरा के रसद, किसी और को कैसे इसका इम्कान है कि इल्म, एग्जैक्ट टाइम का कोई इल्म नहीं। इन्नल्लाह इंदहु इल्मुस्साह, क़यामत का वक्त जो है क़यामत का, वो तो अल्लाह ही के पास है और किसी के पास नहीं। व तबारक अल्लज़ी लहु मुल्कु समावाति वल अर्ध वमा बैनहुमा व इंदहु इल्मुस्साह, क़यामत का दिन, क़यामत का इस साह का वक्त जो है वो सिर्फ उसी के इल्म में। पहली बात तो ये नोट कर लीजिए कि अहादीस के जखीरे में हदीस जिब्राइल को वही मकाम हासिल है कि जो कुरान मजीद में सूरह फातिहा को, उम्मुस सुन्ना कहा गया उसे, और वो हदीस बुखारी में भी है, मुस्लिम में भी है, तमाम अहादीस के मजमुओं में है, फिर मुतअद्दिद सहाबा से मरवी है, हजरत उमर से मरवी है, हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर से मरवी है, हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास से मरवी है, हजरत अबू हुरैरा से मरवी है, हजरत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास से मरवी है रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम अजमईन। तो वो हदीस यूं समझिए कि वाकईतन सनद के एतबार से कुरान के बिल्कुल करीब, उम्मुस सुन्ना, और उसी में यह है कि जो सवालात हजरत जिब्राइल ने हुजूर से किए थे, तीन सवालों का आपने जवाब दिया, अखबिरनी अनिल इस्लाम आपने जवाब दिया, अखबिरनी अनिल एहसान ईमान आपने जवाब दिया, अखबिरनी अनिल एहसान आपने जवाब दिया। उसके बाद उन्होंने सवाल किया चौथा, अखबिरनी अनिल साह, आलम मल मसूल अनहा बे आलम मिन साइल, हुजूर ने फरमाया साफ साफ कि जिससे पूछो पूछने वाला है, जिससे पूछा जा रहा है वो भी उससे उससे ज्यादा वाकिफ नहीं है जितना कि वो खुद है। साफ आपने इसका जवाब दिया है। और फिर आयत भी पढ़िए एक रिवायत के रूप से, वही जो मैं आपको सुना रहा था, इन्नल्लाह इंदहु इल्मुस्साह व युनज्जिलुल गैस व यालमु मा फिल अरहाम व मा तदरी नफ्सुन मादा तक्सबु गदा व मा तदरी नफ्सुन बि अय्यि अर्ज़िन तमूत। ये हदीस जो है, ये जो आयत कुरानी है, ये भी आपने उस हदीस के अंदर पढ़ी है कि इन पांच चीजों का इल्म जो है अल्लाह के सिवा किसी को नहीं। ये समझ लीजिए कि जहां तक क़यामत के वकूअ का ताल्लुक है, उससे ज्यादा शुदनी, उससे ज्यादा अटल, उससे ज्यादा यकीनी है कोई नहीं। लेकिन जहां तक उसके ऐन वकूअ के वक्त का ताल्लुक है, उसका इल्म अल्लाह के सिवा किसी को नहीं। अलबत्ता उसकी अलामात, उन अलामात में सबसे पहली अलामत, ये नोट कीजिए अच्छी तरह, खुद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेइज्जत को करार दिया है। मैं दो हदीसें आपको सुना रहा हूं, मुत्तफ़क़ अलैह रिवायत है, बुखारी और मुस्लिम दोनों में मौजूद है, हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, आपने फरमाया बुइस्तु अना वसातु का हातैन, मैं जो मबूस किया गया हूं, मैं जो रसूल बनाकर भेजा गया हूं, तो मैं और क़यामत ऐसे हैं, आपने अपनी दो उंगलियों को जोड़ दिया, ये सबाबा इशारा करने वाली उंगली और दरमियाने उंगली का हातैन, जिस तरह ये दोनों जुड़ी हुई हैं बिल्कुल इसी तरह मेरी बेइज्जत और क़यामत ये आपस में जुड़े हुए। अब इसकी एक तावील है, वो ये है कि मेरे और क़यामत के दरमियान कोई और नबी नहीं, अना आखिरुल मुरसलीन व अंतुम आखिरुल उमम, अब मैं आखिरी रसूल हूं और तुम आखिरी उम्मत हो, मेरे और क़यामत के दरमियान कोई फसल नहीं है, गोया कि मेरी नबूवत और मेरी उम्मत और क़यामत के माबैन अब कोई और नबूवत और कोई और उम्मत हाइल नहीं होगी। लेकिन दूसरी हदीस में बात और वाज़े हो जाती है, ये तिर्मिज़ी में है, बुइस्तु फी नफ्सिस्सा फसबक्तुहा कमा सबकत हाज़िही हाज़िही, दूसरी हदीस में ये आता है कि जो तिर्मिज़ी में है कि मैं तो क़यामत ही में पैदा किया गया हूं, यानी दर हकीकत मेरी बेसत के साथ अरसा क़यामत का आगाज हो गया है, उस सिलसिला वाकयात की पहली कड़ी में हूं कि जिसका कि आखिरी जो अंजाम होने वाला है वो क़यामत है। बुइस्तु अना फी नफ्सिस्सा सबक्तुहा कमा सबकत हाज़िही हाज़िही, बस मैं उससे पहले इतना ही आ गया हूं जैसे ये उंगली इससे आगे बढ़ी हुई है, बस फिर वही दो उंगलियों का आपने इशारा किया, जिस तरह ये उंगली आगे निकली हुई है इससे, बस इसी तरह मैं उससे पहले आ गया हूं,
गोया के हुजूर की बेइज्जत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कयाम कयामत एक दूसरे के साथ मुत्तसिल है। लेकिन मैं इस वक्त जो आना चाहता हूं, कबल कयामत के वाकयात क्या है। कबल कयामत जो कुछ होने वाला है, जिसकी खबर दी है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, उसमें से एक खबर तो वो है जो खुशखबरी के तौर पर हमने पिछले 2 सालों में बहुत आम की है। इसी मस्जिद में मैंने वो हदीसें कई मरतबा आपको सुनाई है, वो हदीसें जिनसे मालूम होता है कि कयामत से पहले कुल रूए अर्जी पर अल्लाह के दीन का गलबा होगा, पूरा आलम इंसानियत खिलाफत अला मिनहाज नबूवत के साए तले आ जाएगा। ये कतई है, यकीनी है, इसमें किसी शक व शुबे की गुंजाइश। हदीस आपको सिर्फ तेजी के साथ याद करा रहा हूं, हजरत नुमान इब्ने बशीर की हदीस रजी अल्लाह तआला अन्हु, मुस्नद अहमद इब्ने हंबल में है। हुजूर ने अपने जमाने से लेकर कयामत तक 5 अदवार का जिक्र फरमाया। दौरे नबूवत, तकूनु नबूवतु फीकुम माशा अल्लाह अन तकून सुम्मा यरफाउ अल्लाहु इज़ा शाअ यरफाउहा, नबूवत तुम्हारे माबैन बरकरार रहेगी जब तक अल्लाह चाहेगा, यानी मैं रहूंगा तुम्हारे माबैन जब तक अल्लाह चाहेगा, फिर अल्लाह जब चाहेगा उसे उठा देगा, यानी मेरा इंतकाल हो जाएगा। सुम्मा तकूनु खिलाफतन अला मिनहाजिन नबूवा, फिर एक दौर होगा खिलाफत का जो ऐन नबूवत के नक्शे कदम पर होगी। खिलाफत राशिदा, वही निजाम बैन ही, सरे मुंह फर्क नहीं होगा, बाल बराबर फर्क नहीं होगा, अला मिनहाजिन नबूवा, नबूवत ही के नक्शे कदम पर यह भी रहेगा जब तक अल्लाह चाहेगा, जब अल्लाह चाहेगा यह भी खत्म हो जाएगा। सुम्मा तकूनु मुल्कन आज़मन, तीसरा दौर, फिर एक मुलूकियत का दौर आएगा और कटखनी मुलूकियत, जालिम मुलूकियत, मुसलमानों में बादशाह पैदा हो जाएंगे, वो अय्याशियां भी करेंगे, अच्छे भी होंगे बुरे भी होंगे, जालिम भी होंगे, मुसलमानों के हुकूक गसब करेंगे, मुसलमानों के बैतुल माल को अपनी जागीर बनाकर अपनी अय्याशियों का जरिया बनाएंगे। ये मुल्कन आज़मन, उसके बाद फरमाया ये दौर भी खत्म हो जाएगा। फिर चौथा आएगा, सुम्मा तकूनु मुल्कन जबरियन, फिर मुलूकियत होगी गुलामी के साथ। पहले बादशाह थे, मुसलमान तो थे, बाबर था, अकबर था, कोई भी था, मुसलमान तो थे, बुरे भी थे अच्छे भी थे, मुसलमान तो थे। उसके बाद तुम ताजे बरतानिया के गुलाम हो गए, या कहीं फ्रांसीसियों के गुलाम हो गए, कहीं अतालवियों के गुलाम हो गए। सुम्मा तकूनु मुल्कन जबरियन, तकून माशाल्लाह तकून, यह भी रहेगा जब तक अल्लाह चाहेगा, फिर यह भी खत्म हो जाएगा। फिर आखिरी दौर फरमाया, सुम्मा तकून खिलाफत अला मिनहाजिन नबूवा, फिर नबूवत के नक्शे कदम पर खिलाफत का निजाम आएगा। यह 5वां दौर आकर रहेगा। अभी 4थे दौर के हम दरमियान में पहुंचे, कई मरतबा में वाजे कर चुका हूं, ज्यादा वक्त सर्फ नहीं करना चाहता। बराह रास्त हुकूमत हमारी खत्म हो चुकी है, कोलोनियल रूल जो है उसने अपना बिस्तर लपेट लिया है, फौजें चली गई हैं बरतानवी और वलंदेजी, लेकिन उनका सारा कंट्रोल अभी बाकी है। बल्कि हाल ही में जो मैंने तकरीर की है लाहौर में, उसमें तो वो गालिब का वो मिसरा मेरी जबान पर आया कि दम लिया था ना कयामत ने हुनूस, फिर तेरा वक्त सफर याद आया। अभी वो कोलोनियल रूल पूरी तरह खत्म नहीं हुआ था कि न्यू वर्ल्ड ऑर्डर, अब ये दूसरी एक तूफानी लहर जो आ रही है पूरे आलम इस्लाम के ऊपर अपना तसल्लुत जमाने के लिए, और हम तकरीबन उसकी गिरफ्त में जा चुके हैं। अपने लिए तकरीबन कह रहा हूं, आलम अरब तो जा चुका, खत्म हो चुका पूरा आलम अरब, ले देकर एक वो सूडान बाकी है, बाकी ये कि वो एक जिसको पागल आदमी दुनिया में बना दिया गया है यह समझा जाता है, वो लीबिया है, कोई अहमियत नहीं, कोई हैसियत नहीं, आलम अरब पूरा का पूरा उस शिकंजे में कसा जा चुका। यहूद के सामने सर नगूं, चाहे हसन हो चाहे हुसैन हो, कितनी बड़ी बदकिस्मती हमारी, ये दो नाम हसनैन रजी अल्लाह ताला अन्हुमा, शाह हसन शाह हुसैन, और दोनों को दोनों इसराइलियों के सामने सरनगूं। बहरहाल आलम अरब गया, ये दूसरा जो फंदा आ रहा है, लेकिन जो खबर है अच्छी वो ये है, खुशखबरी ये है कि बहरहाल ये दौर खत्म होगा, रहेगा नहीं। सुम्मा तकूनु खिलाफत अला मिनहाजिन नबूवा, फिर नबूवत के नक्शे कदम पर खिलाफत कायम होगी। और 2 हदीसें हमने आम की हैं, एक मुस्लिम शरीफ की रिवायत है हजरत सौबान से रजी अल्लाह तआला अन्हु कि अब जब यह खिलाफत आएगी तो पूरे पूरे कुर्रे अर्जी पर आएगी। हजरत सौबान फरमाते हैं कि हुजूर ने इरशाद फरमाया, इन अल्लाह ज़वालिया अल-अर्ज़, अल्लाह ने मेरे लिए पूरी जमीन को लपेट दिया,
فرائے تو مشارے کہا وہ مغارے بہا, تو میں نے اس کے سارے مشرق بھی دیکھ لیے, سارے مغرب بھی دیکھ لیے. وَإِنَّ أُمَّتِي سَيَبْلُغُ مُلْكُهَا مَا زُوِيَ لِي مِنْهَا, اور میری امت کی حکومت ان تمام علاقوں پہ قائم ہو کر رہے گی جو مجھے سکیٹ کر دکھا دیے گئے. ہے کسی شک و شبے کی گنجائش؟ یہ پیشین گوئی نہیں تو کیا ہے؟ یہ نبوت ہے, یہ خوشخبریاں ہیں, یہ خبریں ہیں, یہ آنے والے دور کی خبریں ہیں جو محمد رسول اللہ دے رہے ہیں, اور ان کی یہ خبریں کسی تخمینے پر نہیں ہیں. اقبال نے تو خیر بصرہ استعمال کیا تھا, قلندر ہرچے گوید دیدہ گوید. میں کہتا ہوں یہاں صحیح ترین لفظ جو یہاں پر اپلائی ہوتا ہے صحیح معنی میں, وہ پیغمبر ہرچے گوید دیدہ گوید, پیغمبر جو کچھ کہتا ہے دیکھا ہوا کہتا ہے اس کی آنکھوں کا. افا تمارونہ علی ما یرا ولقد راہ نزلۃ اخرى عند سدرۃ المنتہا, کیا تم اس سے جھگڑ رہے ہو اس چیز کے بارے میں جو اس نے دیکھی ہے؟ وہ جو کچھ تمہیں بتا رہا ہے اپنی آنکھوں کی دیکھی ہوئی حقیقت بتا رہا ہے, تم جھگڑ رہے ہو. تمہارے سامنے تو غیب کا پردہ حائل ہے, اس کے سامنے تو وہ پردہ نہیں ہے, اللہ نے وہ حقائق اسے دکھائے ہیں. افا تمارونہ علی ما یرا ولقد راہ نزلۃ اخرى عند سدرۃ المنتہا. بہرحال یہ اور تیسری حدیث حضرت مقداد ابن الاسود سے کہ اس روئے ارضی پر نہ کوئی اینٹ اور گارے کا بنا ہوا گھر رہے گا, نہ کوئی خیمہ رہے گا جس میں اللہ کلمہ اسلام کو داخل نہ کر دے. بعز عزیز و ذل ذلیل, یا تو گھر والا اور خیمے والا اسلام قبول کرے گا, اس کے گھر میں اسلام داخل ہوگا اس کو بھی اعزاز عطا کرے گا. وللہ العزت ولرسولہ وللمومنین ولکن المنافقین لا یفقهون, یا قبول نہیں کرے گا اسلام تو چھوٹے ہو کر رہنا پڑے گا, جزیہ دینا پڑے گا, گویا کہ اس کے گھر میں بھی اسلام تو آ گیا, کیونکہ ملک میں جب لا آف دی لینڈ جو ہے وہ اللہ کا ہو گیا تو وہ گھروندہ اس کا اسی ملک میں ہے نا, اسلام کے تابع تو وہ گھر بھی ہو گیا, لیکن وہ بد نصیب اسلام کے اعزاز سے محروم رہے گا. بعز عزیز و ذل ذلیل, یہ تو یوں سمجھیے کہ خبریں ہیں کہ جو ہو کر رہنی ہے قیامت سے پہلے, لیکن اس کے اور قیامت کے درمیان ایک اور دور ہے اور وہ عام طور پر بیان میں نہیں آتا. میری اس کتاب میں بھی اس کا میں نے بڑا اجمالی سا تذکرہ کیا ہے اور بہت سے لوگوں کو اس بڑا تعجب ہوا ہے. یہ جو دور ہوگا پوری دنیا پر اسلام کے غلبے کا, یہ قیامت تک نہیں رہے گا. ہر کمالے را زوالے, جیسے خلافت راشدہ ختم ہوئی تھی اس کا بھی خاتمہ ہوگا, اس میں بھی زوال آئے, اور اس زوال کے بعد پھر دنیا ایک مرتبہ صرف کفر اور شرک سے بھر جائے گی, اور قیامت نہیں قائم ہوگی جب تک کہ پوری دنیا کفر اور شرک سے نہ بھر جائے اور اہل ایمان سے دنیا خالی نہ ہو جائے. یہ پہلو بہت کم بیان میں آتا ہے, میں آپ کو صحیح احادیث کے حوالے سے آج وہ پہلو بھی بیان کر رہا ہوں. مسلم شریف کی روایت ہے حضرت انس ابن مالک سے رضی اللہ تعالی عنہ, اور یہ ساری روایات مشکات شریف میں موجود ہیں. بڑی آسانی سے آپ مشکات شریف کا جو آخری حصہ ہے, کتاب الفتن, کتاب الملاحم, کتاب و علامات القیامہ, کتاب و علامات الدجال, یہ تین چار ابواب پڑھیے گا تو میں نے تو اس میں سے جو چند چیزیں چنی ہیں جو ایک ہی تقریر میں بیان کی جا سکتی ہیں وہ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. حضرت انس سے مروی ہے رضی اللہ تعالی عنہ, لا تقوم الساعة حتی لا يقال فی الارض اللہ اللہ, اور ایک دوسری روایت میں الفاظ ہے, لا تقوم الساعة على احد يقول اللہ اللہ, قیامت اس دنیا میں قائم نہیں ہوگی جب تک کوئی ایک بھی اللہ اللہ کہنے والا باقی ہوگا. اللہ پر ایمان اور اللہ کا ذکر کرنے والوں سے دنیا جب خالی ہو جائے گی تب قیامت آئے گی. یہ حدیث مسلم شریف کی. دوسری حدیث مسلم ہی میں ہے, عبداللہ ابن مسعود سے رضی اللہ تعالی عنہ, لا تقوم الساعة الا على شرار الخلق, یہ قیامت کھڑی نہیں ہوگی, قیامت کی یہ سختیاں, زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم, یہ کیفیات جو ہیں یہ نہیں آئیں گی مگر صرف شریر لوگوں کے اوپر. اللہ تعالیٰ اپنے اہل ایمان کو ان سختیوں سے بچا لے گا. یہ جو قیامت کا زلزلہ آئے, یا ایھا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم یوم ترونها تظهر كل مرضعة عما ارضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد, یہ جو زلزلۃ الساعہ ہے
इसकी सख्तियों से अल्लाह ताला अहले ईमान को बचा लेगा। कोई साहिब ईमान दुनिया में उस वक्त मौजूद नहीं होगा जबकि क़यामत कायम होगी। अब सुनिए तीसरी हदीस जो इन दोनों का रिश्ता जोड़ने वाली है। गलबा दीन खिलाफत अला मिन हाजिन नबुआ, कुल रुए अर्जी पर अल्लाह का दीन, अल्लाह के निजाम खिलाफत का क़याम, और उसके बाद फिर वहां से ईमान और इस्लाम का खात्मा। ये तीसरी हदीस जो मैं आपको सुना रहा हूं ये हजरत आयशा उम्मुल मोमिनीन आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है। हुजूर ने एक रोज़ फरमाया ला यज़हबुल लैलु वन्नहार हत्ता युबद अल्लाह तआला उज़्ज़ा, रात और दिन खत्म नहीं होंगे जब तक के दोबारा लात और उज़्ज़ा की परस्तिश शुरू ना हो जाए। रात और दिन का खत्म ना होना यानी यह सिलसिला इस कायनात का जो भी इस वक्त का दुनिया का निजाम है वो क़यामत की तरफ आपने इस्तआरा किया है। रात और दिन खत्म नहीं होंगे यानी ये निजाम जो है निजाम शमसी और उसके साथ जो जिंदगी का निजाम वाबस्ता है ये खत्म नहीं होगा, क़यामत नहीं आएगी जब तक के दोबारा लात और उज़्ज़ा को न पूजा जाने लगे। कुल तो हजरत आयशा फरमाती मैंने अर्ज किया या रसूल अल्लाह, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुंत लअज़ुन्नु हीन अंज़लल्लाहु, अब वो आयत आ रही है हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिलहुदा वदीनिल हक़ लियुज़हिरहु अला दीनि कुल्लिही अन्न ज़ालिका तामन। अब हजरत आयशा अर्ज करती है कि हुजूर मैं तो ये समझी थी कि जब ये आयत नाजिल हुई कि वही है अल्लाह जिसने भेजा अपने रसूल को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलहुदा और दीन हक देकर ताकि वो गालिब कर दे कुल के कुल दीन पर, तो मेरा तो गुमान ये था कि उसके बाद ये कैफियत रहेगी हमेशा हमेशा, ये कैफियत कभी खत्म नहीं होगी। अल्लाह का दीन जब गालिब होगा तो गालिब रहेगा ताकयाम कयामत। मैं ये गुमान नहीं कर सकती थी कि दोबारा फिर लोग कुफर और शिर्क के अंदर यहां तक के लात और उज़्ज़ा की परस्तिश की तरफ माइल हो जाएंगे। काला, अब हुजूर ने जवाब दिया इन्नहु सयकूनु मिन ज़ालिक, होगा ये तो होगा, अल्लाह का दीन गालिब हो जाएगा, बातिल खत्म हो जाएगा, अल्लाह का दीन पूरी दुनिया पर गालिब आएगा, अल्लाह का निज़ाम खिलाफत कायम हो जाएगा माशाअल्लाह, लेकिन ये रहेगा जब तक अल्लाह चाहेगा। सुम्मा यबअसुल्लाहु रीहन तय्यिबतन, फिर अल्लाह ताला एक बड़ी ही खुशगवार हवा चलाएगा। नोट कीजिए अल्फाज, रीहन तय्यिबतन, बड़ी खुशगवार खुश आइंद हवा चलाएगा। फतुवफ्फा कुल्लु मन काना फी कल्बिही मिसकालु हब्बतिन मिन खर्दलिन मिन ईमानिन, जिससे के इंतकाल हो जाएगा, मौत वाक़े हो जाएगी हर उस इंसान की जिसके दिल में जर्रा बराबर राई के दाने के बराबर भी ईमान होगा। फयबका मन ला खैर फीह, फिर जमीन में वही लोग रह जाएंगे जिनमें कोई खैर नहीं होगा। फयरजऊना इला दीन आबाएहिम, और वो फिर अपने आबाओ अजदाद पिछले उनके दीन की तरफ लौट जाएंगे। इससे मालूम हुआ कि कयामत के कायम होने से कबल और अल्लाह के दीन के गलबे के बाद अल्लाह ताला की तरफ से मौजज़ाना खरक़े आदत तौर पर, जैसे क़यामत आएगी तब भी तो कुर्रे एक दूसरे से टकराएंगे, जब ऐसे बड़े बड़े हो सकते हैं ज़लज़ला तो सा हो सकता है, तो ये भी अल्लाह की तरफ से कोई बईद तो नहीं उसकी कुदरत से कि कोई ऐसी हवा चलेगी जिससे साहिब ईमान जो है वो मौत की नींद सो जाएंगे, ताकि क़यामत का वो ज़लज़ला जो है उसकी सख्तियों से अल्लाह यहीं से बचा ले। न सिर्फ ये कि उन्हें आखिरत में बचाना है आग से, और न सिर्फ ये कि आखिरत में बचाना है उसे हश्र की सख्तियों से, न सिर्फ ये कि वहां की जो है आखिरत की तमाम सख्तियों से अल्लाह अहले ईमान को बचाएगा, अहले ईमान में से किसी को इस क़यामत ज़लज़लतुस्सा की शख्स जो सख्तियां हैं उनमें भी मुब्तला नहीं करेगा। सुम्मा यबअसुल्लाहु रीहन तय्यिबतन फयतवफ्फा कुल्लु मन कान फी क़ल्बिही मिसक़ालु हब्बतिन मिन क़द्रिन मिन ईमानिन फयबका मन ला खैर फीहा फी, फिर वही लोग रह जाएंगे जिनमें कोई खैर नहीं होगा। फयरजऊना इला दीन आबाएहिम, तो फिर वो लौट जाएंगे अपने आबाओ अजदाद के दीन की तरफ। अब ये वो लोग होंगे जिन पर कि क़यामत की वो सख्ती आएगी, इन ज़लज़लत शैयुन अज़ीम, इन तमाम सख्तियों का इनको झेलना होगा। अब आइए तीसरा, इससे कबल क्या होगा? क़यामत होगी, ये तो कुरान मजीद की सबसे ज्यादा अहम खबर। एक वक्त आएगा ये पहाड़ रूई के गालों की तरह होंगे, जमीन चटियल मैदान होगी, तमाम इंसान जो है फिर दोबारा भी जिंदा किए जाएंगे, लेकिन उससे पहले जो है बहरहाल वो ज़लज़लतुस्सा आकर रहेगा, उससे पहले दुनिया से अहले ईमान का खात्मा होगा। हम टाइम टेबल कोई नहीं दे सकते, ये भी पता नहीं कितने साल लगेंगे एक काम में दूसरे में,
जिस तरह नफ़ा उला नफ़ा सानिया नफ़ा सालिसा, तीन मरतबा जो सूर फूका जाएगा हमें कुछ मालूम नहीं कि दोनों उनके दरमियान वक्फा कितना होगा, 100 साल होंगे, 200 साल होंगे, 10 साल होंगे, 20, हमें कुछ पता नहीं। जो चीज हमें बताई गई है वहीं तक हमें मालूम है, सुभानक ला इल्मा लना इल्ला मा 'अल्लमतना, और अल्लाह ने हमें सिखाया या कुरान में बताया या मोहम्मद रसूलुल्लाह के जरिए से बताया, हमारे नजदीक दोनों एक हैं, इन दोनों में कोई फर्क नहीं। हाँ, हम सिर्फ हदीस के ज़िमन में यह देखेंगे कि हदीस सही हो, उसकी रिवायत जो है वो काबिल एतमाद हो, उसके अंदर जो है झोल ना हो, इस हद तक तो देखेंगे। बाकी ये कि जो बात साबित हो जाएगी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, उस पर हमारा ईमान है, उसकी हम तस्दीक करते हैं। तो कयामत आएगी, कयामत से पहले एक वक्त आएगा जबकि दुनिया में कोई साहिब ईमान नहीं बचेगा, उससे पहले एक वक्त आएगा जबकि पूरी दुनिया पर अल्लाह के दीन का गलबा होगा। उससे पहले क्या होगा, ये उससे पहले वाला मामला है जो आज के मेरे उन्वान में है, दज्जाली फितना, अल-मसीहुद दज्जाल, दज्जालुल अकबर। इसके जिमन में किताबुल फितन पढ़िए। अब मैं खास तौर पर आप हजरात को इधर रागिब कर रहा हूं इसलिए कि मेरे सामने एक बहुत बड़े आलिम दीन ने, ऐसे आलिम दीन जो मुदर्रिस हैं, हदीस पढ़ाते हैं, ये वाकया मेरे साथ बीता है, बन्नू में बीता है। जब मैंने ये हदीस नुमान इब्ने बशीर के एक जलसे में पढ़ी है, बाद में गुफ्तगू हुई, उन्होंने कहा कि ये तो हदीसें हमें भी मालूम नहीं, इसलिए कि हमारे मदरसों में भी सारा जो हदीस का दर्स होता है वो सब वो शुरू के जो फिकही अबवाब हैं, वजू के और नमाज के और रोजे के और ये और वो, जिसमें इख्तलाफात हैं मुसलमानों के, सारा वक्त सर्फ हो जाता है उन पर, ये अहादीस के अबवाब तो हम पढ़ते ही। अगर ये हाल उलमा का है और एक आलिम दीन खुद इसका एतराफ कर मुदर्रिस है कि हमारी तवज्जो ही नहीं, तो अब आम आदमियों को क्या कहूं, खासतौर पर जिनके जहनों में सर सैयद के दौर से शुरू होने वाले फिक्र ने, कि जो अपने इंतहाई उरूज को पहुंचा है गुलाम अहमद परवेज की तहरीरों में, जिनके जहनों तक वो जहर रसाई कर चुका है किसी दर्जे में, अब उनको तो मैं और क्या कहूंगा अगर उलमा कहा लिए ताबे दीगरा के रसद। इसलिए मैं कह रहा हूं कि इन अहादीस का मुताला कीजिए, इन अबवाब का मुताला कीजिए, गौर व फिक्र कीजिए, ये चीजें हैं और इसलिए बताई हैं मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। माज़ल्लाह, आप कोई काहिन तो नहीं थे कि खबरें देकर कोई नजराने वसूल करते हो, क्यों ये पेशनगोईयां की, किस लिए बताया है, कोई इसमें हमारे लिए खैर था? जैसे संघाए मील होते हैं, आप अगर किसी रास्ते पर जा रहे हैं और आपको कुछ देर के बाद फिर निशान मिल गया कि हाँ अब ये फला मेरी मंजिल 20 मील रह गई है, तो एक तो ये भी सही पता लग जाता है आपको कि मैं सही रास्ते पर हूं, इससे पहले दोराहा आया था पता नहीं सड़क में कोई गलत तो नहीं मुड़ाया। वो निशाने मील जब आता है, संगे मील जब आता है, तो आपको न सिर्फ फासले का पता चलता है बल्कि ये भी यकीन हो जाता है कि मैं सही रास्ते पर हूं। तो ये तमाम वाकया संघाए मील है और हमें अपनी दोनों आंखें खोलनी चाहिए, कुरान और सुन्नत और कुरान और हदीस की दो आंखें, कि जिनसे हम इन तमाम निशानात राह को देख सकें। और हमारे सामने वो जिसको इकबाल ने कहा है, चश्मा है मेरी आंख का खाके मदीना नजफ, मैं कहा करता हूं कि मेरी जो आंख है उसका सुरमा कुरान और हदीस रसूल है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये दो आंखें हैं जिनसे हमें हालात को देखना, जिससे सारा नजर आ रहा है कि क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है, किस तरह हो रहा है, ये इसराइल कैसे बन गया, ये मुसलमानों पर क्या आफत क्यों आ गई, किस लिए आ गई, हालात किधर जा रहे हैं, जमाने का रुख क्या है, आने वाले क्या हालात हैं, व्हाट आर दी कमिंग इवेंट्स विच आर कास्टिंग देयर शैडोज बिफोर। इन तमाम चीजों में बसीरत हासिल करनी है तो आपको इन अहादीस का मुताला करना चाहिए। उनमें है ये किताबुल फितन, किताबुल मलाहिम, अल मलहमतुल उज़्मा, एक खबर दी गई है तारीख इंसानी की अजीम तरीन जंग, जिसमें इतने इंसान मरेंगे कि परिंदे उड़ते चले जाएंगे, उन्हें जमीन पे उतरने की जगह नहीं मिलेगी, लाशें ही लाशें होंगी, थक कर पंदा गिरेगा तो लाशों पर गिरेगा। ये हदीस के अल्फाज, और ये अल मलहमतुल उज़्मा, ये नोट कर लीजिए, आजम कहते हैं सबसे बड़ी, ये जंगे अजीम दो हुई है अभी तक, जंगे अजीम अव्वल, जंगे अजीम दो, अजीम है ये, आजम अभी आने वाली है, वो थर्ड वर्ल्ड वॉर जिसकी दुनिया में बातें हो रही हैं, गुफ्तगू होती है, ये मौजू रही है दुनिया के अंदर, उसी के लिए सारी हो रही है ये कि कहीं हमारे सिवा किसी के पास एटम बम ना हो जाए। ये सारी जो भी जिद्दोजहद हो रही है, ये राबिन राफील साहबा जो है, जो फिरकी बनी हुई फिर रही है इधर से उधर, उधर से इधर, ये सारी किस लिए है? किसी मुसलमान मुल्क के पास जो एटमिक ताकत नहीं होनी चाहिए, हालांकि इनके पास तो एटमिक ताकतों के स्टॉक पाइल्स हैं, एक आध दो चार बम हम कोई बना भी लेंगे तो इससे कौन सी कयामत आ जाएगी, लेकिन नहीं, दे डोंट वांट टू टेक एनी रिस्क,
गल्फ की वॉर में आपने देखा होगा किसी एक अमरीकी को मरने नहीं देना, इन्होंने चंद अमरीकी मर गए थे तो सुपर पावर, दुनिया की सुप्रीम पावर जो है वो उठाकर अपना सारा बोरिया बिस्तर लिपेट कर चली गई थी सोमालिया से, इसलिए कि अमरीकी की जान जो है बहुत कीमती है। लिहाजा अगर कहीं एटम बम किसी मुसलमान के पास हुआ, हमारे पास हजार एटम बम हो, हम उन्हें नसीय मनसिया कर दें, लेकिन उनका एक एटम बम भी होगा तो हमारे भी तो कुछ नुकसान हो जाएगा ना, वो भी नहीं हमने होने देना। यही वजह है कि इराक की जंग में उन्होंने दूबदू जंग की नौबत ही नहीं आने दी। वो हवाई जहाज और वो उनके जो जराए थे पैट्रियोटिक मिसाइल निकाल के ले आए कि स्कड मिसाइल जो है वो तो उसका जीरो हो गया। बहुत बड़ा गर्रा था स्कड मिसाइल का, स्कड मिसाइल के ऊपर गर्रा था सद्दाम हुसैन को कि मैं तबाही मचा दूंगा, और अभी तक उससे पहले पैट्रियोटिक मिसाइल उन्होंने रूनुमाई नहीं की थी उसकी, ऐन वक्त के ऊपर लाए, जीरो स्कड मिसाइल जीरो। इस हवाले से उनके जो हथियार हैं किस किस तरह के हैं, किस किस तरीके से, वो तो इंश्योर करना चाहते हैं हमारा कोई आदमी ना मरे, बाकी सारी दुनिया हमारे तले आ जाए, लेकिन ये नहीं कि हम अपने किसी जान का नुकसान बर्दाश्त करने को तैयार। इसके लिए ये सारी भागदौड़ हो। तो जान लीजिए अल मलहमतुल उज़्मा, ये तारीख की अजीम तरीन जंग जिसकी खबर दी है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। फिर मेहदी, अरब में एक फुतूर रूनमा होगा, और ये मेरा गुमान है, मैं जहां अपना गुमान है वो अलग अर्ज कर रहा हूं, मेरा गुमान है कि शाह फहद के इंतकाल के फौरन बाद इसका सिलसिला शुरू हो जाएगा। अभी तक ये सऊदी डायनेस्टी इसलिए कायम है कि इनके यहां एक रिवायत बड़ी पुख्ता है, और वो रिवायत ये है कि जैसे ही एक बादशाह फौत होता है, जो वलीअहद पहले से मुअय्यन था वही लाजमन खुद बादशाह बन जाता है, और अगले वलीअहद और दूसरे वलीअहद इनका फैसला उसी वक्त हो जाता है, ताकि फिर कोई झगड़ा ना हो, अब इस बादशाह के इंतकाल पे कोई झगड़ा ना हो, और ये होता रहा है अभी तक। अब्दुल अजीज का इंतकाल हुआ, शाह सऊद आ गए, शाह सऊद का इंतकाल हुआ, शाह फैसल आ गए, शाह फैसल का इंतकाल हुआ या शहीद किए गए, शाह खालिद आ गए, शाह खालिद के बाद ये आ गए, कोई इख्तिलाफ नहीं हुआ। अब इख्तिलाफ की जड़ अमरीका डाल रहा है कि अब जो वली अहद है अब्दुल्ला, वो अमरीका को पसंद नहीं है, अमरीका की पसंद आएगी वहां पर आड़े आएगी, लेकिन ये रिवायत टूटी और खून रेजी का एक दौर सऊदी अरब के अंदर शुरू हो गया, और उसी में वो सारा हंगामा अहादीस में तफसील से पढ़ लीजिए कि फिर अल्लाह ताला किसी एक मुसलमान साहिब ईमान को अल्लाह ताला उठाएगा, वो फिर क़यादत करेगा अरबों की, और फिर उनके साथ जो है वो जंगों का सिलसिला शुरू होगा। तो ये मेहदी की शख्सियत, एक मेहदी का तस्वुर वो है जो शियों के यहाँ है, वो तो ये है कि उनके बारे में इमाम गायब हैं, 1200 बरस से वो गायब हैं, और वो फिर कभी जाहिर हो जाएंगे, हमारा तस्वुर वो नहीं है। लेकिन अच्छी तरह जान लीजिए, जैसे हजरत मसीह, हमारा और ईसाइयों का इख्तलाफ किस बात में, ईसाई कहते हैं कि हजरत मसीह जमीन आसमान पर जिंदा गए हैं, हम भी मानते हैं कि नहीं, ईसाई कहते हैं कि हजरत मसीह दोबारा आएंगे, हम भी मानते हैं कि नहीं मानते, इख्तलाफ क्या है, इख्तलाफ सिर्फ ये है उनका अकीदा यह है कि हजरत मसीह सलीब दिए गए, सलीब पर फौत हो गए, फिर बासे बादल मौत हो चुका, उसके बाद दोबारा उठे हैं और गए हैं, और अब उन पर कभी मौत तारी नहीं होगी। हमारा अकीदा यह कि नहीं, हजरत मसीह सूली नहीं दिए गए, उनकी जगह कोई और शख्स सूली चढ़ गया है, वलाकिन शुब्बिहा लहुम, और वो जिंदा उसी तरह आसमान पर उठा लिए गए हैं, वो आएंगे फिर उन पर मौत वाकई होगी, वो शादी भी करेंगे, उनकी औलाद भी होगी, वो दुनिया में रहेंगे, और फिर हुजूर ने खबर दी है कि वो मेरे ही हुजरे में, हुजरे आयशा में दफन हो गए, और यहां से मैं और वो दोनों अबू बकर और उमर के दरमियान उठेंगे क़यामत के दिन, बासे बादल मौत में एक तरफ हमारे अबू बकर होगा, एक तरफ उमर होगा, और हम दोनों, मैं और मसीह दोनों उसी जगह से उठेंगे। ये हमारा अकीदा है हजरत मसीह के बारे में। तो कुछ चीजें मुश्तरक है, कुछ चीजों में फर्क है। मुश्तरक को भी जान लीजिए कि वो भी मानते हैं कि हजरत मसीह आसमान पर उठा लिए गए, हम भी मानते हैं उठा लिए गए, वो भी मानते हैं कि हजरत मसीह दोबारा दुनिया में आएंगे, सेकंड कमिंग ऑफ जीसस, और जो कट्टर मजहबी ईसाई हैं वो शिद्दत से इंतजार कर रहे हैं, जीसस इज कमिंग, जीसस इज कमिंग। आपको ये स्टिकर्स मिलेंगे कारों के ऊपर, बम्पर्स के ऊपर, कारों की शील्ड्स के ऊपर, जीसस इज कमिंग, आने का वक्त आ गया है, वो आया चाहता है, आने वाला है। तो हजरत मसीह अलैहिस्सलाम के नुज़ूल के बारे में हम और ईसाई मुत्तफिक, रफ़े समावी के बारे में हम और ईसाई मुत्तफिक, इख्तलाफ सिर्फ ये है कि उनके नज़दीक हजरत मसीह सूली पाए, मौत हुए, फिर जिंदा हुए, और अब उन पर फिर दोबारा कोई मौत नहीं आएगी।
हमारे नजदीक उन पर मौत नहीं आई, न वो सूली चढ़ाए गए, वमा कतलूहु वमा सलबूहु वलाकिन शुब्बिहा लहुम, उन्हें जिंदा आसमान पर उठाया गया, वो वापस आएंगे, फिर उन पर मौत भी आएगी, वो शादी भी करेंगे और फिर वो दफन होंगे, वो सारे मराहिल उन पर अभी आने हैं। बारह इसी तरीके से मेहदी का मामला है। शियों का ख्याल यह है कि उनके बारहवें इमाम थे, वो गायब हो गए, उसके बाद से सिलसिला उनका मुनक़ति है। इसना अशरी शियों का मामला है, वरना शियों की और दो शाखें जो है, आगा खानी, उनका इमाम अभी तक चला रहा है, और जो बोरी है उनका मामला जो है वो ये है कि उनका भी इमाम गायब हो चुका है, उनके यहां दाई है, लेकिन यह है कि हमारे यहां चूंकि ज्यादा इसना अशरी है तो वो समझते हैं कि हमारा इमाम जो है मेहदी वो गायब हो गया था, छुप गया था कत्ल के खौफ से, अंदेशा था कि जो अब्बासी खलीफा है वो कत्ल कर देगा, तो गार में छुप गए और वो अभी वहां रूपोश है। पहले वो गैबूबत सुगरा थी कि उस जमाने में कुछ लोग उनसे राबता कायम कर सकते थे और उनसे अहकाम मालूम कर लेते थे। ये तकरीबन 200 बरस तक गालिबन गैबूबत सुगरा रही है। अब गैबूबत कुबरा है, अब कोई रब्त और ताल्लुक उनके साथ किसी का नहीं है दुनिया में, वो है लेकिन गार के अंदर मौजूद है और वो जाहिर होंगे, ये उनका अकीदा, हमारा नहीं। लेकिन हम समझते हैं कि जब ये दौर आखिरी आएगा, फितनों का जमाना आएगा और मुसलमानों के ऊपर जो है अल्लाह ताला की तरफ से सख्तियां आएंगी, अजाब आएंगे, उनमें से अल्लाह ताला मुसलमान अरबों की मदद के लिए, उनकी क़यादत के लिए एक शख्स को उठाएगा, होगा हजरत फातिमा ही की नस्ल में से, हजरत हसन की औलाद में से, हसनी सैयद होगा, होगा वहीं पर मदीने के अंदर होगा, और वहां से वो निकल कर भागेगा, लेकिन लोग उससे तलाश कर लेंगे और फिर उसके हाथ पर बैत करेंगे, वो जाकर छुप जाएगा ये खाने काबा के अंदर उसके गिलाफ के पीछे, लेकिन यह कि वहां से मुसलमान जो है वो उन्हें तलाश करके उनके हाथ पर बैत करेंगे, फिर इस्लामी जिहाद का, आखिरी दौर के जिहाद का आगाज हो जाए। ये हजरत मेहदी का मामला है, इसी तरीके से दज्जाल का मामला है, और फिर यह है कि इसी तरह नुज़ूल मसीह का मामला है, याजूज व माजूज का मामला है। ये सारी वो खबरें हैं जो उस दौर से मुतालिक हैं जो खिलाफत अला मिनहाजी नबुवा के आलमी गलबे और दीन हक के आलमी गलबे से कबल होने वाले वाकयात हैं। यानी यूं समझिए, हम अपनी तरफ से चलेंगे तो अब तो पहला दौर यह खड़ा है हमारे सामने। मैं तो चूंकि रिवर्स ऑर्डर में चला हूं ना, कि सबसे पहले यकीनी शह कयामत, कयामत से पहले एक वो वक्त जबकि तमाम अहले ईमान को अल्लाह ताला मौत की नींद सुला देगा और दुनिया में सिवाय अशरार के और कुफार के और मुश्रिकीन के कोई नहीं रहेगा। उससे पहले एक दौर जबकि पूरे कुरे अर्जी पर अल्लाह का दीन गालिब होगा, खिलाफत अला मिनहाजिन नबुवा कुल आलम इंसानियत के ऊपर ज़ौफ़िगन हो जाएगा। उससे पहले का दौर है जो आज हमारे सामने है, ये दौर फितन है, और इसमें जरूरत है कि सुरमा है मेरी आंख का खाके मदीना ओ नजफ, आप सुरमा बनाइए कुरान मजीद को और अहादीस नबविया को अला साहिब सलातु वस्सलाम, और उसके हवाले से समझिए कि आप किधर जा रहे हैं, दुनिया किधर जा रही है। इस दौर का जो सबसे बड़ा फितना है उसको अब नोट कीजिए, क्योंकि मैं आज मेहदी के बारे में या याजूज माजूज के बारे में या हजरत मसीह के नुजूल के बारे में कुछ अर्ज नहीं करूंगा। बकिया वक्त जो मेरे पास अब है वो मुझे सर्व करना है सिर्फ दज्जाल की वजाहत। इन तमाम अदवार में दौरुल फितन, दौरुल मलाहिम, अल मलहमतुल उज़्मा, ज़हूर मेहदी, नुज़ूल ईसा, याजूज माजूज, इन सब में इस पूरे अरसे में अजीम तरीन फितना जो है उसका नाम कुरान की जबान में दज्जाल, हदीस की जबान में दज्जाल है। चुनाचे पहले तो हदीस सुनिए, सही मुस्लिम की रिवायत है, अन इमरान इब्न हसीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु क़ाला समितु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकूल मा बैन खल्क़ आदमा इला क़ियामिल क़ियामति इला क़ियामिस साअति अमरुन अकबरु मिनद दज्जाल। रवाहु मुस्लिमुन। हज़रत इमरान इब्न हसीन फरमाते हैं रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के हुज़ूर को मैंने खुद सुना ये फरमाते हुए, जिस हदीस में ये अल्फाज आते समितु, मैंने खुद सुना, इसमें एक और जोर पैदा हो जाता है। वरना ये अन रसूलिल्लाह है, इसमें एक इम्कान होता है कि हुजूर से किसी और सहाबी ने सुना हो और उन सहाबी ने इन्हें बताया, इसका एक इम्कान पैदा हो जाता है नजरी तौर पर। लेकिन जब रावी कहे सहाबी रावी समेतो मैंने खुद सुना, तो गोया कि इसमें और ताकीद का पहलू है। मा बैन खल्क आदम व क़यामत साअ, आदम की तख्लीक से लेकर क़यामत के कायम होने तक, अब ये क़यामत वो उर्दू वाली क़यामत में बोल रहा हूँ, सात जिसको अरबी में सात कहेंगे कुरान मजीद की इस्तिलाह में, इन दोनों के माबैन दज्जाल के फितने से बड़ा फितना कोई नहीं।
دوسری حدیث سنیے, یہ ترمذی اور ابو داؤد میں ہے, جامع ترمذی سنن ابی داؤد. عن ابی عبیدت ابن الجراح رضی اللہ تعالی عنہ, یہ جن کو امین و حاضح الامہ قرار دیا حضور نے, امیر الامت ابو عبیدت ابن الجراح رضی اللہ تعالی عنہ, قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول, وہ بھی فرماتے کہ میں نے سنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے, انہ لم یکن نبی بعد نوح الا قد انذر الدجال قومه وانی انذرکم, حضور نے فرمایا کہ نوح کے بعد کوئی نبی اللہ کا ایسا نہیں گزرا جس نے اپنی قوم کو اپنی امت کو دجال کے فتنے سے خبردار نہ کیا ہو, تو اے مسلمانوں میں بھی تمہیں خبردار کر رہا ہوں. صرف ان دو حدیثوں پر اکتفا کر رہا ہوں, ورنہ اس باب میں آپ کو حدیثیں بہت سی ملیں گی, لیکن بہرحال یہ سمجھ لیجئے کہ دجال کا فتنہ جو ہے وہ احادیث نبویہ کی روح سے تاریخ انسانی کا از آدم تا آخر دم عظیم ترین فتنہ ہے. اب سب سے پہلے سمجھیے کہ دجل کہتے کسے, لفظی معنی کیا ہے دجال کے. اردو میں بھی یہ لفظ مستعمل ہے, دجل و فریب. دجل کہتے ہیں ملمہ سازی, کسی حقیقت پر کسی اور شے کا پردہ ڈال دینا تاکہ انسان دھوکہ کھا جائے. تانبے کے اوپر سونے کا پانی چڑھا دیا تاکہ آپ دھوکہ کھا جائیں کہ یہ سونا, یہ دجل ہے. اصل حقیقت کو چھپانے کے لیے کوئی فیبریکیشن, کوئی جھوٹ, کوئی افترا, کوئی غلط بات اس کے اوپر ڈال دینا اس کا پردہ, یہ دجل ہے. اب دیکھیے سب سے پہلے تو یہ لفظ آتا ہے احادیث میں جھوٹے نبیوں کے لیے. یہ حدیث سن لیجئے, یہ بھی جامع ترمذی اور سنن ابی داؤد کی روایت ہے. وَأَنَّهُ سَيَكُونُ مِنْ أُمَّتِي كَذَّابُونَ ثَلَاثُونَ كُلُّهُمْ يَزْعُمُ أَنَّهُ نَبِيُّ اللَّهِ وَأَنَا خَاتِمُ النَّبِيِّينَ لَا نَبِيَّ بَعْدِي وَلَا تَزَالُ طَائِفَةٌ مِنْ أُمَّتِي عَلَى الْحَقِّ ظَاهِرِينَ لَا يَضُرُّهُمْ مَنْ خَالَفَهُمْ حَتَّى يَأْتِيَ أَمْرُ اللَّهِ. یہ حدیث طویل ہے, میں نے چھوٹا سا ٹکڑا اس میں سے لیا ہے, لیکن اس میں ایک طرف تو نوٹ کیجئے کہ خبر دی حضور نے کہ میری امت میں سے 30 کذاب دجال کھڑے ہوں گے جو نبوت کا دعویٰ کریں گے. 5-6 تو حضور کے زمانے میں آ گئے تھے متصلن, وہ مسلمہ اور نہ معلوم کون کون, ایک عورت بھی, وہ تو وہاں سے جو شروع ہوا سلسلہ, تو قریب ترین ہماری اس سرزمین کے اندر جہاں سے میں نے آج گفتگو شروع کی تھی, قادیانیت کا فتنہ اور اس کی شدت کا اندازہ کیجئے کہ ابھی تک وہ پھیل رہا ہے, اس کے کہیں سمٹنے کا امکان نہیں ہے. اس لیے کہ دیکھیے وہی بات ہے جو کئی جگر نے کہی تھی کہ میں چوٹ بھی کھاتا جاتا ہوں اور قاتل سے بھی کہتا جاتا ہوں, توہین ہے دستو بازو کی وہ وار کے جو بھرپور نہیں. یہ جو آپ نے ان کو غیر مسلم قرار دیا, یہ بھرپور وار نہیں کیا جب تک کہ اس کے ساتھ مرتد کی سزا قتل نافذ نہ کی جائے. آدھی بات, کافر تو قرار دیا لیکن یہ کہ اگر مرتد کی سزا جو اسلامی ریاست میں ہے وہ آپ نافذ نہیں کرتے تو ان کا تبلیغ کا سلسلہ چل رہا ہے, لوگ اب بھی قادیانی ہو رہے ہیں, بہت سے نوجوان ان کے زیر اثر آتے ہیں, ان کا بڑا لمبا چوڑا نظام ہے. آج ان کے خلیفہ کا, جھوٹے خلیفہ کا خطبہ CNN سے نشر ہو رہا ہے پورے عالم اسلام میں. مسلمان جو ہیں, حالانکہ دولت کے وہ انبار مسلمانوں کے پاس موجود ہیں جن کا کہ آپ حساب نہیں کر سکتے, لیکن یہ کہ کہیں مسلمانوں میں سے کسی کے لیے صحیح دین کی تعلیم کے لیے تو کوئی CNN کے اندر آپ وقت نہیں لے سکے. آج تک ان کا خطبہ نشر ہو رہا ہے, دنیا میں سنا جا رہا ہے, بڑے بڑے مراکز قائم ہو رہے ہیں, ٹورنٹو میں ان کا بہت بڑا مرکز بنا ہے, اب تو وہ انگلینڈ سے اپنا پورا مرکز جو ہے وہ شفٹ کرنے کی فکر میں ہے, اب امریکہ کے اندر وہ اڈے جمانے کی فکر میں, بہت بڑا مرکز ہے. یہ سارا سلسلہ چل رہا ہے, یہ کذابون دجالون, یہ جھوٹے نبیوں کے لیے, نبوت کے جھوٹے دعوے داروں کے لیے حدیث میں یہ لفظ آیا ہے. وَأَنَّهُ سَيَكُونُ مِنْ أُمَّتِي ثَلَاثُونَ كَذَّابُونَ كُلُّهُمْ يَزْعُمُ أَنَّهُ نَبِيُّ اللَّهِ, 30 ایسے پیدا ہوں گے شخص جھوٹے کذاب دجال, جن میں سے ہر شخص کا یہ گمان ہوگا کہ میں اللہ کا نبی ہوں. وَأَنَا خَاتِمُ النَّبِيِّينَ لَا نَبِيَّ بَعْدِي, جہاں جبکہ حقیقت یہ ہے کہ میں خاتم الانبیاء ہوں اور میرے بعد کوئی نبی. لیکن اس حدیث کا ایک ٹکڑا جو ہے وہ میں خاص طور پر, اگرچہ میرے مضمون سے متعلق تو صرف یہی حصہ تھا, لیکن یہ حصہ بہت ضروری ہے, شاید کہ آپ کے دل میں کوئی آرزو پیدا ہو جائے, امنگ پیدا ہو جائے. حضور نے جہاں یہ خبر دی ہے ساتھ ہی یہ بھی خبر دی ہے, وَلَا تَزَالُ طَائِفَةٌ مِّنْ أُمَّتِي عَلَى الْحَقِّ ظَاهِرِينَ,
लेकिन मेरी उम्मत में एक गरोह हमेशा हक पर गालिब रहेगा, हक पर कायम रहेगा। ला यदुर्रुहुम मन खालफहुम, उन्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा जो शख्स भी चाहे उनकी मुखालफत करे। हत्ता याति अमरुल्लाह, यहां तक कि अल्लाह का अम्र, अल्लाह का फैसला आ जाए। यह बहुत बड़ी खुशखबरी है, यह उम्मत कभी भी गुमराही पर जमा नहीं होगी। ऐसा कभी नहीं होगा जैसे कि ईसाइयत जो है तस्लीस पर जमा हो गई। हालांकि बहुत तवील अरसे तक ऐसे भी मौजूद रहे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के मानने वाले जो खालिस मुवहिद थे, तस्लीस के कायल नहीं थे। लेकिन ये उम्मत जिस तरीके से अब जमा हो चुके, अब कोई ईसाइयत की डिनोमिनेशन हो, कोई चर्च हो, वो प्रोटेस्टेंट्स हो, वो कोई हो, वो कोई ग्रीक चर्च हो, कोई ऑर्थोडॉक्स चर्च हो, प्रोटेस्टेंट्स हो, कैथोलिक्स हो, कोई हो, सबके सब तस्लीस के ऊपर सबके सब मुत्तफिक, तौहीद इनके हाथ से जा चुके। हुजूर ने जो खबर दी है खुशखबरी, मेरी उम्मत का मामला ये नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? अकलन आखिरी उम्मत है। जाहिर बात है कि हजरत मसीह की उम्मत बिगड़ गई तो हक को बयान करने के लिए मोहम्मद रसूलुल्लाह आ गए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब अगर यहां ये हक गुम हो जाए कुल्लियतन, तो कोई और नबी तो आने वाला नहीं। लिहाजा हुजूर को भी प्रोटेक्शन दी गई, हुजूर के दीन को भी प्रोटेक्शन दी गई, और उस प्रोटेक्शन ही का एक पहलू यह है कि मेरी उम्मत में एक गरोह हमेशा हक पर कायम रहेगा। अल्लाहुम्मा रब्बना जअलना मिनहुम, अल्लाह ताला हमें तौफीक दे कि हम उनमें से हों। ये आरजू तो कम से कम दिल के अंदर पैदा कीजिए, ये उमंग तो पैदा हो जाए। अगर ते मुझे मालूम है कि माहौल वो है जिसके बारे में इकबाल ने कहा है कि आरजू अव्वल तो पैदा हो नहीं सकती कहीं, और हो जाए तो मर जाती है या रहती है खाम। माहौल गिजा नहीं देता, ऑक्सीजन ही नहीं है, दो पत्तियां तो निकली थी बीज में से लेकिन मुरझा गई, इसलिए कि गिजा नहीं फिजा में। उमंग उठती है, जज्बा उभरता है, उसकी आबियारी का सामान नहीं है, खारजी नहीं है, सारा दाखली सामान करना पड़ेगा, अपने अंदर का तेल जलाना होगा, बाहर का तेल नहीं मिलेगा। इकबाल ने यही बात कही एक शेर के अंदर, कर अपनी रात को दागे जिगर से नूरानी, कर अपनी रात को दागे जिगर से नूरानी, अपने अंदर तेल जलाओ, अपने जिगर का तेल जलाओ, उससे रोशनी हासिल करोगे, माहौल से तुम्हें रोशनी नहीं मिलेगी। अपनी उस आरजी को परवान चढ़ाओ लेकिन अपने अंदरूनी जज्बे के साथ, इस्तकामत के साथ। बहरहाल इस हदीस का ये टुकड़ा मैंने सिर्फ इसलिए सुनाया कि ये एक हमारे लिए एक उमंग पैदा करने वाली शय है कि अल्लाह ताला हमें तौफीक दे कि हम उन लोगों में से। तो पहला लफ्ज जो दज्जाल आया है वो तो मैंने आपसे अर्ज किया कि दज्जाल झूठा नबी जिसके बारे में हुजूर की खबर है कि 30 पैदा हो। दूसरा एक अमूमी फितना है दज्जाल, फितनतुल दज्जाल, अमूमी फितना, वो क्या है? असल में ये तहजीब के जिसमें मैं और आप, वाकया ये है कि हम इस वक्त गर्क हैं, किसी के सर के ऊपर पानी जा चुका है, वो जा चुका, कोई गर्दन तक उसके अंदर है, कोई पेट तक है, कोई घुटनों तक है, लेकिन हम में से कोई इस तहजीब से बचा हुआ नहीं। ये आलमी तहजीब है, दज्जाली तहजीब जो शुरू हुई थी मगरिब से तकरीबन 400 साल कबल, रेनाइसेंस, एहयाउल इल्म। लेकिन इस एहयाउल इल्म के नतीजा क्या निकला? मादी तरक्की, टेक्नोलॉजी, साइंस बढ़ती चली गई, और इस दर्जे बढ़ती चली गई कि उरूजे आदम खाकी से अंजुम सहमे जाते हैं कि यह टूटा हुआ तारा महे कामिल ना बन जाए। चांद को पांव तले रौंद आया इंसान, और अभी न मालूम कहां कहां कमंदे डाल रहा है। लेकिन दूसरी तरफ आसमानी वही वाली हिदायत से अपनी आंख बंद कर ली। नोट कर लीजिए इस बात को अच्छी तरह, सूरह बकरा का चौथा रुकू जो है कुरान मजीद के फलसफे में निहायत अहमियत का हामिल। अल्लाह ने इंसान को बनाया जमीन की खिलाफत के लिए, खिलाफत अर्जी के लिए आदम की तकलीफ हुई। दो चीजें दी गई आदम को, एक का जिक्र उस रुकू के शुरू में है, एक का आखिर में। शुरू में इल्मुल अस्मा दिया गया, अल्लम आदम अस्मा कुल्लहा सुम्मा अरदहुम अलल मलाइकति फकाल अंबिउनी बिअस्माई हाउलाए इन कुंतुम सादिकीन। एक इल्म तो आदम को दे दिया गया, अल्लमा,
दे दिया गया, फेले माजी है, माजी मुतलक है, दे दिया गया। एक इल्म के बारे में फरमाया वो आता रहेगा तुम्हारे पास वक्तन फवक्तन, फइम्मा यातियन्नकुम मिन्नी हुदन फमन तबिअ हुदाया फला खौफुन अलैहिम वला हुम याज़रून। सूरह बकरा के चौथे रुकू के आखिरी में है ना, ये इल्म तो दे दिया तुम्हें। एक इल्म है इल्म हिदायत, वो वक्फन वक्फन वक्फे वक्फे से वक्तन फवक्तन आता रहे। फइम्मा यातियन्नकुम मिन्नी हुदन फमन तबिअ हुदाया, तो जो मेरी उस हिदायत की पैरवी करेगा, फला खौफुन अलैहिम वला हुम याज़रून, والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون। दो चीजें दी थी ना, इल्म असमा जो आदम को दे दिया गया वही है जो आदम की नस्ल के अंदर एक तनावर दरख्त बनकर ये फिजिकल साइंस और टेक्नोलॉजी की शक्ल इख्तियार कर चुका है। इसको अच्छी तरह समझ लीजिए बात को, आम की गुठली में पूरा आम होता है कि नहीं? आम का दरख्त कहां से वजूद में आता है? गुठली से। बाहर से तो सिर्फ पानी गया था गुठली के अंदर, दो पत्तियां कहां से निकली? उसकी इब्तदाई गिजा भी उस गुठली के अंदर मौजूद थी। बाद में पानी जो है वो मुख्तलिफ मिनरल्स लेकर अंदर जाता रहा, ऊपर से जो है ऑक्सीजन मिलती रही। एक आम का दरख्त पूरा का पूरा गुठली में था, लेकिन आम की गुठली को आम का दरख्त बनने में कितने साल लगते हैं? चलिए 10 साल लगे। आदम को पूरा इल्म दे दिया गया, उसकी एक्सफोलिएशन, उसका जहूर, उसका बुरूज, ये हुआ है इन 10,000 सालों के अंदर। वो दरख्त अब तनावर दरख्त बन गया है। असलुहा साबितुन व फरुहा फिस्समा, उसकी शाखें आसमान से बातें कर रही हैं। उरूज आदम खाकी से अंजुम सहमे जाते हैं कि ये टूटा हुआ तारा महे कामिल न बन जाए। तस्खीर कायनात जो इंसान कर रहा है वो खलीफा की हैसियत से कर रहा है। इसीलिए फरमाया गया अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए पूरी जमीन को जो है और जो कुछ इसके अंदर है, न सिर्फ जमीन बल्कि आसमान, उन सबको अल्लाह ताला ने मुसखर कर दिया इंसान के लिए। कुरान मजीद में दो जगह ये मजमून आया है। बहरहाल एक तरफ ये इल्म जो फैलता चला गया और अभी और आगे जा रहा है और आगे जाएगा। अभी जेनेटिक इंजीनियरिंग का फन जो है इस वक्त सबसे ज्यादा या तो कंप्यूटर्स के ऊपर तवज्जो है और या जेनेटिक्स पर है। और जेनेटिक इंजीनियरिंग के तरीके से ऐसी जिस किस्म के आप चाहेंगे मखलूक पैदा करने के काबिल हो जाएंगे, जो सिफात आप चाहते हैं पैदा कर लें, ऐसे इंसान पैदा किए जा सकेंगे जिनमें सिरे से रहम और सिरे से रिक्कत का मादा ही ना हो। ह्यूमन रोबोट्स जिनको जहां से जो हुक्म मिलेगा, जिसको कहा गया कुरान मजीद में अलैहा मलाइकतुन गिलाज़ुन शिदादुन ला यासून अल्लाह मा अमरहुम व यफ़अलून मा युमरून, ऐसे गिलाज और शिदाद लोग पैदा कर दिए जाएंगे कि जिनके दिलों में कोई रहम नाम की कोई किसी शय का शायबत नहीं। दे कैन क्रिएट। अब तो जीन्स के साथ खेलने का दौर आ गया। देखिए अब नोट कीजिए, ये इल्म अगर बढ़ता चला जाता जैसा कि बढ़ता चला गया, लेकिन साथ ही ये इल्म जो आता रहा उसकी पैरवी जारी रहती तो कोई खराबी नहीं थी। अल्लाह का बंदा इंसान रहता, अल्लाह के अहकाम पर कारबंद रहता, इन तमाम इल्मी इक्तिशाफात और साइंसी इजादात को खैर के लिए इस्तेमाल करता, भलाई के लिए इस्तेमाल करता, अगर तो ये दोनों आंखें खुली रहती तो कोई खराबी नहीं थी। आज से 400 साल पहले इंसान ने एक आंख बंद कर ली, मजहब से कोई सरोकार नहीं, कोई ताल्लुक, एक आंख बंद दूसरी आंख चौपट। यही यक चश्मी तहजीब है, यही दज्जाली तहजीब है, जो कानी तहजीब है जिसकी एक आंख है दो नहीं। यह दज्जाली तहजीब जिसने कायनात ही को असल शय करार दिया है, खालिक को छोड़ो जी, होगा कोई पैदा करने वाला है या नहीं है छोड़ो, दफा करो, ये दुनिया तो है ना, इसे मुसखर करो। कंसंट्रेट योर अटेंशन, फोकस योर अटेंशन ऑन दिस वर्ल्ड, भूल जाओ कोई है या नहीं है, किया होगा किसी ने पैदा वो जाने, है या नहीं है इस बहस में मत उलझो। रूह कोई है या नहीं है, कोई हकीकत है या नहीं है,
क्या पता है कि नहीं है, छोड़ो दफा करो, किसने देखी, जिस्म तो है ना, जिस्म की फिक्र करो, जिस्म को बनाओ, तैयार करो, खिलाओ पिलाओ, इसके तकाजे, इसके लिए सारे एक से एक विटामिन्स जो हैं ईजाद करते चले जाओ, तलाश करते चले जाओ, वो सब कुछ करो। रूह कोई शय है या नहीं है, होगी, अगर है भी तो हमारी बहस की दिलचस्पी की चीज नहीं। आखिरत होगी भाई, पता नहीं है कि नहीं है, किसने आके बताया, ये दुनिया तो है ना, इसे बनाओ, वेलफेयर स्टेट कायम करो, दुनिया के अंदर बेहतर निजाम कायम करो, कहां आखिरत के चक्कर में फंस गए। ये तीन चीजें बमुकाबला तीन चीजों के, ये मेरा किताब चाहे 67 का लिखा हुआ इस्लाम की नशत सानियां करने का असल काम, उसका थीम यही है कि मौजूदा तहजीब को एनालाइज करेंगे तो क्या है, खालिक कायनात की बजाय कायनात पर तवज्जो करो, रूह की बजाय मादे पर तवज्जो करो, हयात उखरवी से छोड़ो, होगी नहीं है क्या है दुनिया की, ये जो शिफ्ट ऑफ एम्फेसिस हुआ है, हमारी तवज्जो उधर से हटकर इधर, अब दुनिया ही मतलूब मकसूद, इसी की रहनाइयां, इसी की जेबाइश, इसी की सहूलतें, इसी की बहबूद, यह है कि जो हमारा मतमह नजर है, इसका नाम है दज्जाली तहजीब, और इसीलिए आता है अहदीस में, इसलिए तुम्हें अल्लाह ने सूरह कहफ अता की, खास तौर पर उसकी इब्तदाई और आखिरी आयात, जो शख्स खासतौर पर जुमे का जिक्र भी आता है, जो हर जुमे को सूरह कहफ की तिलावत करेगा, उसकी इब्तदाई आखिरी आयात की तिलावत करेगा, बनाओ उसे अपने जहन और फिक्र का हिस्सा बनाओ उसे, तो फिर इस दज्जाली फितने के असरात से महफूज रह सकते हैं। वो दज्जाली फितना क्या है, सूरह कहफ की 4 आयात का हवाला दे रहा हूं, इन्ना जालना मा अलल अर्द ज़ीनत लहा लनब्लुवहुम मय्युहुम अहसनु अमला, हमने जमीन पर जो कुछ है उसे उसका सिंघार बना दिया है, देबाइश आराइश, आंखें चकाचौंध हो जाती हैं, नजर को खीरा करती है चमक तहजीब हाजिर की, ये सन्नाई मगर झूठे रंगों की रेजाकारी है, लेकिन आदमी जो है उसी का दिल दादा, लिनब्लुवहुम अय्युहुम अहसनु अमला, देखना चाहते हैं इसी उरूस हजार दामाद के जुल्फ के गिरागीर बनकर रह जाते हो या हमसे मोहब्बत करते हो, रुखे रोशन के आगे शमा रखकर वो ये कहते हैं उधर जाता है देखें या इधर परवाना आता है, यही इम्तिहान है, हमें चाहते हो या दुनिया को चाहते हो, इन्ना जालना माल अर्द ज़ीनत लनब्लुवहुम अय्युहुम अहसनु अमला। एक जगह सूरह कहफ में हुजूर को रोका गया, हुजूर इन गुरबा और फुकराए सहाबा से अपनी निगाहें इधर हटाकर अमीरों की तरफ तवज्जो ज्यादा न कीजिए, वला तादु ऐना कानहुम तुरीदु ज़ीनत हयातिद दुनिया, ऐ नबी कहीं ये गुमान ना हो जाए लोगों को कि आप भी हयात दुनियावी की जीनत ही को ज्यादा अहमियत दे रहे हैं। ये मुश्किल मकामात में से कुरान मजीद के मैंने उसकी जो सबसे ज्यादा काबिल कबूल जो एक ताबील हो सकती है वो मैं कर रहा हूं कि नबी कहीं ऐसा ना हो कि आपके इस तर्ज अमल से लोग ये समझे कि मोहम्मद की निगाह में भी दौलत ही की अहमियत है, तभी तो दौलतमंदों की तरफ तवज्जो ज्यादा है, मोहम्मद की निगाह में भी शायद दुनियावी इख्तदार जो है उसी की अहमियत है, तभी तो ये जो कुरैश के सरदार आते हैं उन्हें ज्यादा वक्त देते हैं, हम फुकरा जाते हैं तो हमारी तरफ तवज्जो नहीं फरमाते, वला तादु ऐना कानहुम तुरीदु ज़ीनत अल-हयात वस्बिर नफ्सका मअ अल्लज़ीना यदऊना रब्बहुम बिल-गदात वल-अशी यूरीदून वजहहू, ऐ नबी अपने उन साथियों की सोहबत के अंदर आप रुके रहिए, उन्हें ज्यादा वक्त दीजिए जो सुबह शाम अपने रब को पुकारते हैं, उसकी रहमत के उम्मीदवार हैं, वला तादु ऐना कानहुम उनसे निगाहें हटाकर उन दौलतमंदों और सरदारों की तरफ मुतवज्जे न हो, तुरीदु ज़ीनत अल-हयात दुनिया। तीसरे मरहले पर आता है, अल-माल वल बनून ज़ीनत अल-हयात दुनिया वल बाकियात सालिहात खैरु इंद रब्बिका सवाबन व खैरु उक़बा, ये दुनिया माल और ये माल और दौलत दुनिया, ये रिश्ता व पैवंद बुतान वहम गुमा ला इलाहा इल्लल्लाह, लेकिन ये कि इसी की ज़ेबाइश आराइश, इसी की मोहब्बत, इसी की सोच, दिन रात फिक्र है तो इन्हीं की है, अल माल वल बनून ज़ीनत अल-हयात दुनिया। और आखिरी आयत जो आखिरी रुकू में, قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا
सबसे ज्यादा घाटे और खिसारे में रहने वाले कौन है? नबी हम आपको बताएं, ए नबी आप इनसे कहिए, क्या मैं तुम्हें बताऊं सबसे ज्यादा खिसारे में कौन रहे? सवाल का जवाब भी खुद ही, जिन लोगों की सारी भाग दौड़ सय्यो जोहद हयात दुनिया ही में भटक कर रह गई, सारी भाग दौड़ दिन रात की मेहनत मुशक्कत, सोच है तो उसी की, रात को भी दिन को भी दौड़ धूप सारी फिक्र, फिर हयात दुनिया वल्ला भटक कर रह गई। इन्हीं तवानाइयों से आखरत कमाई जा सकती थी, इन्हीं चीजों से जो अल्लाह ने दी है अल्लाह को राजी किया जा सकता था, लेकिन ये सारी चीजें खपा दी दुनिया के हुसूल में, भटक गई। आह वो तीर नीमकश जिसका ना हो कोई हदफ, हदफ होना चाहिए था अल्लाह की जात, लेकिन तुमने पहुंचा खर्च कर दी ये सारी चीजें दुनिया की तलब में। अल्लज़ीना वल्ल सायहुम फिल हयाति दुनिया वहुम यहसबून अन्नहुम युहसिनून सुनअ। ये है वो दज्जाली फितना जिसने आखिरत पर दुनिया का मुलम्मा कर दिया है, ज़ाते बारी ताला पर कायनात की अजमत का पर्दा डाल दिया है। अल्लाह से तवज्जो हट गई, कायनात रूह की बजाय जिस्म, हयात उखरवी की बजाय हयात दुनियावी। ये जो चार हमारी चीजों के अंदर के जो प्रेफरेंसेस हैं, जो हमारा एम्फेसिस है, जबान से मानते हैं अल्लाह को भी आखिरत को भी, लेकिन आप अपने 24 घंटे के तमाम औकात का तजिया कीजिए, कितनी आपकी तवानाई और कुव्वतें अल्लाह और आखिरत के लिए सर्फ हो रही हैं और कितनी दुनिया के लिए हो रही है। इकरा किताबक, हर शख्स अपना किताब अपनी किताब खुद पढ़े, अपना हिसाब खुद ले। इकरा किताबक कफा बिनफ्सिकल यौम अलैका हसीबा, हर शख्स अपना हिसाब खुद कर सकता है, 24 घंटे शुमार कीजिए उसका कितना वक्त। हाँ ठीक है, भले नफ्सिका अलैका हक़्क़ुन, नफ्स का भी हक है, सोने के लिए भी वक्त होना चाहिए, आपकी औलाद का लिए ये हक है, लेकिन फिर देखिए बाकी जो कुछ आपके पास है तवानाई, जो आपने लगाई है कुछ चीज हासिल करने में, उसका कितना हिस्सा है जो अल्लाह और आखिरत के लिए सर्फ हो रहा है और कितना हिस्सा है जो सिर्फ इस दुनिया की एमिनिटीज, फैसिलिटीज, लग्जरीज, डेकोरेशन पीसेस, कितने कितने पैसे से वो चीजें खरीद कर लाकर आप अपने ड्राइंग रूम से जा रहे हैं, कहां खर्च कर रहे हैं। बहरहाल ये तो है एक आम दज्जाली फितना। मैं अब 1:45 तक का वक्त ले रहा हूँ, इसलिए कि शुरू भी हमने किया था 15 मिनट लेट और मजमून आज ख़त्म नहीं होगा, इंशाल्लाह फिर आइंदा कभी इसको मुकम्मल करूँगा। लेकिन अब आखिरी बात जो बयान करना चाहता हूँ वो ये है कि अहादीस नबिया से मालूम होता है कि इस उमूमी दज्जाली तहजीब के फितने के अलावा इस पर मुस्तजाद, और यहाँ ये भी नोट करा दूँ कि इस मौजू पर यह तहजीब, दज्जाली तहजीब, मगरबी तहजीब, ईसाइत का अकीदा वलदियत जो है इसकी असल जड़ है, इस पे अगर आपको बहुत गहरी बसीरत हासिल करनी हो तो मौलाना मनाज़िर हसन गीलानी रहमतुल्लाह अलैह की एक किताब है तज़कीर बिसूरतिल कहफ। अब ये मुख्तलिफ उनवानों से यहाँ कहीं छप रही है, मेरे पास जो नुस्खा है वो तो हिंदुस्तान का छपा हुआ है, या ये अलफुर्कान में कभी पाकिस्तान बनने से बहुत पहले अलफुर्कान में ये मजामीन छपे थे, लेकिन उसका भी मेरा स्पेशल जो एक इशू था वो अभी तक मेरे पास महफूज है, मुझे दिलचस्पी इसकी इससे है अपने कॉलेज के ज़माने से इस मौजू के साथ। लेकिन फिर ये मजामीन तज़कीर बसूरा कहफ के नाम से हैदराबाद दक्कन से किताबी शक्ल में छपे हैं, और मेरा ये ख्याल है कि मबाहिस सूरा कहफ वगैरह के नाम से ये छप रही हैं चीज़ें हिंद पाकिस्तान में भी, लेकिन मैं इस वक्त किसी एक ख़ास नाम से किसी आप दीनी किताबों के जो पब्लिशर्स हैं उनसे जाके पूछेंगे तो मिल जाए। लेकिन इसके अलावा मुअय्यन शख्स होगा दज्जाल, ये मुअय्यन शख्स जो दज्जाल होगा इसके बारे में भी एक तो बिल्कुल मुत्तफ़क अलैह चीजें हैं, नंबर एक कि वो शख्स है, कतई है, यकीनी है, उसका हुलिया भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस के अंदर बयान किया है। दूसरी बात यह कि उसके हाथ में कवानीन कुदरत, गोया के तस्खीर कायनात, गोया के नुक्ते उरूज को पहुंच चुकी हो, तमाम इख्तियारात इलाही तकरीबन उसके हाथ में आ चुके होंगे। जो बड़े से बड़े मौजे अल्लाह ताला ने नबियों को दिए हैं वो मौजे करके दिखाएगा, वो मुर्दा को जिंदा करेगा, मुर्दा लोगों की अफवाहों को लेकर आएगा, उनकी रूहों को, अगरचे झूठी रूहें होंगी, वो शयातीन जिन होंगे जो उनका भेष बदल कर आएंगे, लेकिन ये कि वो लोगों से कलाम करेंगी। ये स्पिरिचुअलिज्म जो अपनी इंतहा को पहुंचा हुआ है यूरोप में और मगरिब में, ये दर हकीकत उसी का एक मजर है। वो खुले बियाबान को कहेगा जहां बिल्कुल चटियल जो है कुछ सहरा था,
गुलो गुलजार कर देगा जब चाहेगा, जब चाहेगा जहां चाहेगा बारिश बरसाएगा। फासला उसके लिए बेमानी होगा, उसकी सवारी वो होगी कि जिसके दोनों कानों के दरमियान फासला 80 हाथ का होगा। ये सारे जो आज आपकी इस टेक्नोलॉजी की जो इंतहा जा रही है और जिधर जा रही है, इसको अच्छी तरह समझ लीजिए। आज से 100 साल पहले शायद इंसान इन चीजों का तस्वुर ना कर सकता। वो कोई सवारी ऐसी भी हो सकती है जिसके दो कानों के दरमियान का फासला जो है वो 80 हाथ का हो। आपके ये सारे जेट्स जो हैं वो क्या हैं? इनके रडार्स जो लगे हुए हैं, दोनों कान हैं उनके। उसका एक कदम अगर मदीने में होगा तो दूसरा बैतुल मक़द्दिस में होगा। उसकी आवाज पूरी दुनिया में सुनी जाएगी। सुनी जा रही है कि नहीं? ये सारी कुदरत, सारी कुवतें, तस्खीर कायनात कुल्लियतन एक आदमी को चीर कर दो टुकड़े करेगा, दोनों टुकड़ों को अलहदा करेगा, उसके दरमियान चलेगा और फिर उन दोनों को जोड़ेगा और खड़ा कर देगा। अहादीस में सारी मौजूद है। सर्जरी जिधर जा रही है कोई अजब नहीं कि वहां तक आदमी पहुंच जाए। फ्रीज करके तो यह मामला अब हो ही सकता है, लेकिन यह कि अभी अगला और कदम क्या होगा कुछ नहीं कह सकते। ये चीजें तो है मुत्तफकुन अलैह। अलबत्ता कुछ मामलात के अंदर अहादीस में कुछ इख्तिलाफ पाया जाता है और यह मुश्किलातुल हदीस में से है। और मैं भी चूंकि इस मसले में अब तक भी इसी दर्जे में, अभी कतियत के साथ में कोई बात नहीं कह पा रहा हूं, लेकिन अब चूंकि गुमान गालिब के दर्जे में एक राय तक पहुंच चुका हूं, इसलिए मैंने आज इस बात को आप तक पहुंचाने के लिए यह उन्वान इख्तियार किया है। इसलिए कि हदीस में जो आती है तफासिर, उससे मालूम होता है कि यह दज्जाल दो दजल करेगा। या तो वो दो दजल करने वाले दो दज्जाल अलहदा हैं, या ये दोनों दजल करने वाला शख्स एक ही है। बस ये मसला है कि जो आज तक मुझसे हल नहीं हुआ था, अब तक कहना चाहिए आज तक नहीं। और ये इसमें उलमा से भी गुफ्तगू हुई है और जिन लोगों ने इस पर खूब मौजूआत पर अपना वक्त लगाया है उनसे भी गुफ्तगुएं हुई हैं, तो वो भी इस मसले को हल करने से ताहाल कासिर रहे। लेकिन ये कि अब मेरी राय यह है कि ये दो शख्स हैं अलहदा अलहदा, वल्लाहु आलम। लेकिन एक राय तक मैं पहुंच चुका हूं, इसलिए वो राय आपके सामने रख रहा हूं और आपके जरिए से वो आगे भी फैलेगी तो अहले इल्म के साथ जो है इस मामले के अंदर तबादले ख्यालात की भी नौबत आएगी इंशाल्लाह। लेकिन ये कि इसमें ये बात कतई और यकीनी है कि इस तरह का एक शख्स पैदा होगा। अलबत्ता ये कि आया वो दो होंगे दो मुख्तलिफ औकात में या एक ही होगा एक ही वक्त में, सिर्फ इसमें इख्तलाफ है। मेरे नजदीक वो दो होंगे। एक वो शख्स जो झूठा मसीह होने का दावा करेगा, अल मसीहुद दज्जाल, जैसे हुजूर ने फरमाया मेरी उम्मत में 30 दज्जाल उठेंगे जो नबी का दावा करेंगे, जिनमें से 5-6 तो हुजूर के अपने जमाने में और आपसे मुत्तफिली उठ खड़े हुए थे, बाद में मोहम्मद अली बाब हो, बहाउल्लाह हो, कादियानी और नवल कहां कहां कौन कौन उठे होंगे वल्लाहु आलम। बहरहाल हमारी करीब की तारीख में गुलाम अहमद कादियानी उसकी नुमाया तरीन मिसाल है। इसी तरीके से एक शख्स मसीह होने का दावा करके खड़ा होगा, यहूदी होगा। यह है असल में वो शय। और इसमें जो इन दोनों शख्सियतों के माबेन अगर कोई जरा सा अगर इबहाम रहा है तो मैं एक हदीस भी नोट करके लाया था, हजरत उबादा इब्न सामित रजी अल्लाह ताला अन्हु से है, अन रसूलिल्लाह है, इन्नी हद्दस्तुकुम अनिल दज्जाल हत्ता खशीतु अल्लाह ताकिलू, मैंने तुम्हें दज्जाल के बारे में बहुत सी बातें बताई हैं तो मुझे ये गुमान हुआ कि शायद तुम उसे समझ ना पाओ। ये अंदेशा खुद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुआ है और ये सुनन अबी दाऊद की रिवायत है। बहरहाल मैं जो कुछ अर्ज कर रहा हूं कि मैं इस राय तक पहुंचाऊं कि ये दो अलहदा शख्सियतें हैं। एक तो ये है कि एक मसीहुद दज्जाल खड़ा होगा ये एक दावा करके कि मैं मसीह हूं, चूंकि इसका जमाना बिल्कुल करीब आ चुका है इसलिए मैं आपको उसके बारे में खबरदार कर रहा हूं। तारीख में आज से 100 साल पहले तसव्वुर तक नहीं किया जा सकता था कि यहूदियों की कोई रियासत कायम हो। 2000 बरस के बाद उनकी बासी कड़ी में उबाल आया। 1897 में एल्डर्स ऑफ द ज़ायन जमा हुए, उन्होंने एक साजिश तैयार की, एक नक्शा बनाया। पूरे 20 बरस बाद 1917 में ब्रिटेन के जरिए से ऐलान करवा लिया ऐलान बालफोर के फिलिस्तीन में यहूदियों को आबाद होने का हक हासिल है, वो वहां जायदाद खरीद सकते हैं। और तकरीबन 20-21 बरस बाद 1948 में इसराइल कायम करवा लिया। 1967 में उस इसराइल ने अरबों को शिकस्त फाश देकर अपनी हुदूद वसी की।
उस वक्त से लेकर अब तक या अब से 3 साल पहले तक कोई मुसलमान मुल्क, सबसे पहले सिर्फ गद्दारी की थी मिस्र ने कि सुलह कर ली थी और तमाम अरबों ने और मुसलमानों ने बायकॉट किया उसका, लेकिन यह कि अब सारा आलम अरब इसराइल के सामने झुक चुका है। गल्फ वॉर के बाद अब किसी अरब मुल्क में कहीं रेजिस्टेंस की कोई सलाहियत और ताकत मौजूद नहीं। क्यों लगा हुआ है? उसको तस्लीम करने के लिए, और वो खुद अब इसराइल को तस्लीम भी कर रहे हैं और हमलन तो कर चुके, उसके साथ तआवुन शुरू हो रहा है, उसके साथ ट्रेड शुरू हो रही है, उसके साथ सारे ताल्लुकात शुरू हो रहे हैं। रफ्ता रफ्ता वो मामला आ गया कि आलम अरब उसके कब्जे में आ चुका है। ये बात मैं तफसील से बयान कर चुका हूं अपनी तकरीर में जो पिछले जुमे को मैंने की है, जो हमारा सालाना इज्तिमा था लाहौर में। अब यहूदियों के अंदर एक इख्तलाफ राय है, इसको अच्छी तरह समझिए ताकि आप जो हालात जिधर दुनिया जा रही है उसको समझ लें। यहूदियों में जो सेक्युलर एलिमेंट है ज़ायनिस्ट, और उनका आलाकार अमरीका, इनके सामने स्कीम यह है कि अब इसराइल जो है अपनी हदें तो सुकेड़ ले, छोटा मुल्क बन जाए, लेकिन तमाम अरब ममालिक और इसराइल को एक इक्तिसादी रिश्ते के अंदर मुंसलिक कर दिया जाए। सही इस इलाके की एक कॉमन मार्केट बन जाए। नतीजा क्या निकलेगा? तेल अरबों का, मजदूर अरब, सरमाया अरबों का, टेक्नोलॉजी हमारी, मैनेजमेंट हमारी, एडमिनिस्ट्रेशन हमारी। लिहाजा मलाई खुद खाएंगे, क्रीम खुद खाएंगे, और छाछ लस्सी इनको भी देते रहेंगे। एक बड़ी इसराइली रियासत कायम करने का फायदा क्या होगा? जिसे आप कहते ना भाई तुमने आम खाने के पेड़ गिनने हैं। अगर तुम इसराइली रियासत बड़ी बनाओगे तो अरब रिजल्ट करेंगे, अरबों में रद्द अमल होगा, पूरी दुनिया का मुसलमान भी चीखेगा, अरब भी बगावत करेंगे, वो भी तुम्हें मारेंगे, तुम उन्हें मारोगे तो तुम्हें भी तो मारेंगे ना। इंतिफादा हुआ या कुछ हुआ या पीएलओ ने किया तो ये इसराइली भी मरे कि नहीं मरे, यहां फिलिस्तीनी मरे वहां वो भी मरे, तो क्या फायदा मरने से? जो गुड़ देकर मारा जा सकता उसे खामखा जहर देना। एक इकोनॉमिक ब्लॉक बनाओ, तेल है, और ये अरब अनपढ़ बद्दू ये सारे के सारे हमारे मजदूर होंगे, लेबर है चीफ, फिर ये के सरमाया है इनके पास, हमारे पास नो हाउ है, टेक्नोलॉजी है, मैनेजमेंट है, मैनेजमेंट साइंस तो इस वक्त दुनिया की सबसे ऊंची चोटी पर पहुंच गई। एमबीए करना तो गया कि इस वक्त हमारे नौजवानों की यूं समझिए कि एक वो बड़ा ख्वाब होता है, एमबीए अमेरिका से कराए तो बस समझिए कि वो तो अर्श के ऊपर पहुंच गए। तो वो सारा मामला हमारे पास है, तो हम मलाई खाएंगे, इनको लस्सी देते रहेंगे। आखिर घोड़े को तांगे में जोतने के लिए कुछ ना कुछ तो रात को उसको देना होगा ना, तभी तो अगले रोज उसे तांगे में जोतेंगे। लेकिन जो कट्टर यहूदी है वो कहता है नथिंग डूइंग, वी हैव टू एस्टेब्लिश अवर ग्रेटर इसराइल। ये कॉन्फ्लिक्ट है जो इस वक्त यहूदियों के माबेन है। फंडामेंटलिस्ट यहूदी जिसकी एक शक्ल अपने ज़हन में रखी है, वो गोल्डस्टीन जिसने मस्जिद खलील में दाखिल होकर जो है वो कितने मुसलमानों को सुबह के वक्त जो है फज्र की नमाज के वक्त हलाक किया, शहीद किया। दाढ़ी उसकी आपके ज़हन में है, नहायत खूबसूरत अफगान मुजाहिद मालूम होता है। ये है यहूदी फंडामेंटलिस्ट, और ये लोग जो है ये कहते हैं नथिंग डूइंग। ये टसल इनमें अभी होनी है, चलनी है, ये तसादुम उनके अपने अंदर होगा। मैं जब गया था जनवरी फरवरी में इस साल अमरीका, तो एक बहुत बड़ा डेमोन्स्ट्रेशन इन कट्टर यहूदियों का न्यूयॉर्क में हुआ था इसराइल के खिलाफ, कि वहां कहीं कोई नई सेटलमेंट थी, कोई सड़क निकाली जानी थी, वहां एक पुराना कब्रिस्तान था यहूदियों का, उसको वो मुनहदिम कर रहे थे, तो उसके खिलाफ बड़ा जबरदस्त वो जो वहां के मजहबी यहूदी हैं लंबी लंबी दाढ़ियों वाले और लंबी लंबी जुल्फों वाले, उनका बहुत बड़ा जुलूस निकला था और बहुत बड़ा डेमोन्स्ट्रेशन था इसराइल के खिलाफ। तो ये कॉन्फ्लिक्ट है, लेकिन एक चीज उनके माबेन मुत्तफक अलैह है, मस्जिद अक्सा को गिराना और थर्ड टेंपल अपना बिल्ड करना। ये वो काम है कि जो अब महीनों शायद या हफ्तों के अंदर ही हो जाए, इसमें अब देर नहीं। इसीलिए सारी पीस निगोशिएशन से यरूशलम को अलहदा रखा, और यरूशलम के अंदर से अब मुसलमानों का भी इलाका रफ्ता रफ्ता खत्म किया जा रहा है, बुलडोज किया जा रहा है, ईसाइयों की तादाद भी रफ्ता रफ्ता कम हो रही है, और अब वहां आपने सुन लिया होगा कि अमेरिकन एम्बेसी जो है वो शिफ्ट होने का फैसला हो चुका है। रिजेंटमेंट कहीं और हो रही है, हमारे यहां कोई किसी को होश ही नहीं इस बात की।
हमारे यहां तो अपनी सियासत जो है और अपनी सीटें और अपना वो, उसके अलावा किसी को कोई फिक्र ही नहीं है क्या हो रहा है। हिंदुस्तान में डेमोन्स्ट्रेशन हो रहे हैं, पेप्सी कोला गो बैक, हम कहते हैं कम कम, मल्टीनेशनल्स कम आओ हमारे यहां, हम तो भूखे पड़े हुए, डॉलर आए यहां पर और हमारे लिए को बंदोबस्त करे। उनमें यह शऊर है कि तू आए तो डॉलर, जब तू आएगा तो क्या क्या फसाद लेकर आएगा। हिंदुओं में यह मौजूद है एहसास, हमारे अंदर नहीं। आज तक कभी कोई डेमोन्स्ट्रेशन नहीं हुआ इस मुल्क के अंदर कि मल्टीनेशनल्स जो आ रही है ये कितनी बड़ी क़यामत हमारे लिए और कितनी बड़ी खबासत है कि जो आ रही है इस मुल्क के। हम समझते हैं वो डॉलर ले आएंगे, हमारी जो है इकोनॉमिक हालत अच्छी हो जाएगी। बहरहाल ये है असल में कि जो उस मलहमतुल उज़्मा का और किताबुल मलाहिम के अंदर जो खबरें हैं, जब ये मस्जिद गिराई जाएगी। मैंने कल ही परसों ही पढ़ा एक किताब के अंदर, ये 1970 में किताब छपी है एक ईसाई पादरी की लिखी हुई अमरीका में, उसने बिन गौरियान का हवाला दिया है जो गालिबन पहला वजीर आजम था इसराइल का। उसने कहा, उससे पूछा गया कि आप ये टेम्पल बिल्ड करेंगे? बिल्कुल करेंगे, खत्म जरूर करेंगे। पूछने वाले ने पूछा भी मस्जिद अक्सा का क्या होगा, डोम ऑफ द रॉक का क्या होगा, एनी अर्थक्वेक कैन कम एट एनी टाइम, किसी वक्त कोई जलजला आ सकता, गिर जाएगी वो, किसी वक्त कोई जुनूनी अंदर जाएगा, कोई बहुत बड़ा बम जो है पावरफुल ब्लास्ट होगा, कह देंगे कोई जुनूनी आ गया था, जैसे वो जुनूनी गोल्डस्टाइन था वो आया था वो मार गया, हम क्या करें। जैसे मुसलमान जुनूनी है हमारे यहां भी जुनूनी है, जैसे यहूदी जैसे ईसाई जुनूनी है हमारे यहां भी जुनूनी है। ईसाई जुनूनी ने आखिर उड़ाया कि नहीं ओक्लाहोमा की बिल्डिंग, फेडरल बिल्डिंग, 200 आदमी मारे कि नहीं मारे। और पहले यह ख्याल हो गया था कि शायद किसी मुसलमान का किया हुआ, तो अल्लाह का शुक्र है कि जल्दी शख्स पकड़ा गया और मालूम हुआ कि ईसाई है, वरना अमरीका के मुसलमानों के ऊपर क़यामत आ जाती इस वक्त। बहरहाल ये हालात का जो है इसको समझ लीजिए कि ये यहां से शुरू होगा और उसके बाद वो मलहमतुल उज़्मा और उसमें जो जंगें होनी है पहले ईसाइयों और मुसलमानों के दरमियान, और फिर एक वक्त होगा कि जबकि एक शख्स खड़ा हो जाएगा यहूद में से मसीह होने का दावा करके, मैं मसीह हूं और मैं अब कायम करूंगा ग्रेटर इज़राइल। वो मसीहुद दज्जाल होगा और उसको कत्ल करने के लिए असल मसीह ईसा इब्ने मरियम नाज़िल होंगे अलैहिस्सलाम, और फिर उन्हीं के साथ मशरिक से कुछ फौजें आएंगी जो उनके साथ मिलकर जिहाद करेंगी, उधर से आलम अरब से हजरत महदी और उनकी फौजें आएंगी, और फिर यहूदियों के साथ आखिरी जंग होगी और हजरत मसीह के हाथों एक एक यहूदी इस दुनिया में खत्म होगी। ये खबरें हैं कि जो दी गई हैं। इसके बाद फिर होगा दुनिया में इस्लाम का बोलबाला हो गया, उसके खिलाफत उज़्मा कायम होगी, खिलाफत अला मिनहाज नबुव्वा कायम होगी। ये यहूदी एक जो मसीह का लिबादा ओढ़कर मसीह समझ अपने आप को, इसलिए कि ये मसीह की पेशिनगोई इनके यहां चली आ रही थी, उसके मिसदाक हजरत मसीह आए अलैहिस्सलातु वस्सलाम, यहूदियों ने उन्हें तस्लीम नहीं किया, तो उनकी पेशिनगोइयों वाली जगह तो खाली है ना। अभी जो पेशिनगोइयां थी उनके यहां साबिक नबियों ने, यशिया नबी ने, हिस्कील नबी ने जो बहुत सी पेशिनगोइयां की थी कि एक मसीह पैदा होंगे जो तुम्हारे निजात दहिंदा होंगे, वो मसीह आ गए हजरत ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलातु वस्सलाम, उन्हें माना नहीं, उन्हें तो मुर्तद करार देकर और अपने बस पड़ते सूली पर चढ़ा दिया, ये दूसरी बात है कि वो अल्लाह ताला ने उसे जिंदा आसमान पर उठा लिया। अभी वो जगह खाली है, द पोजीशन इज वैकेंट, सिचुएशन वैकेंट, लिहाजा शख्स खड़ा होगा कि मैं मसीह हूं, झूठा होगा, मसीहुद दज्जाल होगा, लेकिन ये कि उसके हाथों मुसलमानों पर क़यामत सुग़रा आएगी, अरबों पर क़यामत आएगी, मलहमतुल उज़्मा होगा और बहुत बड़े पैमाने पर मुसलमानों पर सजा आएगी, अल्लाह की अजाब आएगा। क्यों आएगा? इसलिए आएगा, अरबों की मादरी जबान में अल्लाह की किताब मौजूद, फिर उन्होंने उसकी तरफ पीठ की और काफिराना निजाम इख्तियार किए, सेक्युलर निजाम इख्तियार किए, सोशलिस्ट निजाम इख्तियार किए। हमारा मामला तो फिर भी कोई उज़्र है जो अल्लाह के यहां पेश कर सके, अल्लाह हमारी जबान अरबी नहीं थी, उनके ऊपर तो अल्लाह की आखिरी हुज्जत कायम है, यह किताब उनकी मादरी जबान में, इस किताब पर ईमान का वो दावा करते हैं। फिर इमाम कुरान नहीं बनाया, इमाम किसी ने मास्को को बनाया, किसी ने वाशिंगटन को बनाया, तो उनसे बड़ा मुजरिम रूए अर्जी पर इस वक्त कोई नहीं। दूसरा जो मसीह जिसकी शख्सियत मसीह दज्जाल की आती है, दज्जाल अकबर में सिर्फ इशारा करूंगा, फिर कभी इंशाल्लाह इस मौजू पर तफसील से गुफ्तगू होगी, वो मेरे नजदीक बिल्कुल करीब कयामत की एक अलामत है, जो खुदाई का दावा करेगा, वो झूठा खुदा होगा, ये झूठा मसीह होगा, अल मसीहुद दज्जाल।
अद्दज्जालुल अकबर वो होगा कि जो कयामत के बिल्कुल करीब की तीन निशानियां हैं, जबकि वो आ जाएंगी तो हदीस में आता है कि उसके बाद किसी ईमान किसी शख्स के ईमान लाने का तौबा करने का फायदा नहीं होगा। वैसे तो अलामात कयामत जो है उनमें सबसे पहली मैंने बताया था हुजूर की बेइज्जत खुद अलामात में से, उसके बाद 10 अलामतें हुजूर ने गिनवाई हैं और वो तदरीजन पूरी होती चली जाएंगी। आखिरी अलामात के लिए हदीस सुन लीजिए, अन अबी हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث اذا خرجنا لا ينفع نفسا ايمانا لم تكن امنت من قبل او كسبت في ايمانها خيرا طلوع الشمس من المغرب وخروج الدجال ودابت الارض। तीन निशानियां वो हैं कि जब वो जाहिर हो जाएंगी तो फिर किसी का ईमान लाना मुफीद नहीं होगा जो पहले ईमान नहीं लाया था या जिसने इससे कबल अपने ईमान में कुछ आमाल सालिहा की कमाई नहीं की थी, यानी गोया के तौबा का दरवाजा बंद हो जाएगा। जैसे जब मौत के आसार शुरू हो जाते हैं तो तौबा का दरवाजा इंसान के लिए बंद, अब जब मौत के आसार शुरू हो गए अब तौबा करना फायदा नहीं, उससे पहले पहले तौबा का दरवाजा खुला हुआ है। मालम यगरगर, जबकि वो मौत के आसार शुरू हो जाते हैं, घुंघरू बोलना शुरू हो जाता है, मालूम होता है कि अब जा रहा है, अब तौबा बेकार। इसी तरीके से पूरी नौ इंसानी के लिए तौबा का दरवाजा बंद होगा एक वक्त में आकर के, अब किसी के लिए तौबा नहीं ईमान नहीं। और उसके लिए तीन अलामतें बयान हुई हैं, यह भी मुस्लिम शरीफ की रिवायत है। आपने फरमाया तीन चीजें वो हैं कि जब वो जाहिर हो गईं तो फिर किसी का ईमान लाना जो उससे पहले ईमान नहीं लाया था और अपने ईमान में उसने कुछ आमाल सालिहा की कमाई नहीं की थी, अब कतल मुफीद नहीं होगा उसके लिए ईमान लाना। वो तीन निशानियां हैं, तुलू शम्स मिनल मगरिब, सूरज मगरिब से तुलू होगा, निजाम शमसी में कोई इख्तलाल ऐसा होगा कि जिससे सूरज बजाय मशरिक के मगरिब से निकलेगा, वो खुरूज दज्जाल वदाबत अल-अर्ज, एक जमीन से कोई चौपाया बरामद होगा, बाद अहादीस में आता है कि मरवा के करीब से वो बरामद होगा जो गुफ्तगू करेगा इंसानों से, कि बिल्कुल खर्क आदत यानी वो चीजें कि जिनका कोई ताल्लुक अब असबाब जो है दुनिया के उनसे कोई ताल्लुक नहीं है, कोई फिजिकल लॉ से ताल्लुक नहीं है, वो बिल्कुल मौजज़े होंगे, खर्क आदत होगा। और खुरूज दज्जाल, वो दज्जाल जो खुदाई का दावा करेगा, और हदीस में आता है कि बहुत कम लोग होंगे कि जो उसके सामने रुक सकेंगे, अक्सर व बेशतर जो कमजोर ईमान वाले लोग होंगे वो उसे खुदा तस्लीम करके उसकी परस्तिश शुरू कर दें। मेरे नजदीक ये आखिरी छलनी होगी जो लगाई जाएगी अहले ईमान को एक तरफ करने की, और ये कयामत की निशानियों में से आखिरी निशानियों में से है। इसके बारे में मुतअद्दिद अहादीस हैं लेकिन अब बहुत वक्त हो चुका है, मैं फिर इंशाल्लाह किसी और मौके पर इस मजमून को मुकम्मल करूंगा। अल्लाह ताला मुझे जैसा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ करते थे, اللهم انا نعوذ بك من فتنه المسيح الدجال اللهم انا نعوذ بك من فتنه المسيح الدجال اللهم اعذنا منه اللهم اعذنا منه ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين معذرت जरा मुफसल बात है इनकी, मैं पढ़कर सुना रहा हूं आपको। इन्होंने तहरीर फरमाया कि अब तक मेरी नज़र से आपकी जो तहरीरें गुजर चुकी हैं उनसे मैंने ये नतीजा अखज किया है कि तंजीम इस्लामी की जद्दोजहद तमक्कुन फिल अर्ज के लिए है। अगर मैंने ये नतीजा सही निकाला है तो लामहाला मेरे जहन में यह सवाल उभरना चाहिए था कि इस मकसद के हुसूल से कबल आपके जहन में कोई ऐसा नक्शा होगा जिसके ऊपर आप मुस्तकबिल में इस इस्लामी मुमलकत की तामीर करें, क्योंकि इस पेशबंदी के बगैर नतीजा वो निकलता है जो कि क़याम पाकिस्तान का निकला, यानी पहले तो मुल्क टूटा उसके बाद जो रहा सा मुल्क बाकी है वो या तो ख़त्म होने के करीब है। ये आपस में गुफ्तगुएं न कीजिए, तशरीफ रखिए। इस या तो वो भी ख़त्म होने के करीब है, अगर कायम भी रहा तो इस्लामी निज़ाम का क़याम इसमें नामुमकिन नहीं तो कम अज़ कम नामुमकिनात के करीब ज़रूर है। इसके अलावा अफगानिस्तान के जिहाद का अगर जायजा लिया जाए तो भी मालूम होता है कि अगरचे इस जिहाद की बागडोर या तो उलमा के हाथ में थी या कम से कम उन लोगों के हाथ में थी जो दीन को हम पाकिस्तानियों से बेहतर समझते हैं और इस पर अमल भी हमसे बेहतर कर सकते हैं, मगर चूंकि उनके पास मुस्तकबिल के इस्लामी अफगान रियासत के ब्लूप्रिंट नहीं था इसलिए वही जिहाद हुसूल इख्तदार की जंग में तब्दील हो गया।
दर्जे बाला मारूजात की बिना पर मैं ये गुजारिश करूंगा कि अगर मुस्तकबिल की इस्लामी रियासत की कोई ब्लू प्रिंट तैयार की गई है तो आवाम को भी इससे आगाह किया जाए, और अगर तैयार नहीं की गई है तो क्या इसको आप जरूरी समझते हैं, अगर जरूरी नहीं समझते तो उसका क्या जवाब है। इसमें असल में कई मामूली मामूली से मुगालते हैं, पहले मैं उनकी तरफ इशारा कर दूं। मेरी तहरीरों से जो नतीजा निकाला है, तमक्कुन फिल अर्स उसूलन सही है, लेकिन तमक्कुन फिल अर्स किसके लिए? अपने लिए नहीं, दीन के लिए। अपने लिए इख्तदार या हुकूमत की तलब करना हमारे नजदीक जायज नहीं है। दीन को गालिब करने की जद्दोजहद करना, यह है असल में। जरा बारीक सा फर्क इन दोनों में हो जाता है। जाहिर बात है कि जब कभी इनकलाब बर्पा होता है तो जो लोग इनकलाब बर्पा करते हैं निजाम हुकूमत, उन्हीं को संभालना पड़ता है। लेकिन बड़ा फर्क है इसमें कि आया वो तालिब हुसूल इख्तदार हैं या दर हकीकत किसी नजरिए और किसी निजाम को गालिब करना चाहते हैं। तो तमक्कुन फिल अर्ज दीन के लिए हमें मतलूब है, नंबर एक। दूसरी बात यह है कि जहां तक एक ब्लू प्रिंट का ताल्लुक है, मैं ये समझता हूं कि इसमें कतन कोई कमी नहीं है। पाकिस्तान में इस्लाम का ना आना इस वजह से नहीं है कि ब्लू प्रिंट नहीं था। पहला कदम सही उठा, करारदाद मकासिद पास हुई, फिर तमाम फिरकों के उलमा ने 22 उसूल मुत्तफक अलैह दे दिए दस्तूर के। ये मौजदा था जो हुआ साल 50 में। 49 में करारदाद मकासिद का पास होना भी मौजदा। 20वीं सदी ईस्वी के वस्त में 10 करोड़ लोगों की नुमाइंदा असेंबली ने ऐलान किया कि अल्लाह हाकिम है, हम हाकिम नहीं है। सॉवरेंटी बिलोंग्स टू हिम, नॉट टू अस। हमारे पास जो इख्तियार हैं, दे आर ए सेक्रेट ट्रस्ट विच विल बी यूज विद इन द लिमिट्स प्रेस्क्राइब्ड बाय द रियल सॉवरन। इससे बड़ी बात कोई हो सकती है? अगले साल दूसरा मौजजा हो गया, शिया सुन्नी अहले हदीस देवबंदी बरेलवी जमात इस्लामी, 6 के 6 की टोटल लीडरशिप टॉप की, उसने 22 उसूल दस्तूर के जरिए के दस्तूर बना दो। नीयत नहीं थी असल में, जो हमारा बरसद इख्तदार तबका था उसकी नीयत नहीं थी। ये अंग्रेज के तरबियत दादा थे, उन्हीं की जहनीयतें थी इनकी, उन्हीं की सोच थी, उन्हीं की तहजीब में गर्क थे, उन्हीं की सी शक्लो सूरतें थी, उन्हीं के से शबो रोज थे, लिहाजा नीयत नहीं थी। वरना यह नहीं कि ब्लू प्रिंट नहीं है, इस्लामी रियासत के ऊपर उसके दस्तूर पर जखीम किताबें मौजूद हैं। मैं खुद अभी 2 घंटे की तकरीर करके आया हूं लाहौर में, इस्लामी रियासत क्या है, आज के जमाने में खिलाफत अला मिनहाज नबुव्वा का सियासी निजाम क्या होगा, वो मैं कर्नल साहब से अर्ज करूंगा कि जरूर मेरी वो तकरीर जो है 2 घंटे की सुन लें। इस पर अफगानिस्तान में भी इस्लाम का ना आने का सबब यह नहीं है कि ब्लू प्रिंट नहीं था, सबसे बड़ा सबब यह कि इत्तेहाद नहीं था। ग्रुप थे, आपस में लड़ रहे थे, उस वक्त भी लड़ रहे थे। असल शय तो यह है कि खास तौर पर जब कताल का मरहला आता है, एक अमीर से बैत अगर नहीं होगी तो कभी खैर बरामद नहीं होगा, शर बरामद होगा। अगर कश्मीर में भी कामयाबी हो गई, अब वो उससे भी वही शर बरामद होगा, वही मुख्तलिफ ग्रुप है आपस में लड़ेंगे। अगर भारत वहां से चला भी जाता है तो ये सब आपस में लड़ेंगे, जिस तरीके से कि रूस को गए हुए 6 साल हो गए, अब जो लड़ रहे हैं तो किससे लड़ रहे हैं? आपस में लड़ रहे हैं, जंग इख्तदार। ये नहीं है कि खाका नहीं है, असल में तो फसाद नफ्सों का है। अपने लिए इख्तदार, अपनी लीडरशिप, अपनी चौधराहट, अपनी क़यादत, ये है कि जो आड़े आ रही है पाकिस्तान में भी, और यही आड़े आई है अफगानिस्तान में भी। बहरहाल ये है मेरी गुजारिश इस जुम्मन में। बाकी इस्लामी दस्तूर पर तो मैं समझता हूँ, और जहां तक उसका खाके का ताल्लुक है, इतना काम हो चुका है कि अब मजीद की जरूरत ही नहीं। सीधी सी बात यह है, मैं आपसे अर्ज कर दूं, एक मरहला हम तय कर चुके हैं, एक और तय हो जाए, वो जिसकी के खुशखबरी दी थी कभी नवाज शरीफ ने कि हम ये निफाज शरीयत एक्ट तो अभी नाफिज कर रहे हैं, अगरचे उस दूध में भी मेंगनियां मौजूद थी कि सूद जारी रहेगा, वो दूध भी खालिश नहीं था, बकरी ने दूध दिया, मेंगनियां भी डाल दी उसमें, खुद वो एक्ट जो है वो खालिश नहीं था। लेकिन तवक्को ये थी, कहा था कि इसके बाद दस्तूर की अमेंडमेंट आ जाएगी जिसमें कि किताब और सुन्नत की टोटल बाला दस्ती आ जाएगी, वो नहीं आई आज तक। कड़वी गोली ये है, हमारी दस्तूरिया ये पास करे, असेंबली पास करे कि यहां पे तमाम मामलात के ऊपर शरीयत जो है वो गालिब रहेगी, ये तय कर दीजिए और सुप्रीम कोर्ट को इख्तियार दे दीजिए, द बॉल विल स्टार्ट रोलिंग, खुद ब खुद मामला चलना शुरू हो जाएगा। एक दिन में नहीं होगा, रफ्ता रफ्ता होगा, मामला तय होते चले जाएंगे इंशाअल्लाह। इसमें मेरा ये ख्याल है कि बस इसी पर इक्तफा मैं करूंगा इस वक्त। दूसरी बात आपने फरमाई है कि इस्लामी इनकलाब के 6 स्टेजेस की बेहतरीन तशरीह के बाद, जब इन मराहिल का इंतबाह मौजूदा हालात पर किया गया है,
तो आखिरी स्टेज यानी आर्म कन्फ्लिक्ट के बारे में कुछ बात पूरा मुकम्मल नहीं कर सके आप, क्या यह बेहतर ना होगा कि हुसूल मकसद के लिए 3-pronged अटैक किया जाए, यानी मुजाहरे, वोट और आर्म्ड कॉन्फ्लिक्ट, और जो भी कामयाब हो जाए उसे एक्सप्लॉइट किया जाए। असल में यह है कि मेरा जो मौकिफ है वो समझ लीजिए, 6 मराहिल में से 5 मराहिल में तो कर्नल साहब ने कहा है कि मुझे पूरा इत्तेफाक है, बल्कि हुजूर की सीरत का जो तजिया मैंने किया उसमें 6ठे से भी इत्तेफाक है, उसमें तो कोई इख्तिलाफ है ही नहीं। 6ठे मरहले को आज के हालात में हम कैसे मुंतबिक करेंगे, ये है असल मसला। उसमें मेरी राय यह है, नंबर 1, शायद वो बात वाज़े नहीं हो सकी, कि किताल जो है वो भी जायज है, हराम नहीं है। फासिक व फाजिर मुसलमान हुक्मरानों के खिलाफ अगर वो दीन को नाफिज करने से इनकार करें तो मुसल्ला बगावत भी जायज है, और ये इमाम अबू हनीफा का मौकिफ है और मैं इसे सही समझता हूं। लेकिन उसके लिए शर्त बहुत कड़ी है जो इमाम साहब ने लगाई है, और वो ये कि इतनी ताकत फराहम हो जाए कि कामयाबी यकीनी हो जाए, ये शर्त है। ये अगर पूरी हो जाए तो किताल की भी इजाजत है। लेकिन बहालात मौजूदा जो फर्क वाक़ हुआ है वो मैंने गिनवाया है अपनी किताब में। नंबर 1, हुजूर के जमाने में एक तरफ मुसलमान थे दूसरी तरफ काफिर थे, आज इस्लाम के लिए काम करने वाले भी मुसलमान हैं, रास्ता रोकने वाले भी मुसलमान हैं, हाफिजुल असद भी मुसलमान है, भुट्टो साहबा भी मुसलमान है, और जो आपका हसनी मुबारक है वो भी मुसलमान है, सब मुसलमान, कानूनन तो मुसलमान है ना। एक तो ये पेचीदगी है, दूसरी पेचीदगी ये है कि उस जमाने में कोई अरब में कोई मरकजी हुकूमत मौजूद नहीं थी, कोई स्टैंडिंग आर्मीज नहीं थी, पूरे अरब की कोई एक हुकूमत नहीं थी। ज्यादा हम कह सकते हैं कि मक्के के अंदर कुरैश की अपनी एक हुकूमत थी छोटी सी, उसमें दारू नदवा भी था, पार्लियामेंट थी, उनके मुख्तलिफ घरानों के अंदर तकसीम थे कुछ ओहदे। मदीने के अंदर 3 कबीले वो थे यहूदियों के, 2 जो अरब कबीले यमन से आए थे उनका भी आपस में मिसाक था, लेकिन कोई मरकजी हुकूमत पूरे अरब में नहीं थी, कोई स्टैंडिंग आर्मीज नहीं थी। इधर भी वॉलंटियर थे, उदर भी वॉलंटियर थे, इधर 313 आए बदर में, उधर 1000 आ गए। तो फर्क जो है वो सिर्फ नंबर्स का है, इधर भी तलवारें थी चाहे 2 हों, उधर भी तलवारें थी चाहे 100 हों, तलवार तलवार के मुकाबले में, नेजा नेजे के मुकाबले में, घोड़ा घोड़े के मुकाबले में, इधर 2 थे उधर 100 थे। लेकिन बहरहाल फर्क सिर्फ नंबर का है, नौयत का नहीं। आज हैं पूरी पूरी हुकूमतें, एयर फोर्सेस, नेवी, मिलिट्री, पैरामिलिट्री फोर्सेस, तो मुसल्ला बगावत जो है फीजेबल नहीं है। ये फीजेबिलिटी की बात है, हलाल हराम की बात नहीं है, हलाल है जायज है, लेकिन आया फीजेबल भी है या नहीं, उसका बदल है। उसके बदल में 2 चीजें आती हैं, या वोट इंतखाबात के जरिए से, और या ये है कि एक एहतजाजी तहरीक चलाकर। वो मैं वोट को भी हराम नहीं कहता, और अगर आपकी राय है कि चलना चाहिए तो बहुत सी जमातें उस पर काम कर ही रही हैं, उनको वो मैं तो रोक तो नहीं सकता, ना मैं काजी हुसैन अहमद को रोक सकता हूँ, ना मैं मौलाना फजलुर रहमान को रोक सकता हूँ, ना मौलाना नूरानी मियाँ को रोक सकता हूँ, वो तो चल रहे हैं इधर। लेकिन मेरे नज़दीक वोट से काम नहीं बनेगा। उसकी वजह क्या है, 80% वोट आपका जागीरदारों के कब्जे में है, 80%। लिहाजा तमाम रूरल एरिया से वही लोग आएंगे जो आते रहे, वही जतोई, वही लगारी, वही मजारी, वही मदारी, वही कुरैशी, वही गिलानी, सब वही आएंगे। एक नहीं तो दूसरा, चाचा नहीं तो भतीजा, बाप नहीं तो बेटा, ये हो गया और कुछ नहीं होगा। तो निजाम कैसे बदल देंगे आप, वो तो जागीरदारी निजाम को अपने मुस्तहकम करेंगे, बदलेंगे तो नहीं। शहरों में तब्दीली हो जाती, कभी जमात इस्लामी और JUP के नुमाइंदे यहाँ से आ जाते थे, फिर MQM ने सबको वाश आउट कर दिया, अब पता नहीं अगर 2-4 साल बाद इलेक्शन हो तो शायद फिर कहीं कुछ रिगेन कर ले जमात इस्लामी भी, JUP भी, कह नहीं सकते वल्लाह आलम। लेकिन कोई भी सूरत हाल शहरों के अंदर तो हो सकती है तब्दील, देहात में तो नहीं हो सकती। इसलिए हमारे नज़दीक हम जिस काम में लगे हुए हैं वो ये हैं कि एक ऐसी जमात सरफरोशों की तैयार की जाए जो अपनी जानें देने को तो तैयार हों, तोड़ फोड़ न करें, किसी की जान को नुकसान न पहुँचाएं। गैर मुसल्लह बगावत जो शुरू होगी नॉन कोऑपरेशन से और जाएगी सिविल डिसोबीडियंस तक, जैसे कि अब कह रहे हैं हमारे नवाज शरीफ साहब कि हम कह देंगे टैक्स ना दो, ये टैक्स न देने की बात जब आएगी ये दर हकीकत बगावत शुमार होगी। किसी हुकूमत को टैक्स न देना ये कॉल है बगावत की, लेकिन एक बगावत होती है मुसल्ला बगावत, एक बगावत होती है गैर मुसल्ला बगावत, जैसे कि शाह के खिलाफ ईरान में की ईरानियों ने, वो गैर मुसल्ला बगावत थी। तो गैर मुसल्ला बगावत जो है उसके बारे में कोई इश्काल नहीं है, इसलिए कि उसमें बहरहाल हमने किसी को कत्ल नहीं करना, अपनी जाने देने को तैयार हो जाएंगे। लेकिन नतीजा निकला है पूरे आलम इस्लाम में तो उसी से निकला है,
इंतखाबात के जरिए से अलजजायर में कामयाबी के करीब आए, फिर रास्ता रुक गया। अब वहां पे वो टेररिज्म इख्तियार कर लिया गया, वो गलत रास्ता है, वो सही रास्ता नहीं है। लिहाजा इलेक्शन के जरिए करीब आ भी जाएंगे तब भी नाकामी होगी, आखिरकार जाना पड़ेगा एजिटेशन पर। लेकिन हम एजिटेशन में मुसल्ला या गोरिला एक्टिविटी को पसंद नहीं करते, हमारे नजदीक गैर मुसल्ला पुर अमान मुनज्जम एक रेजिस्टेंस मूवमेंट जो है वो हालात का असल जवाब है। एक साहब ने लिखा है कि गुजारिश ये है कि काशी के हालात दिन ब दिन जिस तेजी से बिगड़ रहे हैं और उसमें एजेंसीज जिस तरह मुलविस हैं, शायद वहां की तंजीम भी इसका सही तौर पर, शायद हमारी तंजीम मुराद ये है, शायद तंजीम भी उसका सही तौर पर इदराक नहीं कर पा रही, क्योंकि आपका यही सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन है। इसलिए अपने गुज़िश्ता दिनों जो आपने गुज़िश्ता दिनों जो बयान दिया था कि हमारे पास इसके सबूत मौजूद नहीं कि कराची के हालात में एजेंसीज भी मुलविस हैं, जबकि मामला इसके बिल्कुल बरक्स है। अब तो एजेंसीज खुल्लम खुल्ला बड़े धड़ल्ले से ये घिनावना खेल खेल रही हैं। नॉर्थ कराची और न्यू कराची का इलाका इस वक्त सख्त दहशत और तरासदगी का शिकार है। बच्चों को राह चलते मोबाइल उठाकर ले जाती है, फिर बाकायदा डील की जाती है। गुज़िश्ता दिनों मेरे उसरे के रफीक एहतिशाम उलग साहब के छोटे भाई को पुलिस मोबाइल उठाकर ले गई। इसके बाद जो कुछ बीती आप नजीब सिद्दीकी साहब से मालूम फरमा सकते हैं। मैं तने तनहा जो कुछ कर सकता था मैंने इस नक्कारखाने में, लेकिन इस नक्कारखाने में कौन किसी की सुनता है। हड़ताल से एक रोज पहले इलाके का मुहासरा करके लड़कों को उठाकर रात 3 बजे ले जाया जाता है। मेरा और नजीब सिद्दीकी साहब ऐसे मुलाकात करना चाहते, आपसे मुलाकात करना चाहते थे, लेकिन आपकी मसरूफियत के बाइस ऐसा ना हो सका। ये जब भी हमारा इज्तिमा हुआ था सालाना लाहौर में, मेरी जाती राय है कि दूसरी जमातों की तरह तंजीम भी कराची में लीगल एड कमेटी कायम कर दे। एक साहब का नाम यहाँ लिखा गया है कि वो लोग मौजूद हैं ताकि हम लोग जरूरत पड़ने पर उनसे मदद हासिल कर सकें। कराची में ऊंची सतह पर ताल्लुकात के बगैर कोई काम नहीं हो सकता। दूसरे की यह कि इस मामले में मजीद तहकीक फरमाएं और एजेंसीज के मुलविस न होने का जो बयान दिया था उस पर नजर सानी फरमाकर वजाहत फरमाएं, क्योंकि आपके पास आपके इस बयान से कराची में आपके खिलाफ एक रद्द अमल पाया जाता है। मेरा ये ख्याल है कि मेरी उस बात को हमारे करीबी साथियों ने भी शायद सही नहीं समझा या सही याद नहीं रखा। मैंने सिर्फ एक वाक्य के बारे में नफी की थी। लियाकताबाद में जो किसी एक दफ्तर के ऊपर जो हमला हुआ था और वहां पे कई सरकारी अफसरों को जो कत्ल किया गया था जिस तरीके से, उस वाक्य के बारे में मैंने कहा था कि मैं ये तस्लीम नहीं कर सकता कि ये कोई हमारी सरकारी एजेंसीज वो कोई भी हो वो इसमें मुलविस हो सकती। मैं ये मानने को तैयार नहीं, ना उस वक्त तैयार था ना अब तैयार हूं। लेकिन ये कि ये मैंने कभी नहीं कहा कि एजेंसी सिरे से मुलविस नहीं है, लेकिन ये कि इस वो जो सूरत हाल हो रही है जो इन्होंने बयान की है वो तो अंधे को भी नजर आती है। असल में ये मामला जो है बिल्कुल नेचुरल है। जब कभी सिविल मामलात में आकर फौज या पैरामिलिट्री के जो भी लोग हैं दखल देंगे तो यही कुछ होगा, हर जगह होता है। जाहिर बात है माथे पे लिखा हुआ नहीं है कि कौन दहशतगर्द है और कौन यहां पर MQM का है, कौन हकीकी का है और कौन नकली का है, कौन असली का है। अब वो तो जब गिरफ्तार करने आएंगे तो इलाके का मुहासरा करेंगे, घर घर छापा मारेंगे, घर घर से निकालेंगे, उन्हीं में से छांटी करनी है। कोई उनके पास मुखबिर होते हैं कि वो उनको फिर पिन पॉइंट कर सके। वो हकीकी वालों से वो नकली वालों को आइडेंटिफाई करा लेते हैं, नकली वालों को उसको उसे हकीकी वालों को करा लेंगे, वो तो उनका काम है, ये धंधा ये है। लेकिन इसके अंदर चूंकि हमारे जो लोग हैं आखिर, जैसे हमारे सिविलियन करप्ट हैं तो क्या ये लोग जो है वो कोई फरिश्ते हैं? किसी घर में दाखिल होंगे तो कोई कीमती चीज ना उठा लेना, आखिर क्या कौन सी बड़ी बात है उनके लिए? या ये कि जो कोई शख्स जो आ गए हैं, जो नौजवान पकड़ लिए गए हैं, तो नौजवानों को जब छोड़ना है तो छोड़ना तो है ही, कोई 1,000-2,000 रुपया भी अगर मिल जाए तो किसी को बुरा लगता आता हुआ? ये धंधा है जो इस वक्त हो रहा है, जिसकी वजह से कि शदीद नफरत अवाम के अंदर पैदा हो रही है। लेकिन ये मैं समझता हूं ये एब्सोल्यूटली नेचुरल, जहां कहीं भी होगा ये होगा। फरिश्ते नहीं है, वो भी इंसान है, और हमारी जो सिविल जिस तरीके से जिंदगी करप्ट है उनके अंदर सारे के सारे जो आसार हैं रिश्वत के और झूठ के और धोखे के और फरेब के, तो वो भी आखिर हम ही में से हैं, हमारे भाई बंद हैं, उनके मुंह को क्यों नहीं लगेगी ये चीज? तो असल मसला तो ये है कि इसका एक कोई सियासी हल निकाला जाए। वो तो मैं उनसे मिलकर आया हूँ अल्ताफ हुसैन साहब से, वो भी खुलकर बात करने को तैयार नहीं, और वही बात जो इन्होंने लिखी है कि नक्कारखाने में तूती की सजा कौन सुनता है। मैं तो 97 से कह रहा हूँ कि खुदा के लिए पाकिस्तान में छोटे सूबे बनाओ, छोटे सूबे बनाने से, और वो पंजाब के 5 बनाओ, सिंध के 3 बनाओ, बलूचिस्तान के 2 बनाओ, 1-1 करोड़ के लगभग का एक सूबा बनाओ। उसमें इंतजामी जुग्राफियाई हदूद को भी सामने रखो और लिसानी और नस्ली यूनिट्स को भी पेश नजर रखो, कोई हर्ज नहीं है। जबान हर एक बराबर है सिवाय अरबी जबान के, सिंधी जबान हो, उर्दू जबान हो, पंजाबी जबान हो, पश्तो जबान हो, सब जबानें बराबर है,
हमारे लिए मुकद्दस जबान अगर है सिर्फ अरबी है, वो अरबी जो है उसको हमने उसको जो बनाया नहीं अपनी कौमी जबान, अगर बना लिया होता सरकारी जबान तो हमारे बहुत से मसले हल हो गए होते। बहरहाल असल मसला ये है कि हम तो उस असल हल की तरफ लोगों को दावत देते रहेंगे, इसी के लिए सदर साहब से भी जाकर मिला था, इसीलिए ऑपोजिशन लीडर जो है नवाज शरीफ साहब से भी जाकर मिला हूँ, लेकिन ये कि कोई भी सुनने के लिए तैयार नहीं है। मालूम होता है कुछ आमत आमाल हमारी है जो हमारे ऊपर अब मुसल्लत हो गई। अब इसके लिए दुआ है, तौबा है, रुजू है अल्लाह की तरफ, वो इनफरादी सतह पर भी तौबा हो, इज्तिमाई सतह पर कोशिश की जाए कि ये कौम जो अपना रुख बदल गई, क़याम पाकिस्तान से असल मकसूद जो था उसके बजाय किसी और तरफ को मुड़ गई, दज्जाली फितने के ज़ेरे असर आ गई और अब मसीहुद दज्जाल के चक्कर में है। वो आने वाला मसीहुद दज्जाल जो है वो कमिंग इवेंट्स कास्ट देयर शेडोज बिफोर, उसके बहुत से शेडोज हैं जो हमारे ऊपर पड़ते हैं, कभी कोई चला आ रहा है, कभी कोई चला आ रहा है, कभी रॉबल राफेल चली आ रही है, कभी कोई और उनका जो है कमांडर इन चीफ चला आ रहा है, कभी होर साहब चले आ रहे हैं, कभी फोर साहब चले आ रहे हैं। ये सारा जो हो रही है चला फिर किस लिए हो रही है? इस पूरे इलाके को वो बनाना चाहते हैं असल में, एक तो ये कि न्यूट्रलाइज करना है कि यहाँ फंडामेंटलिस्ट हैं, चाहे हुकूमत में नहीं है, हमारी मजहबी जमातों के आपस के तफरके की वजह से और गलत हिकमत अमली की वजह से हुकूमत पर फंडामेंटलिस्ट का कोई असर नहीं, धेले का असर नहीं। यहाँ तो या बेनजीर है और या भुट्टो जो नवाज शरीफ साहब थे वो भी उन्होंने साफ कह दिया था, हाथ उठा दिए थे, मैं फंडामेंटलिस्ट नहीं हूँ। लेकिन ये कि लोगों में फंडामेंटलिज्म है इसको वो जानते हैं, हो सकता है किसी वक्त इनको सबक याद आ जाए, कभी इन्हें सही मंजिल याद आ जाए, कहीं ये जमा हो जाए, कहीं ये इलेक्शन छोड़कर और कहीं दूसरे रास्ते के ऊपर चल पड़े, तो बहरहाल उन्हें अपना सा बंदोबस्त करना है। वो मकरू व मकर अल्लाह वल्लाह खैरुल माकिरीन, वो अपनी सी तदबीर करेंगे, अल्लाह की अपनी तदबीर है, हमें अपना जो भी कुछ है हिस्सा डालना है उस तदबीर में कि जो यहाँ अल्लाह का दीन अल्लाह के निज़ाम को कायम करने के लिए। ओहो सवाल बात मिसेज अब्रार, ये खवातीन की तरफ से है, कुरान पाक में हराम महीनों का जो जिक्र मौजूद है क्या उसकी अब भी कोई इफादियत है या नहीं, या ये तख़सीस उसी दौर के लिए थी? ये फिकही सवालात हैं, इससे मुझे मैंने अर्ज किया है कि मैं मेरी माज़रत है। आपने इसी दर्स में यह हदीस सुनाई जिसका एक हिस्सा यह है कि नबी की उम्मत में एक जमात हमेशा हक पर रहेगी, लेकिन होता यह कि इंसान जिस जमात में होता उसी को हक पर समझता है, सही हक को तलाश करने के सिलसिले में आप क्या रहनुमाई करेंगे? इंसान जिस जमात को हक समझे उसमें रहे, काम करे, लेकिन आंखें खुली रखे, कान खुले रखे, दिमाग को काम करने दे, जो बेहतर जमात नजर आए फैसला करे कि मुझे उसमें शामिल हो जाना। आज का दिन भी फारिग ना हो, आज जो जमात आपको सही मालूम हो रही है उसमें शामिल हो जाना, काम करें। अलबत्ता ये कि असबियत पैदा ना होने दे, अपनी आंखों पर कानों पर दिमाग पर पर्दे ना डाले, पट्टियां ना बांधे, देखते रहे, गौर व फिक्र करते रहे, बेहतर नजर आए है जस्तजू के खूब से है खूबतर कहां, जहां बेहतर जमात नजर आए उसके अंदर चले जाएं। इसलिए कोई जमात नबी की जमात नहीं है कि उसको छोड़ देंगे तो आप इस्लाम से निकल गए। सारी जमातें मुसलमानों की हैं, उसमें दाखिल होना भी उनमें से निकलना भी, उसका पूरा इख्तियार आपको हासिल है। ये तो सब ख्वातीन की तरफ से आपने सवाल ले लिए। फरहीना शाहिद, अल्लाह आपकी उम्र दराज करे, आपकी इन तमाम कोशिशों को कबूल करे जो आपने दीन को के फहम को आम करने के लिए की हैं। मेरा ये सवाल है कि ऐसे लोग जिनके दिल में ख्वाहिश पैदा हुई है कि वो भी जमात की तारीकियों से, जहालत की तारीकियों से निकलकर ईमान की रोशनी में अपने दिल में अपने घर में मुनव्वर करें, लेकिन अपने आप को इसका अहल ना पाते, वो क्या करें? नफ्स को जो इस बग्घी की तरह है जिसके दो घोड़े हैं, एक परवास करना चाहता है, दूसरा ज़मीन से लिपट जाना चाहता है, किस तरह काबू करें? इसका ज़रिया कुरान मजीद को समझ कर पढ़ना और ईमान को अपने ताज़ा करते रहना, यही तरीका है। हुजूर की हदीस सुना देते हैं, हुजूर ने फरमाया इन हाज़िहिल क़ुलूब लतस्दउ, इन दिलों के ऊपर जंग आ जाया करता है, कमा यस्दउल हदीदु इज़ा असाबहुल मा, जैसे लोहे पर जंग आता है अगर उस पर पानी पड़ जाए। तो सहाबा ने सवाल किया फमा जिलाउहा या रसूल अल्लाह, हुजूर फिर उसकी जिला क्या है, सैकल क्या है, पॉलिश क्या है? फरमाया कसरत व ज़िक्रिल मौत व तिलावतिल कुरान, दो चीज़ों की कसरत करो, मौत को याद रखो और नंबर दो ये कि तिलावत कुरान करो कसरत के साथ। आपने जिस किताब का जिक्र किया है उसका नाम जरा फिर से बता दें। असल में पाकिस्तान में ये किस नाम से छप रही है मुझे ये मालूम नहीं है, लेकिन उर्दू की दीनी किताबें छापने वाले किसी भी दुकानदार से आप मालूम कर लेंगे कि मौलाना मनादिर हसन गीलानी की किताब तफसीर सूरह कहफ़ के बारे में, तो मिल जाएगी इंशाअल्लाह। बाकी हैदराबाद दक्कन से छपी हुई मेरे पास है, उसका नाम है तज़कीर बे सूरतिल कहफ़,
गजाला शाहीन पूछ रही है कि हम सब खवातीन किस किस तरीके से अपने दीन की तबलीग करें। वो रफीका तंजीम है, कल तंजीम का जो इजलास होगा इंशाल्लाह उसमें इस सवाल का जवाब दूंगा। इसके ऊपर कोई सवाल नहीं, वो नाम वगैरह नहीं। शमसुल हक साहब PCHS कराची से हैं। मेरा सवाल आज के मौजू से मुतालिक तो नहीं, लेकिन खिताब में तिलावत की गई आयात के बारे में है कि जब पांच चीजों का इल्म सिर्फ अल्लाह को तो है, आजकल अल्ट्रासाउंड वगैरह से वक्त से पहले बच्चे की जिंस और अफजाइश वगैरह मालूम हो जाती है। अफजाइश से क्या बुरा है? हाँ, लेकिन ये कि इससे ये कैसे मालूम हुआ कि सब कुछ मालूम हो गया, बच्चा सईद है, शकी है, खूबसूरत है, जहीन है कि कौदन है, क्या है? सिर्फ एक ये कि पता कर लेना उसके सेक्स का, उससे तो उस बात की नफी नहीं हो जाती। अहमद बिलाल, आपने अब तक कोई एड्रेस वगैरह नहीं लिखा भाई। आज के मजमून की रूह से ये फरमा दे कि मल्टीनेशनल में नौजवानों का काम करना ठीक है या नहीं। वो मल्टीनेशनल से पहले यहाँ पे बैंकों के अंदर न मालूम कितने लोग मुलाजिम हैं, वो सब उन्हीं के अड्डे हैं। लेकिन ये कि बहरहाल उसमें अब जो भी काम वाम इंसान करता है मजबूरी को, वो दूसरी बात है। असल में तो कौमी सतह पर हमारे अंदर एक रेजिस्टेंस पैदा होनी चाहिए कि ये जो मल्टीनेशनल आकर हमारी मईशत को अब काबू में ला रही हैं, इन ये दर हकीकत एक अजाब इलाही है, ये हमारे लिए बेहतर नहीं है। मोहम्मद अशरफ खान साहब, अब जबकि तमाम अरब ममालिक इसराइल के साथ ताल्लुकात कायम कर रहे हैं, क्या हमें भी इसराइल को तस्लीम कर लेना चाहिए नहीं, तो इसमें क्या कबाहतें हैं? मैं इस पर मुफस्सल तकरीर कर चुका हूं पिछले जुमे जो हमारा सालाना इज्तिमा था कराची में, और मैंने कहा है कि चाहे सारे अरब नहीं पूरे दुनिया के तमाम मुसलमान ममालिक इसराइल को तस्लीम कर लें, पाकिस्तान को हरगिज नहीं करना चाहिए। उसकी वजह यह है कि मेरे नज़दीक इसराइल के फितने के इस्तीसाल के लिए अल्लाह ने पाकिस्तान बनाया है। ये कोइंसिडेंस नहीं है कि 1948 में वो कायम हुआ है तो 1947 में ये कायम हुआ है। इन दोनों मुल्कों का आना, पूरी दुनिया कहती है कि मजहब के नाम पर दो मुल्क दुनिया में कायम हुए हैं, एक इसराइल और एक पाकिस्तान, ये दोनों मुशाबहतें मौजूद हैं। तो असल में तोड़ उसका जो है वो यहीं से होगा इंशाल्लाह। सिर्फ हमें शऊर की जरूरत है, अपनी मंजिल दोबारा याद करने की जरूरत है, और उसके लिए सही तरीकेकार को इख्तियार करने की जरूरत है। मेराज अहमद साहब, इन्होंने तफसीर उस्मानी का हवाला दिया सूरह हुजरात की आयात नंबर 9 और 10 की, जो हजरत अल्लामा शब्बीर उस्मानी साहब ने लिखी है। उसकी रूह से फरमा रहे हैं कि क्या हमारी दीनी जमातों के लिए अभी वो वक्त नहीं आया है कि वो सब मिलकर इस आयत की रोशनी में कराची मसले को हल करने की कोशिश करें? क्या इसके लिए इस वक्त एक मुअस्सर तरीन प्रेशर ग्रुप की ज़रूरत नहीं? अगर है तो इस सिलसिले में जो अब तक कोशिशें की गई उनके मुतालिक आगाह फरमाएं। मसला असल में यह है कि कराची में फरीक कौन है यही पता नहीं। जो दहशतगर्दी हो रही है उसे MQM तो ओन नहीं कर रही, तो बात किससे करेंगे आप? बाकी जहां तक ये है कि यहां पर बहरहाल यहां के कुछ लोगों के एक मुसल्लमा कायद की हैसियत उसको हासिल है, अल्ताफ हुसैन को, तो मैं तो इसीलिए उसके पास भी मिलने के लिए गया, उसको मैंने बात समझाई कि खुदा के लिए क्लियर बात करो। मैंने 3 नुक्ते उससे कहे कि एक तो ये कि इस्लाम के हवाले से बात करो, ये पाकिस्तान की असल मंजिल, ये सारे सिम्टम्स हैं, असल मर्ज हमारा क्या है, क्यों ये कौम कौमियतों में बट गई, क्यों नाइंसाफियां हो गई, क्यों ये सारे फसादात हुए हैं? ये तो वो निफाक बाहमी है जो हम पर सजा के तौर पर अल्लाह ने मुसल्लत की है कि हमने अल्लाह से वादा किया था पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, हम उस वादे से फिर गए। नंबर 2, पूरे पाकिस्तान की बात करो, उसके हवाले से जैसा कि मैंने कहा एक पैकेज डील की हैसियत से तमाम जो सूबे हैं इनको तकसीम किया जाए, छोटे जो यूनिट्स बनाए जाएं, एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स बनाए जाएं, उसके उससे खुद ब खुद उसके बाई प्रोडक्ट की हैसियत से यहां का मसला भी हल हो जाएगा कि एक सूबा कम से कम ऐसा हो जिसमें नए सिंधियों को यह महसूस हो कि यहां के सियासी इख्तियारात हमारे हाथ में हैं। जब तक यह नहीं होगा मसला हल नहीं होगा, तो अब कोशिश तो अपनी सी कर रहे हैं। मेराज अहमद साहब, अच्छा नाम दूसरे पर लिखा है और सवाल यह है, तो ये लीजिए आप। डॉक्टर बद्र कामिल मौजूद हैं, तबलीग दीन के बारे में ज़ाहर फरमाएं कि आज के दौर में उसकी कितनी ज़रूरत है, किस तरह की जाए। मैं हैरान हूँ डॉक्टर साहब आप कैसा सवाल कर रहे हैं। तबलीग दीन की ज़रूरत नहीं, हमारा फ़र्ज है उम्मती होने की हैसियत से। बल्लिगु अन्नी वला आयतन, ये सिर्फ उलमा का काम नहीं है, मौलवियों का काम नहीं है, हर उम्मती का फ़र्ज है।
लेकिन उस फर्ज को अदा करने के लिए जरूरी है पहले दीन का इल्म खुद हासिल करें। अब मुझे नहीं मालूम आप कौन से डॉक्टर हैं, कौन सी डॉक्टरी आपने की है, PhD की है, MBBS किया है, क्या किया है, लेकिन ये बताइए कि अरबी कितनी सीखी, कुरान कितना समझा। हमने उसके लिए 1 ईयर कोर्स शुरू किए हैं कि जिन लोगों की जिंदगियों में गफलत की वजह से ये कमी रह गई है वो कोताही को पूरा करें। अब आए 1 साल के लिए बैठ जाएं, अपनी प्रैक्टिस बंद करें। आए हैं लोग अमेरिका से चलकर आए हैं, लोग अपने कारोबार बंद करके आए, अपनी मुलाजमतें छोड़कर आए। इस मरतबा 6 मर्द 3 खवातीन अमरीका से हमारे 1 ईयर कोर्स में लाहौर आए। अब ये काम करने के लिए तो ये तो वक्त लगाना पड़ेगा। दीन की तबलीग तो जरूरी नहीं, फर्ज है, फर्ज ऐन है, वरना पूरी दुनिया हमारे खिलाफ अल्लाह की अदालत में इस्तगासा दायर करेगी। ऐ अल्लाह तेरे दीन के ठेकेदार ये बने फिरते थे और ये खजाने के सांप बनकर बैठे रहे हैं, ना इन्होंने इस हिदायत से खुद फायदा उठाया ना हमें उठाने दिया। मीम नून इकबाल साहब है, जैसा कि आपके इल्म में है, फ्री मेसनरी, इल्यूमिनाइट्स, ज़ायनिस्ट, बॉन्ड्स इन द गेम, इस तरह की दूसरी किताबों, तो क्यों आप इन किताबों का तर्जुमा या उनकी सरगर्मियों वगैरह की इशात और तशहीर वगैरह का इंतजाम नहीं फरमाते जबकि आपके पास वसाइल हैं, और क्यों रोटरी क्लब्स और लाइन क्लब्स वगैरह की सरगर्मियों के बारे में आगाह नहीं करते ताकि यहूद और हनूद का असल चेहरा सामने आ सके। देखिए, इन किताबों की इशात और बहुत जखीम किताबें हैं, ना तो मेरे पास इतने वसाइल हैं, आपको मुगालता है कुछ शायद, मैं उसको इस मुस्बत काम में लगा रहा हूँ, ये जो कुरान मजीद का फैलाना और असल दावत है। बाकी ये कि जिसका लुबे लुबाब है वो मैं बयान कर रहा हूँ, पहुँचा रहा हूँ उन किताबों को, वो कोई आसमानी किताबें तो नहीं है। लुबे लुबाब है कि ये ऑर्डर ऑफ द इल्यूमिनाइट्स जो है 1776 में कायम हुआ। मेरी पूरी तकरीर जुमे की पिछले जुमे की सुनिए, उससे पिछले जुमे को मैंने तकरीर की है, और नई बात जो मैंने 13 तारीख के जुमे में कही है तफसील से कही है कि अब अमेरिका में यहूदियों के खिलाफ ईसाइयों में शदीद रद्द अमल पैदा हो चुका है। वेस्टर्न स्टेट्स ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका एंड साउदर्न स्टेट्स, इसमें शदीद रद्द अमल, और वो कहते हैं कि हमारी जो फेडरल गवर्नमेंट है, फेडरल गवर्नमेंट ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, इट्स ए ज़ायनिस्ट ऑक्यूपेशनल गवर्नमेंट, ये अल्फाज जो कहे जा रहे हैं, एंड ए सिविल वॉर इज कमिंग, इसके नारे लग रहे हैं, हथियार जमा हो रहे हैं, BCO मिलिशियाज बन चुकी हैं जो बहुत मुसल्ला हैं, जिनका टारगेट नंबर 1 जो है वो यहूदी है, नंबर 2 मुसलमान है, वो भी है इसमें, उस घुन के अंदर, फिर गंदुम भी पिसेगी, घुन भी पिसेगा, गंदुम के साथ घुन भी पिसेगा, ये सब कुछ होना है। लिहाजा ये समझ लीजिए कि इसकी तो सारी जो है मैं इतलाहात लोगों को दे रहा हूँ, इसमें कोई कमी मेरी तरफ से नहीं है। ये कुछ पढ़ने में नहीं आ रहा, दरख्शां बिलाग में से, क्या नाम है इनका, अहमद तो है, मंजूर अहमद है क्या है, क्या इसमें गरामी मंजूर है। आपका दर्श तो बहुत मुदल्लल था, लेकिन मेरे जहन में एक सवाल है, उसका जवाब देकर ममनून फरमाए। जो 3 निशानियां आपने फरमाई है वो सब की सब एकदम वकूफ पदीर होंगी या वक्फे वक्फे साथ, ये आखिरी बात थी, मैंने इसको नहीं बल्कि मैंने समेट लिया था कि फिर किसी मौके पर। एक दूसरी हदीस भी मैं नोट करके लाया था, उससे ये मालूम होता है कि दज्जाल का जहूर पहले होगा और उसके बाद की 2 निशानियां, दाबतुल अर्ज का खुरूज और सूरज का मगरिब से निकलना, ये आखिरी होंगी। और हुजूर ने फरमाया है, मैं नहीं कह सकता इनमें से पहली कौन सी होगी, पहली अगर वो आ गई दाबा तो उसके फौरन बाद खुरूज शम्स से मिनल मगरिब आ जाएगा, और पहले अगर खुरूज शम्स से मिनल मगरिब हो गया तो उसके फौरन बाद खुरूज दाबा हो जाएगा। तो आखिरी 2 निशानियां जो है वो है, और मेरे नजदीक दज्जाल की जो है वो इससे पहले वो छलनी लग जाएगी ताकि अहले ईमान को अलहदा कर लिया जाए और झूठ मूठ के मोमिनीन जो है वो उसमें से निकाल दिए जाए। फरहान जाहिद, आपने अपने मौजू, अच्छा ये आपने मौजू लिख दिया, ये मौजू लफ्ज है भाई, आपने अपने मौजू के मुताबिक ये बताया कि दज्जाल लोगों को झूठ फरेब देकर मौजदे दिखाएगा, जो अल्लाह ताला का मौजदा सिर्फ नबियों को देता है। सवाल क्या किया आपने, मतलब ये कि वो सारी चीजें जो दुनिया में मौजूदों से होती थीं, वो अब साइंटिफिक नॉलेज के हवाले से वो सारी चीजें, तस्खीर कायनात का जब आखिरी मरहला आएगा उस दज्जाल के हाथ में होंगी। आर्टिफिशियल बारिश अब बरसा लेते हैं कि नहीं, सहराओं के अंदर गुलो गुलजार हो गया या नहीं, कभी अबू धाबी गए हैं, अबू धाबी में जरा देखिए एयरपोर्ट से लेकर और अबू धाबी शहर तक, मालूम होता है कि आप पता नहीं खित्ते कश्मीर के अंदर सफर कर रहे हैं, हालांकि जरा टीले के ऊपर चढ़े तो दूर तक लखों तक सेरा नजर आता है, लेकिन ये कि दोनों तरफ ऐसा गुलो गुलजार है कि मालूम होता है शायद कश्मीर में भी कोई वादी जो है इतनी खूबसूरत ना हो, ये सब कुछ हो रहा है।
और ये कि यतताबलून फिल बुनियान, ऊंची ऊंची इमारतें बनाने में एक दूसरे से मुकाबला करेंगे। वो दुबई का और अबू धाबी का मुकाबला हो रहा है, वहां जाके देख लीजिए। तो ये सारी चीजें मौजूद हैं और ये सारी कुव्वतें जो है इंसान के हाथ में आ जाएंगी, और वो आखिरी इम्तहान अल्लाह ने नौ इंसानी का लेना है। कौन वो साहिब ईमान है जो इसके बावजूद अल्लाह के सिवा किसी और को मानने को तैयार है? ये छलनी आखिरी लगनी है। सलाहुद्दीन जावेद साहब, दजल की तहजीब और उसके असरात से कैसे अपने आप को बचाया जाए? मौजूदा वक्त में पढ़े लिखे लोगों में आजकल पूरा ख्याल है कुरान शरीफ की तिलावत की जरूरत नहीं है, माने आने चाहिए, कुरान शरीफ की किसकी तफसीर का मुताला करना चाहिए। देखिए सही है, पूरा कुरान दर हकीकत हकीकत को कुछ आपके निगाहों के सामने मुनकशिफ करने के लिए नाजिल किया गया है। इसमें खास तौर पर सूरह कहफ के बारे में हुजूर ने दज्जाली फितने के बारे में फरमाया कि उससे पनाह जो है सूरह कहफ से ली जा सकती है। लेकिन जाहिर बात है कि उस सूरत का समझना, पढ़ना, फिर ये कि उसके तकाजों पर अमल करना, जब तक ये नीयत नहीं होगी तो ये कोई ताबीज नहीं है कि गले में आप टांग लेंगे तो बस दज्जाल से आप महफूज हो गए। कुरान तो उतरा इसलिए कि आप उसे समझें, उसे पढ़ें, उस पर अमल करें। बाकी रह गया ये कौन सी तफसीर पढ़नी चाहिए, तो मैं आपको साफ बताता हूं कोई तफसीर काफी नहीं है कुरान मजीद को समझने के लिए। हर मुफस्सिर का जहन महदूद है, हर मुफस्सिर का जाविया निगाह एक मखसूस है, उसने अपने उस जाविया निगाह से अपने महदूद जहन में कुरान मजीद के इल्म को उंधेला है। कुरान का इल्म लामुतनाही है और हर मुफस्सिर का जहन महदूद है। लिहाजा आप तफसीरों से दो चार तफसीरें जमा कर लें तो आपको कुछ ना कुछ अंदाजा हो जाएगा। एक रिवायात की बुनियाद पर तफासीर है, एक अकली बुनियाद पर तफासीर है, एक सरफ व नहव की बुनियाद पर तफासीर है। तो तफासीर तो मुख्तलिफ है, कशाफ है और इबन कसीर है और ये तफसीर कबीर है। लेकिन आज की दुनिया में अगर आप उर्दू में समझना चाहें तो मौलाना मौदूदी की तफहीम, मौलाना इस्लाही साहब की तदब्बुर कुरान और शेखुल हिंद और शेखुल इस्लाम का तर्जुमा और तफसीर, यानी हजरत शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह का पूरा तर्जुमा है, शेखुल हिंद मौलाना महमूद हसन देवबंदी रहमतुल्लाह अलैह, और उसके पहले पांच पारों के हवाशी भी उन्होंने खुद लिखे थे, बकिया पूरे हवाशी शेखुल इस्लाम पाकिस्तान के पहले और आखिरी वाहिद शेखुल इस्लाम मौलाना शब्बीर अहमद उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह ने बकिया हवाशी मुकम्मल किए। मैं इसको समझता हूं सबसे अहम, इसलिए कि असलाफ के साथ ताल्लुक जोड़ने के लिए यह तफसीर जरूरी है। जदीद दौर के तकाजों के मुताबिक समझने के लिए मैं समझता हूं कि मौलाना मौदूदी की तफहीम और तदब्बुर कुरान इस्लाही साहब की, इनसे इस्तेफादा करें। असल जो है जोर वो ये है मेरा कि आप अरबी सीखें, अपनी आंखों से कुरान पढ़ें, वरना कम से कम तीन चार तफसीरें सामने रखें। इकबाल अहमद खान साहब नहीं है, सुहेल अहमद अंसारी साहब, आपने जो विफाक की तजवीज पेश की है और उसके अमली तौर पर क्या क्या समरात अब सामने आए हैं, तजवीज भी बहुत से हज़रात के इल्म में नहीं होगी। मैंने ये तकरीर की थी अपने दौरे अमरीका पे जाने से पहले, उसके कैसेट्स यहाँ मौजूद होंगे, जो हज़रात लेना चाहे ले लें, अच्छा है, उसका तस्करा हो गया है। मैंने जायजा लिया था कि हमारी दीनी जमातें हल्के किस तरह बटे हुए हैं, कौन से मुख्तलिफ मकातिब फिक्र हैं, लेकिन हर मकतब फिक्र भी फिर तकसीम हुआ हुआ है। अब बरेली भी मकतब फिक्र है तो JUI JUP फलां है, JUP फलां है, देवबंदी मकतब फिक्र है, JUI फलां है, JUI फलां है। इसी तरीके से एक तहरीकी अंदाज में जो अबुल कलाम ने काम शुरू किया था, फिर मौलाना मौदूदी लेकर चले, तो जमात इस्लामी उनसे हम अलहदा हुए थे, तंजीम इस्लामी हमने कायम की, अब नईम सिद्दीकी साहब अलहदा हुए हैं, तहरीक इस्लामी उन्होंने कायम की है। तो इनकी बहरहाल ये है कि सोच के अंदर बहुत कुछ चीज़ें मुश्तरक हैं, तो ये तीन अपना विफाक बना लें। इसीलिए मैंने वेलकम किया है अभी जो मौलाना नियाजी और मौलाना नूरानी साहब जो हैं वो एक स्टेज पर जमा हुए हैं, अच्छा है, दो धागे तो मिलकर बटना शुरू हो जाए एक दूसरे के साथ। फिर ये कि ये JUP JUI एक जमाने में जमा हुए थे फजलुर रहमान साहब नूरानी मियाँ, तो बहरहाल ये हनफी लोग हैं दोनों के दोनों, बरेलवी भी देवबंदी भी, अगर ये जगह जमा हो सकते हैं तो जिस तरह भी हो बटना शुरू किया जाए, एक रस्सा बनाने की कोशिश की जाए। तो ये मेरी तजवीज़ थी, अभी इसकी तरफ कोई मुस्बत रद्द अमल मुझे उन दोनों जमातों की तरफ से नहीं मिला है। एजाजुर रहमान खान, सिंस इस्लाम इज अ रिलीजन ऑफ पीस एंड इफ द ज्यूज वांट पीस व्हाई कांट वी कोएग्जिस्ट इन पीस सिंस जुडाइज्म इज आल्सो ए हेवनली रिलीजन। आप उर्दू समझते तो हैं,
जूडाइज्म जो है वैसे तो ईसाइत, यहूदियत और इस्लाम तीनों एक एतबार से एक सिलसिले की कड़ियां हैं, जैसे मैंने अभी गिनवाया ना कड़ियां। अब यह जाहिर बात है कि नबी सिर्फ वहां तो नहीं आए, नबी तो कहीं और भी आए हैं। सारे मजाहिब दुनिया में जो हैं वो दर हकीकत इस्लाम ही की बिगड़ी हुई शक्लें हैं, चाहे वो हिंदू मत हो, बुद्ध मत हो, कोई हो। मिन क़रियतिन इल्ला ख़ला फ़ीहा नज़ीर, हर बस्ती में हमने खबरदार करने वाले भेजे हैं। वले कुल्ले कौमिन हाद, हर कौम के अंदर हमने हादी भेजे हैं। और कुरान कहता है कान नास उम्मतम वाहिदा, शुरू में तो तमाम इंसान एक ही उम्मत थे। किसकी उम्मत थे? हजरत आदम की नस्ल, और सबके सब तौहीद पर थे। बाद में ये सारे, इस एतबार से तो ये भी कहा जा सकता है कि सारे मजहब ही आसमानी है, लेकिन यह है कि जो तारीख, जो महफूज तारीख है, उसके एतबार से कहा जा सकता है कि यहूदियत, नसरानियत और मुसलमान, ये एक सिलसिले की कड़ियां हैं। लेकिन जाहिर बात है कि वो दोनों मजहब परवर्टेड हैं। उन्होंने सही हजरत मसीह की तालीमात को मसख कर दिया, तसलीस बना दिया, और यहूदियों के अंदर मुसलमानों के खिलाफ दुश्मनी और शदीद इंतकाम के जज्बात पैदा किए। इसलिए पैदा हो गए कि वो जिस मनसब पर फाइज रहे थे 2000 बरस, अल्लाह ताला ने उन्हें हटाकर वो मनसब मुसलमानों को अता कर दिया। आपके यहां भी ये होता है, किसी जगह पर कोई एक शख्स फाइज हो किसी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, जरा उसकी टांग घसीट कर उसे हटाकर किसी और को खड़ा कीजिए तो क्या बीतती है उसके दिल पे। एक उम्मत 2000 बरस तक अल्लाह की नुमाइंदा रही जमीन पर, या बनी इसराइल अस्कुरु निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम अन्नी फद्दलतुकुम अलल आलमीन, और वही उम्मत है ज़ुरिबत अलैहिमुज़ ज़िल्लतु वल मस्कनतु वबाउ बिग़ज़बिन मिनल्लाह। यही वजह कुरान ने कहा लतजदन अशद्दन नास अदावतन लिल्लज़ीन आमनु लज़ीन अल यहूद वल नस वल लज़ीन अशरकु, सूरह माईदा की आयत है। बदतरीन दुश्मन तुम पाओगे यहूदियों। तो इस एतबार से मामला जो है हकाइक को सामने देखना चाहिए, और सिर्फ ये कि अपने दिल की आरजुएं सामने नहीं रखनी चाहिए। सब उन यहूदियों के बारे में फरमाया कुरान ने कई जगह पर, यारिफूनहु कमा यारिफून अबनाअहु, हुजूर के जमाने के यहूदी उलमा हुजूर को ऐसे पहचानते थे जैसे अपने बच्चों को, अपने बेटों को पहचानते, मान करने दिया उन्होंने। और दुश्मनी में मुशरिकीन मक्का से भी बढ़ गए। अब भी जो कुछ होना है वो हमने नहीं करना, एक मुगालता है जो आपके जहन में आ रहा है, ये तो असल में हजरत मसीह के हाथों इनका खात्मा होना है, और वो अल्लाह ताला का एक कानून है। अल्लाह जिस कौम की तरफ किसी रसूल को भेजता था कह रहा हूं, अब तो सिलसिला बंद हो चुका ना, भेजता था, वो कौम अगर मिनहैसुल मजमूर रसूल को रद्द कर देती थी तो कौम हलाक कर दी जाती थी। कौम नूह हलाक हुई कि नहीं? कौम हूद हलाक हुई कि नहीं? कौम साले हलाक हुई कि नहीं? कौम शुएब हलाक हुई कि नहीं? हजरत लूत जिन बस्तियों की तरफ भेजे गए, अमूरा और सदूम हलाक की गई कि नहीं? हजरत मूसा भेजे गए, आले फिरौन हलाक किए गए नहीं? लेकिन बनी इसराइल की तरफ रसूल हजरत मसीह भेजे गए, रसूलन इला बनी इसराइल, और बनी इसराइल ने उन्हें रद्द कर दिया, सूली पर चढ़ा दिया। आप बस पढ़ते उनकी सजा है, वो सजा सिर्फ फर्क यह है कि पहले तो उसी सिलसिले में हो जाती थी, हजरत नूह की जिंदगी ही में वो सजा हो गई। हजरत नूह के सामने उनका अपना बेटा भी गर्क हो गया उन काफिरों के साथ, हजरत हूद की निगाहों के सामने कौम आद हलाक हो गई। यहां यह हुआ है कि अल्लाह ताला ने इस मसले को जरा रोक लिया है, सस्पेंड किया है, एग्जीक्यूशन जो है डेफर की है, हजरत मसीह को उठा लिया है, और यहूदियों की रसीद जो है जरा ढीली छोड़ दी है। अब यहूदियों की हलाकत हजरत मसीह ही के हाथों होगी, उन्हीं के जरिए से होगी, वही थे रसूल जो इनकी तरफ मबूस किए गए थे। इसीलिए रफ़ मसीह और नुज़ूल मसीह मेरे नज़दीक कुरान मजीद के फलसफे की रूह से साबित है। तमाम रसूल जो कौम की तरफ भेजे गए और कौमों ने अगर उन्हें रद्द कर दिया तो वो हलाक कर दी गई, एक्सेप्शन यहूद की है अब तक, और ये यहूद भी हलाक किए जाएंगे, और हजरत मसीह ही खुद आएंगे बनफ्से नफीस। अहादीस में आता है जहां तक हजरत मसीह अलैहिस्सलाम की निगाह जाएगी यहूदी पिघल जाएगा। मालूम होता है कोई लेजर कोई नहीं आएगा, यहूदियों को मारने वाले मैं और आप कहां से हो जाएंगे? हमारे पास है क्या? आप एक दो चार शायद बम बना के बैठे हुए हैं, उसके पास सैकड़ों बम रखे हुए हैं, करेंगे क्या आप? इनको मारने के लिए तो हजरत मसीह आएंगे, हजरत मसीह ही के जरिए से ही मरेंगे, और दज्जाल मसीहुद दज्जाल को मकाम लुद पर कत्ल करेंगे, वो भागेगा हजरत मसीह को देखकर। मसीहुद दज्जाल जो झूठा यहूदी जो है मसीह बनने का दावा करेगा, उसको फिर लुद के मकाम पर पकड़ेंगे और कत्ल करेंगे। और लिड्डा उनका एयरबेस है, सबसे बड़ा लिड्डा,
मालूम होता वहां से भागने की फिक्र कर रहा होगा कि हजरत मसीह जाकर उसे पकड़े। तो ये सारा काम दर हकीकत मुसलमानों के हाथों नहीं है इन रिवायात में, बल्कि असल में हजरत मसीह के जरिए से हो। बस ये बहुत सवाल आते लीजिए बिल्कुल। राशिद फिरोज साहब, ये आखिरी सवाल मैं ले रहा हूं, कराची की मौजूदा सूरत हाल के बारे में आपकी राय क्या और आपकी नजर में उसका सबब और उसका हल क्या है? ये तो मैं कई दफा आपसे बयान कर चुका हूं, असल सबब क्या है हमारी सारी खराबियों का? हमने इस्लाम अल्लाह के साथ बेवफाई की, गद्दारी की, वादा खिलाफी की, लिहाजा हम पर निफाक की फजा मुसल्लत कर दी गई। निफाक दोनों मानी में, निफाक बाहमी हम तकसीम हो गए कौमियतों में, और निफाक अखलाकी झूठ वादा खिलाफी और खयानत, यह हमारा मामूल बन गई। अब मैं तफसील में नहीं जा सकता, असल इलाज तो यही है कि तौबा करो, रुजू करो अल्लाह की जनाब ने, जो मैंने अल्ताफ से भी कहा, लेकिन यह कि इसको सुनने वाले कौन है? यहां बैठे वाले जो है वो सुनने को तैयार नहीं, तो अल्ताफ ने क्या सुनना? कौन तौबा करने को तैयार है? कौन हराम कारोबार छोड़ने को तैयार है? कौन बैंक की मुलाजमत छोड़ने को तैयार है? सूद का अड्डा है, बैंक की मुलाजमत है, मिल रहे हैं 15,000 मिल रहे हैं, 20,000 मिल रहे हैं, छोड़ना कोई आसान काम है? ये मुश्किल मुसीबत तो ये है असल, तो असल में तो मसला ये है, असल इलाज ये है। बाकी एक पैलिएटिव ट्रीटमेंट होता है हमारे यहां, क्या फोड़ा हो गया है तो फोड़े में चीरा दिया जाए, कुछ इसका मवाद निकाल दिया जाए या पुलटिस बांधी जाए। वैसे तो ये कि खून सही होना चाहिए, वरना एक जगह फोड़ा ठीक होगा दूसरी जगह निकल आएगा, दूसरी जगह का ठीक होगा तीसरी जगह निकल आएगा। तो आप जो है अंदर अगर जो खराबी है उसका उसका इलाज कीजिए, लेकिन फोड़े का इलाज भी ये है, छोटे प्रोविंसेस बने। इसलिए कि अगर सिर्फ सिंध की तकसीम की बात की जाएगी तो मेरे नजदीक बहुत बड़ी ज्यादती है, बहुत बड़ा जुल्म है। सिंधियों ने पाकिस्तान बनाने में रोल अदा किया, तो गोया कि अब वाहिद आप उन्हीं को सजा देना चाहते हैं कि उनका सूबा तकसीम हो जाए, ये बहुत बड़ी ज्यादती है। लेकिन ये कि अगर पूरे मुल्क के अंदर सूबे बने, पंजाब के 5 सूबे बने, तो आप सिंधियों से भी कह सकते हैं कि भाई ये कोई सिर्फ आपका मामला नहीं है, बल्कि ये है कि अब जाहिर बात है कि यहां पर ये जो आ गए हैं, पाकिस्तान बना है, आपने बनवाया था, आपके जीएम सैयद साहब ने वेलकम किया था कि आ जाए मशरक हिंदुस्तान से मुसलमान यहां आ जाए, हमें हिंदुओं की से निजात दिलाएं, हिंदू जो है हम पर छाए हुए हैं कारोबार के अंदर, ये तो खुद जीएम सैयद ने तकरीर की थी गालिबन 43 में। तो इसलिए एतबार से अब बनाया है आपने, और जो लोग आए हैं वहां से अब वो आ गए हैं, अब उनको सबको उठाकर फेंका तो नहीं जा सकता समंदर में, जैसे कभी कहा था जतोई साहब ने, अगर कुछ और नहीं करेंगे तो कोई और फसाद हो जाएगा, बाहर की कोई ताकत फायदा उठाएगी, कोई यहां से कोई टुकड़ा अलहदा करवा के हांगकांग बनवा दे, कुछ कर ले, तो विध जो है वो मंडला रहे हैं और वो रोज चक्कर लगाते हैं, दौरा करते हैं, यहां पे आते हैं, देखकर जाते हैं हालात, वो गिधों का मंडलाना है। तो हल यही है कि छोटे सूबे बनाओ, ताकि एक सूबा उसके नतीजे में ऐसा भी हो जाए जहां पे नए सिंधियों की अक्सरियत हो, उनको ये महसूस हो कि यहां के सियासी मामलात प्रोविंशियल हद तक हमारे हाथ में, इसके बगैर मेरी जितनी भी छोटी सी अकल है इसके सिवा कोई हल नहीं है इस मसले का। लिहाजा ना मैं कहीं सदर से मिलने वाला हूं, ना कहीं किसी और से, मैं सियासत की जो इधर की कॉरिडोर्स ऑफ पावर जिन्हें कहा जाता है, कभी मैं उनमें आता जाता नहीं हूं, लेकिन सदर साहब से भी जाकर मिला हूं वफद लेकर इसी काम के लिए, और नवाज शरीफ साहब से भी मिला हूं। बेनजीर से मिलने का ख्याल था, लेकिन मैंने डरा कि फिर वो ताली पिट जाएगी जाके, ये मौलवी जो है फिर अब वो फिर औरत से जाके मिल लिया वजीर जो है, लेकिन ख्वाहिश थी मेरी कि उनसे भी जाके बात करूं। आपके गवर्नर साहब से मैंने दरखास्त करके, लाहौर से दरखास्त भेजिए मैं आपसे मिलना चाहता हूं कमाल असफर साहब से, क्योंकि इनका जो वहां पर एक बयान हुआ था जंग फोरम में वो मुझे पसंद आया था, उन्होंने बड़ी अच्छी बातें की थी, मुदल्लल बातें की थी, तो मैंने ख्वाहिश महसूस की कि मैं इनसे गुफ्तगू करूं, लेकिन उन्होंने मुझे इंटरव्यू देने से इनकार कर दिया है। अब मैं क्या करूं, अपनी सी जो है कल प्रेस कॉन्फ्रेंस करूंगा, फिर उसमें यह बात कहूंगा, अब ये फिर उसके बाद भी वो, लेकिन कलम दरकफे दुश्मनस, वो तो उन सहाफियों के हाथ में है, उसमें क्या शाये करते हैं क्या नहीं करते, जो शाये करते हैं उसमें क्या तरोड़ मरोड़ कर रंग पैदा करते हैं। अभी लाहौर में मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, इस कदर गलत उसके बारे में कहा गया कि मेरी तरफ ये बात मंसूर कर दी गई, जंग ने उसके ऊपर बुजारिया भी लिख दिया कि मैंने ये कहा है कि इस वक्त के जो आज़ाद कश्मीर है उसके भी लोगों की अक्सरियत जो है वो पाकिस्तान से अलहदा होकर एक आज़ाद कश्मीर चाहते हैं। खत्म मैंने ये बात नहीं की, मैंने कहा वहाँ भी बहुत से लोग अब ऐसे मौजूद हैं, और एक शख्स ने वही प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि आप कहते हैं कि वहां की अक्सरियत, मैंने कहा नहीं, आप मेरे मुंह में अपनी बात ना डालें, मेरे अल्फाज नोट कीजिए, वहां भी बहुत से लोग अब ऐसे मौजूद हैं जो इस राय के हैं। अक्सरियत का लफ्ज मैंने हरगिज़ इस्तेमाल नहीं किया, लेकिन यह कि वो रिपोर्टिंग भी हो गई, उसके ऊपर एक तुंदो तेज किस्म का जो है इदारिया भी मेरे खिलाफ आ गया, अब करें क्या, भले लेकिन कलम दर कफे दुश्मन। बहरहाल हमारी भी एक पनाह गाह है, वो अल्लाह की ज़ात है, उसी से दुआ करेंगे
और जो कुछ भी हम कर रहे हैं उसी से उसका अजर सवाब हमें दरकार है। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिक नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुक व नतूबु इलैक।